So hey guys, welcome back to another very important video session from your own channel Ozone Classes. My name is Vipin Kumar Sharma, and in this particular video we will be talking about the most important chapter from examination point of view that forms the base of biology, that is the cell. It means that if you want to understand the concepts of systematics, if you want to understand embryology, if you want to understand the developmental biology or reproduction or biomolecules or cell cycle, then for all the crucial chapters, you need to understand the basis, that is the cell. तो आज हम उस chapter के बारे में बात करने वाले हैं and कोशिश ये करेंगे कि one shot में इस chapter को बहुत ही ठीक तरीके से समझें, prokaryotic और eukaryotic cell की पूरी organization को बेहतर तरीके से जानें और हर cell organelle से related जितने भी important characteristic facts हैं उनको note down करें. So if you have not joined me on my Telegram group, then you can join me up. The link is provided in the description below, or you can directly search for Ozone Classes on Telegram. If you are on Instagram and if you have not followed me yet, then you can go to my Instagram handle Vipin Sharma Biology and you can follow me up over here as well. And agar aap mujhe mere naye channel par subscribe, you know, agar aapne abhi tak nahi kiya hai, then you can go to the description, wahan par link diya hua hai, and you can subscribe to my new channel Bro Code over there. So, अब स्टार्ट करते हैं डिस्कशन और बिल्कुल बेसिक चीजों से स्टार्ट करेंगे. दैट इज द डेफिनेशन एंड आफ्टर दैट वी विल बी टॉकिंग अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ेंगे यूकैरियोटिक सेल की ऑर्गेनाइजेशन की तरफ. सो लेट स्टार्ट फ्रॉम द डेफिनेशन इटसेल्फ. और सबसे ज्यादा हल्की डेफिनेशन जो आपने पढ़ी होगी सेल की वो क्या है, दैट इट इज द बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ. दिस इज समथिंग दैट ऑल द बायोलॉजी एस्पिरेंट्स मस्ट नो. ओके, दिस इज द basic unit of life or this is the basis of life. All right, this is what we know about. अब आपने थोड़ी से बड़ी अगर definition पढ़ी होगी तो उसमें आप जानते हैं that it is the fundamental structural and fundamental functional unit of life. This is something जो कि हमको पता है. अब इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है कि इसे fundamental structural या fundamental functional unit of life क्यों बोला गया. Just like the house is made up of a lot of bricks, the brick is the repetitive unit in case of a house. Similarly, your body is formed up of billions of cells, और वो जो आपकी पूरी body है ये cells की proper organization की वजह से बनी है. यानी the whole structure of your body is nothing but the arrangement of cell. That's why it is called as the fundamental structural unit. Similarly, it is also called as fundamental functional unit because all the important functions, all the important chemical and metabolic reactions takes place inside your cell. So, अगर cell नहीं है तो आपकी body का structure भी नहीं बन पाएगा, and अगर cell नहीं है तो आपकी body में कोई भी metabolic function भी नहीं हो पाएगा. So, cell को बहुत important बोला गया है for the survival and living perspective. यानी कि अगर आप living world chapter में जाएं तो आपको एक line मिलेगी वहां पर, cellular organization is a well defining feature of living organisms. It means that the individuals that are not having cells in their body, they are not considered living. लेकिन जो organisms जो cell के मिलके बने हुए होते हैं उन्हें हम living बोलते हैं. Okay? इसके अलावा और भी characteristic features थे living के, जैसे कि metabolism, consciousness और भी जैसे internal growth, काफी सारी चीजें वहां पर हम पढ़ चुके हैं. So living और non-living में जब आप bifurcate करते हो, then cellular organization becomes a very very crucial and one of the most defining feature of living organisms. Okay? अब ये जो आपका सेल है, okay, इससे छोटा कुछ भी लिविंग कंसिडर नहीं किया जा सकता. यानी अ लिविंग सेल कैन यू नो सर्वाइव इंडिपेंडेंटली, ओके, इट कैन थ्राइव इंडिपेंडेंटली, बट एनीथिंग लेसर देन अ सेल कैन नॉट सर्वाइव इंडिपेंडेंटली. अगर एक सेल से भी कुछ छोटा है तो इंडिपेंडेंटली सर्वाइव नहीं कर सकता. जैसे कि आपके यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, सच एज प्रोकैरियोट्स, बैक्टीरियाज, ये जो सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं इनमें एक ही सेल में सब कुछ अवेलेबल होता है. लेकिन अगर ये सिंगल सेलुलर भी नहीं होंगे, इससे भी कम अगर कुछ प्रेजेंट होगा तो ये इंडिपेंडेंटली सर्वाइव नहीं कर पाएंगे. सिमिलरली द ऑर्गेनिजम्स कैन बी मल्टी सेलुलर, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स, जिनमें लाखों करोड़ों सेल्स प्रेजेंट रहते हैं और वो सेल्स मिलकर हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर और फंक्शन जो है डिसाइड करते हैं. ऑल राइट, सो यहां पर आप लोग जो है इस चीज को ठीक से समझ पाएंगे कि वाई द सेल इज इंपॉर्टेंट. ऑल राइट, सो द ऑर्गेनिजम्स कैन बी यूनिसेलुलर अगर उनमें सिर्फ एक सेल प्रेजेंट है, जैसे कि आपका यू नो माइकोप्लाज्मा इज देयर, योर बैक्टीरिया इज देयर. ओके, सो जो मोनेरा है बेसिकली, जिनमें आपके आर्की बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं, प्लस आपके प्रोटिस्टा जिनमें यूनिसेलुलर यूकैरियोट आपके प्रेजेंट रहते हैं, ये सारे यूनिसेलुलर है.
इसके अलावा किंगडम फंजाई में आप देख सकते हैं आपको ईस्ट मिलेगा विच इज़ ऑल्सो यूनिसेलुलर. इन किंगडम प्लांटे आपको क्लोरेला मिलेगा विच इज़ अ ग्रीन एल्गी दैट इज़ ऑल्सो यूनिसेलुलर. और एनिमल्स में आपको कोई यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म नहीं मिलेगा, दे आर स्ट्रिक्टली मल्टीसेलुलर. सो मल्टीसेलुलर में आपके फंजाई, प्लांटे और एनिमेलिया आ सकते हैं. नाउ व्हाट इज अ सेल? यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स आर वेरी वेरी कॉम्प्लेक्स, नॉट इन टर्म्स ऑफ सेल. व्हाई? क्योंकि यूनिसेलुलर है, सिर्फ एक सेल से मिलकर बने हुए हैं, लेकिन आपकी बॉडी में बिलियंस ऑफ सेल्स हैं. ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, यानी व्हेन इट कम्स टू डाइजेशन यू हैव अ डाइजेस्टिव सिस्टम, व्हेन इट कम्स टू रेस्पिरेशन यू हैव अ रेस्पिरेटरी सिस्टम, व्हेन इट कम्स टू सर्कुलेशन यू हैव अ हार्ट एंड यू हैव अ सर्कुलेटरी सिस्टम, व्हेन इट कम्स टू द न्यूरल कंडक्शन यू हैव अ सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम एंड सो ऑन, व्हेन इट कम्स टू डिफेंस यू हैव इम्यूनोलॉजिकल सिस्टम. बट इतने सारे सिस्टम्स होने के बावजूद अगर आपकी बॉडी का कोई एक ऑर्गन खराब हो जाता है, फॉर एग्जाम्पल लेट से योर लिवर इज यू नो हैविंग अ डिजीज कॉल्ड एज लिवर सिरोसिस, या फिर समझ लीजिए आपकी किडनी खराब हो जाती है, या फिर आपका हार्ट पंप करना बंद कर देता है, तो आपकी लाइफ सस्टेनेबल नहीं रहेगी उस पॉइंट ऑफ टाइम पे, बिकॉज यू विल नॉट बी एबल टू सर्वाइव. सो इवन आफ्टर हैविंग दैट मच कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन द मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स नीड टू बी वेरी वेरी सोफेस्टिकेटेडली मैनेज्ड. अगर उनकी बॉडी का कोई ऑर्गन खराब हो जाता है या डैमेज हो जाता है तो काफी सारी प्रॉब्लम्स होंगी. बट अलग सिनेरियो में अगर आप देखें तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स बहुत सिंपल है, एक ही सेल है जिसमें कुछ ज्यादा माल नहीं है, बट स्टिल इट इज एबल टू परफॉर्म डाइजेशन, इट इज एबल टू परफॉर्म रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन, ओके, न्यूरल कंडक्शन एज वेल एज योर रेस्ट ऑफ द थिंग्स, डिफेंस वगैरह सब कुछ इनका एक सेल में ही होता है. सो कहने के लिए दे आर वेरी सिंपल ऑर्गेनिजम्स, दे आर वेरी प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म. बट दूसरे पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें तो ये बहुत सारा यू नो कॉम्प्लेक्स मटेरियल अपने अंदर रखते हैं. सिंगल सेलुलर होने के बावजूद भी दे आर मीडिएटिंग हेल लॉट ऑफ प्रोसेसेस विच आर टेकिंग प्लेस इन योर बॉडी. ओके, सो एक सिंगल सेल जो है दोस्तों वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है बिकॉज इट इज नॉट डिपेंडिंग ऑन एनी अदर सेल. ओके, वो अपना अलग से सर्वाइवल कर सकता है बिकॉज इट इज परफॉर्मिंग ऑल द एसेंशियल फंक्शंस ऑफ लाइफ. Anything less than a complete cell structure doesn't ensure independent living. एक सेल से छोटा कुछ भी है तो वो इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता. समझ लीजिए एक ये सेल है और इसके अंदर वी आर हैविंग, लेट से वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट प्रोकैरियोटिक सेल नाउ, सो समझ लीजिए मैंने यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया बना दिया. ओके, सो नाउ इट इज एबल टू मेक एटीपी और एनर्जी फॉर इटसेल्फ. सो अब इसको एटीपी के लिए किसी पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है. बट लेट से दिस ऑर्गेनिज्म इज लेस देन अ सेल, इसके पास ये वाली ऑर्गेनली नहीं है, सो अब ये इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता. अब ये क्या करेगा, अगर इसे एनर्जी चाहिए रहेगी देन इट नीड टू डिपेंड ऑन समवन एल्स. सो इसीलिए यूजुअली एक सेल से छोटा अगर कुछ है तो वो इंडिपेंडेंटली सर्वाइव नहीं कर सकता. हेंस सेल को कहा जाता है फंडामेंटल स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म. ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म इट मीन्स विदाउट एनी एक्सेप्शन, सारे के सारे इंडिविजुअल्स में सेल पाया ही जाएगा, तभी उन्हें लिविंग बोला जाएगा, अदरवाइज उन्हें लिविंग नहीं बोल सकते. अब कुछ साइंटिस्ट आए थे जैसे कि आपके रॉबर्ट हुक, ओके, एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक एंड योर रॉबर्ट ब्राउन. इन्होंने क्या क्या किया था? रॉबर्ट हुक साहब ने सबसे पहले आपका सेल देखा था, बट वो सेल था आपका डेड कॉर्क सेल, जिसमें सेल यूजुअली थे भी नहीं, सिंपल कंपार्टमेंट्स दिखाई दे रहे थे विच वर द सेल वॉल्स इन केस ऑफ प्लांट्स. ओके, एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक जो थे इन्होंने पहली बार लिविंग सेल देखा था. ओके, बिकॉज ही वॉज अ माइक्रोबायोलॉजिस्ट और उन्हें माइक्रोस्कोपी का बहुत शौक था. ये खुद भी यू नो माइक्रोस्कोप डिजाइन करते थे बिकॉज ही वॉज बेसिकली अ लेंस मेकर एज वेल. सो यहाँ पर जो खुद के डिजाइन किए हुए माइक्रोस्कोप थे उनकी हेल्प से काफी सारे सेल्स को इन्होंने फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया था. ही हैज सीन प्रोटोजोआ, ही हैज सीन द स्पर्म सेल, ही हैज सीन द फर्स्ट लिविंग सेल एज वेल. तो इनको काफी सारी चीजें देखने का शौक था. रॉबर्ट ब्राउन जो थे इन्होंने सेल का दिमाग जो था उसकी खोज करी थी, दैट वॉज द न्यूक्लियस. न्यूक्लियस इज रेफर्ड एज द ब्रेन ऑफ सेल. ओके, बिकॉज सेल में जितने भी फंक्शंस होते हैं ऑल आर कोऑर्डिनेटेड विद द हेल्प ऑफ न्यूक्लियस. Because nucleus contains your chromosomes. Let's say if this is the cell और cell के अंदर अगर membrane bound nucleus है तो दो membrane होती है nucleus के ऊपर. समझ लीजिए nucleus है, this is the inner membrane of nucleus, this is the outer membrane of nucleus. इस nucleus के अंदर usually क्या होता है, आपके chromosomes present रहते हैं.
ओके और इन क्रोमोसोम्स के अंदर फर्दर आपका जो जेनेटिक मटेरियल रहता है दैट इज बेसिकली डीएनए और डिऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड वो प्रेजेंट रहता है. ओके और ये डीएनए क्या है, हमारी लाइफ का ब्लूप्रिंट है. व्हाटएवर वी आर डूइंग, व्हाटएवर आवर सेल्स आर डूइंग, द इंस्ट्रक्शंस आर गिवन बाय डीएनए. क्योंकि हमको आराम से पता है सेंट्रल डॉग्मा के बारे में, हम मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पढ़ चुके हैं कि डीएनए खुद की कॉपी बना लेता है विद द हेल्प ऑफ अ प्रोसेस कॉल्ड एज रेप्लिकेशन. फिर डीएनए जो है बेसिकली आरएनए में कन्वर्ट हो जाता है विद द हेल्प ऑफ अ प्रोसेस कॉल्ड एज ट्रांसक्रिप्शन. और आरएनए फर्दर प्रोटीन बना लेता है विद द हेल्प ऑफ अ प्रोसेस कॉल्ड एज ट्रांसलेशन. तो ये जो प्रोटीन बना है ये किसकी वजह से बना है, ये उस इंस्ट्रक्शन की वजह से बना है जो डीएनए में था. यानी डीएनए में जो इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन जब प्रोसेस हुई तो जाके प्रोटीन बना. ओके सो ओवरऑल क्या है कि न्यूक्लियस जो है वो कैरी करता है सारी की सारी इंस्ट्रक्शन इन द डीएनए फॉर्म. सो ल्यूविन हॉक जो साहब थे उन्होंने क्या किया था, लिविंग सेल को पहली बार देखा था. हुक साहब ने डेड सेल को पहली बार देखा था. रॉबर्ट ब्राउन जो थे ही हैज डिस्कवर्ड न्यूक्लियस. और जैसे जैसे माइक्रोस्कोपी में फर्दर इन्वेंशंस होती गई, फर्दर एडवांसमेंट्स होती गई, ये सारी चीजें और बेहतर होने लगी. फॉर एग्जाम्पल स्टार्टिंग में आपका सिंपल माइक्रोस्कोप प्रेजेंट था तो चीजें देखने में प्रॉब्लम होती थी. आफ्टर दैट आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप आया तो चीजें देखना कंपैरेटिवली आसान हो गया. उसके बाद आपका एटॉमिक फोर्स माइक्रोस्कोप आया, फेज कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोप आया. आफ्टर दैट अभी आपका रिसेंट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आया विच इज वेरी वेरी एक्सपेंसिव. इफ यू विल टॉक अबाउट द प्राइस ऑफ एन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप देन दिस इज फार मोर देन द प्राइस ऑफ ए लैम्बोर्गिनी मर्सियलागो. ये आपके रॉल्स रॉयस या फिर लैम्बोर्गिनी से भी ज्यादा महंगा माइक्रोस्कोप है. इसकी एवरेज कॉस्ट अराउंड 4 करोड़ से 7 करोड़ के आसपास होती है. इतना महंगा अभी माइक्रोस्कोप हो चुका है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, बट इसकी जो रेजोल्यूशन है वो बहुत ही ज्यादा फेनोमिनल है. इवन इफ यू वॉन्ट टू सी ईच एंड एवरी ऑर्गेनली इन साइड अ सेल, यू कैन ईजिली विजुअलाइज ईच एंड एवरी थिंग जस्ट बिकॉज ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप. सो जैसे जैसे माइक्रोस्कोपी में आपकी यू नो एडवांसमेंट्स होती गई, बेहतर चीजें हमें मिलती गई. अब बात करते हैं दोस्तों सेल थ्योरी की. तो सेल थ्योरी इज ऑल्सो कॉल्ड एज द सेल डॉक्ट्राइन. यहां पर इस सेल थ्योरी के अंदर तीन इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट हैं जिनके बारे में हमें बात करनी है. द फर्स्ट वन इज क्लेडन. ओके देन देर इज स्वान एंड देन देर इज रूडोल्फ विर्को. ये तीन साइंटिस्ट हैं जिनके बारे में आपको समझना है. फर्स्टली क्लेडन हैज स्टार्टेड हिज एक्सपेरिमेंट्स इन 1838, द स्वान हैज स्टार्टेड हिज एक्सपेरिमेंट्स इन 1839 एंड रूडोल्फ विर्को जो थे इन्होंने मॉडिफाई किया था सेल थ्योरी को विच वॉज गिवन बाय क्लेडन एंड स्वान. तो सबसे पहले क्लेडन जो थे ही वॉज अ जर्मन बॉटनिस्ट. ये एक बॉटनिस्ट थे तो ये क्या करेंगे, प्लांट्स पे रिसर्च करेंगे ऑब्वियसली. इन्होंने क्या किया, इन्होंने प्लांट्स को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर दिया. और प्लांट्स में ऑब्जर्व करके इन्होंने देखा दैट द प्लांट्स आर फॉर्मड अप ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ सेल्स. ओके अलग अलग टाइप के सेल्स उनके अंदर प्रेजेंट हैं. कोई मीजोफिल सेल्स हैं, कोई यू नो आपके कंडक्टिव टिश्यूज हैं, कुछ वस्कुलर टिश्यूज हैं. सो द प्लांट्स आर फॉर्मड अप ऑफ वराइटी ऑफ सेल्स एंड सेल प्रोडक्ट्स. ये बात आपके क्लेडन साहब ने कही हु वॉज अ बॉटनिस्ट. नाउ स्वान साहब ने क्या कहा, स्वान साहब वॉज अ जूलॉजिस्ट. सो ऑब्वियसली इन्होंने क्या किया, सबसे पहले एनिमल सेल्स पे रिसर्च करी. एनिमल सेल को जब उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा दैट द एनिमल सेल्स आर यूजुअली कवर्ड विद अ मेम्ब्रेन विच इज कॉल्ड एज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और द सेल मेम्ब्रेन. और इसको प्यार से हम लोग प्लाज्मोलेमा भी कहते थे. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मोलेमा आर द नेम ऑफ वेरी सेम सेल मेम्ब्रेन. सो उन्होंने कहा कि एनिमल सेल्स के अंदर जो सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग थी दैट वॉज सेल मेम्ब्रेन. बट He also tried to compare the animal cells with that of plants. उन्होंने प्लांट से कंपेयर करने की कोशिश करी एनिमल सेल्स को और उन्होंने देखा कि प्लांट्स में जो सेल है उसके ऊपर प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो है ही, उसके अलावा एक सेल वॉल भी है. सो देर इज द प्रेजेंस ऑफ अ रिजिड सेल वॉल अबव द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इन केस ऑफ अ प्लांट सेल. यहां से हमें यह पता लगता है दैट प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द डीलिमिटिंग स्ट्रक्चर, यानी कि सबसे आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर था इन केस ऑफ एनिमल सेल. But in case of plant cell, the delimiting structure was not plasma membrane, it was the cell wall. Okay, this is something that you need to understand. So, इन्होंने क्या कहा, दोनों ने comparatively एक you know combination में एक cell theory दी और इन्होंने कहा कि सारे के सारे जो organisms हैं वो cell और cell के product से मिलकर बने हुए हैं. That was the cell theory. Because nobody can survive without the presence of a cell. ये इन्होंने कहा.
बट इनकी थ्योरी ये नहीं बता पा रही थी कि सेल्स बन कैसे रहे हैं। आज हमें पता है, आप लोग अमीबा में रिप्रोडक्शन देखते हैं, आप लोग ईस्ट में देखते हैं, आप लोग आसानी से बता सकते हैं कि सेल कैसे रेप्लिकेट होते हैं। इफ दिस इज अ सेल, लेट्स से इन द मोस्ट सिंपलर केसेस, दिस इज गोइंग टू डिवाइड इटसेल्फ एंड दिस इज गोइंग टू फॉर्म द टू डॉटर सेल्स। ये है हमारा आइडियल बेसिक सिनेरियो, इसे हम लोग बोलते हैं सेल डिवीजन, और ये हम सबको पता है। सो ये नए सेल्स कहां से आए, वेयर डज द डॉटर सेल्स कम्स फ्रॉम, दे कम फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग पेरेंट सेल। जो आपका पेरेंट सेल है उससे डेवलप होते हैं आपके नए डॉटर सेल्स, ये हमें आज पता है, लेकिन उस टाइम पे इस चीज को विर्को साहब ने कंक्लूड किया था। सो रूडोल्फ विर्को हैज मॉडिफाइड द सेल थ्योरी, या फिर ऐसा कह सकते हैं एनसीईआरटी की लाइन से कि ही हैज गिवन द फाइनल शेप टू द सेल थ्योरी। और इन्होंने एक बात कही थी अपनी नेटिव भाषा में, ओमनिस सेलुला ई सेलुला। ओमनिस सेलुला ई सेलुला मींस द सेल्स कम्स फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। तो इससे जो सेल थ्योरी थी वो कंप्लीट हो गई, जिसके दो पार्ट्स थे। द फर्स्ट पार्ट वाज गिवन बाय स्क्लेडन एंड स्वान, दैट सजेस्टस दैट ऑल द लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर फॉर्मड अप ऑफ सेल एंड द प्रोडक्ट्स ऑफ सेल। सेकंड पार्ट वाज गिवन बाय रूडोल्फ विर्को, व्हिच वाज द मॉडिफिकेशन, और उन्होंने कहा दैट द सेल्स कम्स फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। ये हमारी सेल थ्योरी है। अब देख लेते हैं किताब में क्या लिखा है। 1838 में स्क्लेडन साहब ने खोज जारी की, जो है एक जर्मन बॉटनिस्ट। उन्होंने प्लांट के सेल्स को देखा और कहा कि सारे प्लांट्स जो हैं अलग अलग प्रकार के सेल्स से बने हुए हैं, जो कि फर्दर टिश्यूज बनाते हैं और इससे आपका प्लांट बनता है। दैट वॉज ट्रू। स्वान साहब जो थे उन्होंने लगभग सेम टाइम पे रिसर्च स्टार्ट की थी 1839 में। सिंस ही वॉज अ जूलॉजिस्ट, तो इन्होंने सबसे पहले एनिमल सेल्स को देखा और कहा कि जो डीलिमिटिंग स्ट्रक्चर है दैट वॉज अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन और प्लाज्मोलेमा। ओके, लेकिन इन्होंने जब प्लांट सेल को देखा तो इन्होंने कहा कि प्लांट में यूनिक सेल वॉल प्रेजेंट होती है, जो कि एनिमल में एब्सेंट होती है। ओके, सो इन दोनों ने अपने पॉइंट्स मिलाए और बेसिकली इन्होंने सेल थ्योरी को कंक्लूड किया। स्वान साहब ने बोला कि एनिमल और प्लांट्स जो हैं वो भी सेल और सेल प्रोडक्ट्स के बने होते हैं। सो दोनों की थ्योरी और कंक्लूजन लगभग लगभग सेम थे। सो दोनों ने कोलैबोरेट किया और सेल थ्योरी दी, लेकिन ये सेल थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी दैट नए सेल कहां से आए। सो बेसिकली विर्को साहब ने आकर इस सेल थ्योरी को मॉडिफाई किया 1855 में। ओके, सो यहां पर कहीं लिखा होगा यस, मॉडिफाई किया और इसे फाइनल शेप दी। और विर्को साहब ने बोला क्या, ओमनिस सेलुला ई सेलुला, इट मींस दैट द न्यू सेल्स कम्स फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। जादू नहीं होता, जो पेरेंट सेल है वो डिवाइड हो जाता है और सेल का नंबर बढ़ जाता है। सो व्हाट इज द सेल थ्योरी, ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ऑल मींस विदाउट एनी एक्सेप्शन, आर कंपोज्ड ऑफ सेल एंड द प्रोडक्ट्स ऑफ सेल एंड ऑल सेल अराइज फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग सेल्स। ये है आपकी सेल थ्योरी। एन ओवरव्यू ऑफ सेल, यानी अब सेल के अंदर आपको भ्रमण करवा के ला रहा हूं मैं, और मैं आपको सबसे पहले डिफरेंस बताऊंगा अलग अलग टाइप के सेल में। सेल ऑन द बेसिस ऑफ नंबर्स कैन बी डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट टाइप्स, यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर, जो कि हम देख चुके हैं। बट ऑन द बेसिस ऑफ वैरायटी ऑफ थिंग्स दे कैन बी डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट कैटेगरीज। द वेरी फर्स्ट कैटेगरी इज कॉल्ड एज द प्रोकैरियोटिक एंड द सेकेंड डिफरेंट कैटेगरी इज कॉल्ड एज द यूकैरियोटिक सेल। नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट प्रोकैरियोटिक इनिशियली एंड आफ्टर दैट वी विल बी टॉकिंग अबाउट द यूकैरियोटिक सेल। प्रो का मतलब होता है दोस्तों प्रिमिटिव, यानी पिछड़ा हुआ, एंड कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, यानी कि दे विल नॉट बी हैविंग वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, इनमें एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट होगा। वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होगा का मतलब यह है कि न्यूक्लियर एनवेलप जो है, न्यूक्लियर एनवेलप वो आपका बेसिकली एनवेलप वो बेसिकली आपका एब्सेंट होगा। ओके, एंड इन द केस ऑफ यूकैरियोटिक, यू मींस ट्रू एंड कैरियन मींस न्यूक्लियस अगेन, इट मींस दैट दे आर गोइंग टू हैव द ट्रू न्यूक्लियस। ट्रू न्यूक्लियस मींस दे आर गोइंग टू हैव अ वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, जिसके ऊपर न्यूक्लियर एनवेलप आपका पर्टिकुलरली प्रेजेंट होगा। ओके, सिंस यहां पे न्यूक्लियर एनवेलप एब्सेंट है, यानी किसी चीज के ऊपर कवर एब्सेंट है, यानी कि
आपके मोबाइल के ऊपर लेमिनेशन नहीं है, कोई स्क्रीन गार्ड नहीं है, कोई कवर नहीं है, तो मोबाइल को आप लोग क्या बोलोगे? यू विल बी कॉलिंग दैट मोबाइल नेकेड एट दैट पर्टिकुलर टाइम. सिमिलरली हियर यू आर गोइंग टू हैव द नेकेड डीएनए और द नेकेड जेनेटिक मटीरियल, बिकॉज आपका जो सेल है इसमें जो जेनेटिक मटीरियल प्रेजेंट था कुछ ऐसा ऐसा, इसके ऊपर अब कवर नहीं है. ये कवर यहां पे होना चाहिए था जो मैं डॉटेड बना रहा हूं, बट दिस कवर इज एब्सेंट. सो द जेनेटिक मटीरियल इज कॉल्ड एज नेकेड इन दिस पर्टिकुलर केस. बट हियर इफ यू विल फॉर्म द सेल, तो यहां पर आपका जो जेनेटिक मटीरियल है उसके ऊपर बहुत ही अच्छा आपका न्यूक्लियस, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट रहेगा, जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड होता है. इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस विल बी प्रेजेंट ओवर हियर, आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस विल बी प्रेजेंट ओवर हियर. इसके अंदर क्रोमोसोम्स प्रेजेंट रहते हैं जिसके अंदर फर्दर डीएनए प्रेजेंट रहेगा. सो यू कैन सी द डिफरेंस राइट नाउ. आफ्टर दैट यहां पर जो है बेसिकली आपका मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज एब्सेंट होती हैं. मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज आर एब्सेंट, यानी कि यहां पर आपका कोई एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं होगा, कोई गोल्जी कॉम्प्लेक्स नहीं होगा, कोई माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा, कोई क्लोरोप्लास्ट नहीं होगा. देयर विल नॉट बी एनी गुड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज इन दिस पर्टिकुलर सेल. बट वेन वी टॉक अबाउट द यूकैरियोटिक सेल, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होंगे. जैसे कि न्यूक्लियस से जस्ट अटैच्ड होगा आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम विच कैन बी स्मूथ और रफ, जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे. इसके जस्ट बाद आपको मिलेगा यहां पर गोल्जी कॉम्प्लेक्स, यहां पर आपको लाइसोसोम मिलेगा, हो सकता है आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिल जाए, यहां पर आपको हो सकता है क्लोरोप्लास्ट मिल जाए देखने को. So there are a lot of membrane bound organelles that are going to be present in this particular cell. All right. After that, there is going to be a universal thing that will be present in both eukaryotic cell and prokaryotic cell, जो कि है आपका ribosome. Ribosome is the protein synthesis machinery. यानी किसी भी individual को survive करने के लिए क्या चाहिए? The final product of expression, that is basically the protein. डीएनए से प्रोटीन बनेगा तभी सेल का काम चल पाएगा, और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए आपको राइबोसोम चाहिए. हालांकि राइबोसोम जो है अलग अलग टाइप का हो सकता है. इट कैन बी अ 70S राइबोसोम, इट कैन बी एन 80S राइबोसोम. ओके, सो 70S राइबोसोम जो है ये बेसिकली कहां पाया जाता है? प्रोकैरियोट्स के केस में, प्लस आपके यूकैरियोटिक सेल की ऑर्गेनेल्स में. प्लस ये जो आपका 80S राइबोसोम है ये कहां मिलेगा आपको? यूकैरियोटिक सेल्स के साइटोप्लाज्म में. सो डिफरेंस है दोस्तों यहां पर. और 70-80S में भी डिफरेंस है. ये जो S वर्ड आप यहां पर देख रहे हैं, दिस इज सेडिमेंटेशन कोफिशियंट. ओके, ये है आपका सेडिमेंटेशन कोफिशियंट. मतलब कोई चीज कितनी जल्दी सेडिमेंट होगी, कोई चीज कितनी जल्दी बैठेगी आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन, उसका मानक है ये. यानी कि समझ लीजिए मेरे हाथ में कोई पर्टिकुलर टेस्ट ट्यूब है, एंड इफ आई एम रोटेटिंग दैट टेस्ट ट्यूब, इफ आई एम सेंट्रीफ्यूजिंग द कंटेंट दैट इज प्रेजेंट इन दैट टेस्ट ट्यूब, तो वहां पर चीजों की लेयर बननी स्टार्ट हो जाएगी. लेट्स से ये जो टेस्ट ट्यूब है इसके अंदर एक चीज है जिसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो अगर मैं इसे घुमाऊंगा तो ज्यादा डेंसिटी वाली चीज नीचे आ जाएगी, एंड एक कंपाउंड ऐसा है जिसकी डेंसिटी कम है तो वो थोड़ा ऊपर रहेगा. जैसे कि चर्निंग ऑफ योर कर्ड, ऑब्वियसली इफ यू आर रोटेटिंग द कर्ड अगेन एंड अगेन एंड अगेन, देन द बटर मिल्क और जो लस्सी है वो नीचे चली जाएगी, एंड आफ्टर दैट यू नो द मक्खन विल कम अप बिकॉज इट इज गोइंग टू हैव अ वेरी लो डेंसिटी एज कम्पेयर टू दैट ऑफ द लस्सी. सो बेसिक अगर जनरल एग्जांपल हम यहाँ पे यूज करें तो, सो 70S मीन्स थोड़ा लाइट है ये एज कम्पेयर टू दैट ऑफ 80S, और ये अलग अलग सब यूनिट्स के मिलकर बने होते हैं. फॉर एग्जाम्पल द 70S राइबोसोम इज फॉर्मड अप ऑफ 50S यूनिट विच इज द लार्जर यूनिट एंड 30S यूनिट विच इज द स्मॉलर यूनिट, और 80S जो राइबोसोम होता है ये 60S यूनिट का मिलकर बना होता है प्लस 40S यूनिट का मिलकर बना होता है. सो याद करने का सिंपल तरीका क्या है? 7 इज ऑड नंबर, 5 इज ऑड नंबर, 3 इज ऑड नंबर, 8 इज इवन नंबर, 6 इज इवन नंबर, 4 इज इवन नंबर. ओके, सो इसीलिए इनका सम कभी भी ठीक नहीं आएगा. आप लोग सोच रहे हो 50 प्लस 30 80 होना चाहिए था, लेकिन यहां पर 70 है, 60 40 100 होना चाहिए था, यहां पर 80 है. हम यहां पर सम नहीं कर रहे हैं, हम यहां पर सेडिमेंटेशन कोफिशियंट की वैल्यू देख रहे हैं जो कभी इक्वल आएगी नहीं. ओके, सो राइबोसोम आर यूनिवर्सल ऑर्गेनेल्स जो कि आपके प्रोकैरियोट में भी प्रेजेंट रहेंगी और यूकैरियोट में भी प्रेजेंट रहेंगी. सो इन केस ऑफ प्रोकैरियोट इट इज 70S, इन केस ऑफ यूकैरियोट इन साइटोसोल दे आर बेसिकली 80S, लेकिन अगर ये आपके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर और क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट है तो ये बेसिकली 70S होने वाली है.
ओके और जब हम माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट अलग से पढ़ेंगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा दैट वाई दे आर 70s. सो दीज आर सम इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस बिटवीन प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक. और इसके अलावा भी काफी सारी चीजें जो हमें टेक्स्ट में मिल जाएंगी. मेन समझने का जो माल था वो ये था. अब हम यहां पर बचपन से कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते आ रहे हैं जैसे कि अनियन पील या फिर आपका ह्यूमन चिक सेल. जब भी प्लांट सेल की बात आती थी आपको ऑनियन पील दिखाया जाता था माइक्रोस्कोप के अंडर और जब भी एनिमल सेल की बात आती थी ह्यूमन चीक सेल्स वर ऑब्वियसली शोन. अगर आप देखें तो प्लांट सेल के ऊपर सबसे भारी लेयर कौन सी है? सेल वॉल, जो कि हमारे स्वान सर ने भी कहा था सेल थ्योरी में दैट प्लांट्स डू हैव अ यूनिक फीचर ऑफ पोजेसिंग सेल वॉल. बट अगर आप ह्यूमन सेल की बात करते हो तो सेल मेम्ब्रेन के ऊपर कुछ प्रेजेंट नहीं होता. ओके सो इन केस ऑफ ह्यूमंस द सेल मेम्ब्रेन इज वर्किंग एज अ डीलिमिटिंग स्ट्रक्चर, उसके ऊपर सेल वॉल नहीं है. जबकि प्लांट के केस में सेल मेम्ब्रेन के ऊपर सेल वॉल प्रेजेंट है. हर सेल के अंदर डेंस मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहता है जिसको आप न्यूक्लियस बोलते हो. सो दिस वन ओके इट इज डेंस बिकॉज इट कंटेन्स क्रोमोसोम्स एंड अ लॉट ऑफ कॉन्टेंट जो कि बहुत ही ज्यादा प्रिसाइसली पैक्ड होता है. आप समझने की कोशिश कीजिए अगर आप अपने टोटल डीएनए की लेंथ निकालें तो मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में मैंने आपको कराया था एक सेल के अंदर आपके डीएनए की जो लेंथ आएगी वो आएगी अराउंड 2.2 मीटर. 2.2 मीटर के डीएनए को लपेट के आपने पैक कर दिया है इस छोटे से न्यूक्लियस के अंदर. ये जो आपका पूरा सेल है यूकैरियोटिक सेल ये मुश्किल से 10 माइक्रोमीटर का होगा या 20 माइक्रोमीटर या फिर 50 माइक्रोमीटर, बड़े से बड़ा मानो 50-100 माइक्रोमीटर. इतने छोटे सेल के अंदर न्यूक्लियस और छोटा होगा जाहिर सी बात है, ये तो नैनोमीटर में होगा. इतने छोटे नैनोमीटर यानी कि 10^-9 के न्यूक्लियस में आपने 2.2 मीटर का डीएनए फिक्स कर दिया है. सो ऑब्वियसली वो डेंस तो होगा ही और इट इज मेम्ब्रेन बाउंड क्योंकि यहां पर दो मेम्ब्रेन है, आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस एंड द इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस. इसके अंदर क्रोमोसोम प्रेजेंट रहते हैं और क्रोमोसोम के अंदर आपका जेनेटिक मटीरियल डीएनए प्रेजेंट रहता है जो मैंने आपको दिखा दिया. सेल्स दैट हैव मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस आर कॉल्ड एज यूकैरियोटिक, बात हो चुकी है, और जिसमें नहीं प्रेजेंट होते उन्हें कहते हैं प्रोकैरियोटिक, बात हो चुकी है. दोनों के दोनों प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स प्रेजेंट रहती है जिसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, यानी ये वाली चीज इसकी बात हो रही है. दिस इज कॉल्ड एज द सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स कॉल्ड एज द साइटोप्लाज्म. और ये हर सेल का फीचर है, यहां पर भी साइटोप्लाज्म होगा, यहां पर भी कोई भी सेल हो साइटोप्लाज्म होना ही होना है क्योंकि ये वो इलाका है, ये वो अखाड़ा है जहां पर रिएक्शन होंगे. ऑल द मेटाबॉलिक रिएक्शंस टेक प्लेस इन दिस पर्टिकुलर एरिना. सो दिस इज द रिएक्शन एरिना ऑफ ऑल द सेल्स. सो बेसिकली ये तो प्रेजेंट होगा ही होगा. ओके सो साइटोप्लाज्म जो है यहां पे लिखा भी हुआ है इट इज द मेन एरिना ऑफ सेलुलर एक्टिविटीज इन बोथ प्लांट एंड एनिमल सेल या फिर कोई भी सेल. प्लांट और एनिमल के अलावा भी आप कोई सेल देखेंगे तो सारी चीजें आपकी साइटोसॉल में होती हैं, सारी केमिकल रिएक्शन जिससे कि आपका सेल एक लिविंग स्टेट में, एक डायनामिक स्टेट में बना रहे. ओके वर्किंग स्टेट में बना रहे. जैसा हम बोलते हैं अगर हम काम नहीं करेंगे बॉडी को जंग लग जाएगा, बाइक को जंग लग जाएगा, गाड़ी को, सिमिलरली और सेल विल ऑल्सो बी डिस्ट्रॉयड इफ इट इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली. सो ऑब्वियसली इट बिकम्स वेरी नेसेसरी फॉर इट टू मेंटेन ऑल द मेटाबॉलिक रिएक्शंस वेरी वेरी प्रॉपरली ओके इन अ पर्टिकुलर ऑर्डर सो दैट आपका सेल बेहतर काम कर पाए. न्यूक्लियस के अलावा यूकैरियोटिक सेल में काफी सारी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स भी प्रेजेंट रहती हैं जैसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी कॉम्प्लेक्स, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, माइक्रोबॉडीज, वैक्यूल्स, काफी सारी चीजें हैं. बट ये सारी चीजें आपकी प्रेजेंट नहीं होती प्रोकैरियोट्स में. सो इन सारे ऑर्गेनेल्स के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर इन कमिंग स्लाइड्स. राइबोसोम्स में कोई मेम्ब्रेन नहीं होती एंड दैट्स व्हाई इट इज अ यूनिवर्सल ऑर्गेनेल जो कि सारे सेल्स में मिलेगा. यूकैरियोट में 80s होगा इन साइटोसॉल और 70s होगा इन माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट, एंड प्रोकैरियोटिक में बिल्कुल 70s होगा, 80s होने का कोई चांस नहीं है. सो राइबोसोम्स जो है दो ऑर्गेनेल्स में भी पाया जाता है दैट इज क्लोरोप्लास्ट इन केस ऑफ प्लांट एंड माइटोकॉन्ड्रिया इन प्लांट्स एंड एनिमल्स. ओके जो कि आपका 70s होता है जो हमने पहले डिस्कस कर लिया. अब एनिमल सेल जो है इनमें एक और नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल होती है. सो नॉन मेम्ब्रेन बाउंड का अगर कभी नाम आ जाए तो राइबोसोम तो हमेशा टॉप पे आता ही है. इसके अलावा आपका सेंट्रियोल भी आता है नाम. सो सेंट्रियोल को बिल्कुल याद रखना है, इसको इग्नोर नहीं करना. नाउ व्हाट आर गोइंग टू बी सेंट्रियोल्स एट द टाइम ऑफ सेल डिवीजन?
आपके एनिमल सेल्स में सेंट्रियोल जो है वो परपेंडिकुलरली अरेंज हो जाते हैं. परपेंडिकुलरली मींस दे आर फॉर्मिंग द 90 डिग्री एंगल. ओके, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो, इफ दिस इज द एक्सिस ऑफ दिस सेंट्रियोल एंड दिस इज द एक्सिस ऑफ सेकंड सेंट्रियोल, तो इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है. ऑलराइट, सो दीज सेंट्रियोल्स आर प्रेजेंट परपेंडिकुलरली टू ईच अदर. इनके साइड में जो है डेंस मैट्रिक्स से ये सराउंड हो जाते हैं. सो इफ दीज सेंट्रियोल्स आर गेटिंग सराउंडेड बाय द डेंस मैट्रिक्स, तो जाहिर सी बात है इनको अब आप बोलोगे सेंट्रोसोम. ओके, सो हियर इट इज रिटन एज सेंट्रोसोम. सेंट्रोसोम मतलब दो परपेंडिकुलर सेंट्रियोल और उसके साइड में कॉन्टेंट जो कि सेल डिविजन में एनिमल्स की हेल्प करता है. एनिमल्स की हेल्प करता है, प्लांट्स की नहीं, ये बात याद रखना है. सो प्लांट्स में जो सेल डिविजन होती है इसको आप एनेस्ट्रल बोलते हो. एनेस्ट्रल मीन्स सेंट्रियोल्स आर एबसेंट. सो सेल्स जो है इनका साइज बहुत वेरी करता है, बहुत डाइवर्स हो सकता है इनका साइज शेप. जैसे कि ये थ्रेड लाइक हो सकते हैं, ये डिस्क शेप हो सकते हैं, ये कॉलमनार हो सकते हैं, ये क्यूबॉइडल हो सकते हैं, ये बिल्कुल पतले हो सकते हैं, ये बिल्कुल लंबे हो सकते हैं. टोटली डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ सेल. जैसे कि आपका माइकोप्लाज्मा है विच इज यू नो प्लियोमॉर्फिक. आपने देखा था बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में दैट दीज माइकोप्लाज्मास आर नॉट हैविंग सेल वॉल ऑन देयर बॉडी, जिसकी वजह से अपनी बॉडी शेप चेंज कर सकते थे और इन्हें कहा जा रहा था प्लियोमॉर्फिक. ओके, प्लियोमॉर्फिक. ऑलराइट, सो ये स्मॉलेस्ट सेल्स होते हैं, स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स होते हैं. ओके, इनका साइज वायरस से थोड़ा बड़ा रहता है, लेकिन क्योंकि हमें पता है वायरस आर नॉट लिविंग, सो स्मॉलेस्ट जो है माइकोप्लाज्मा को कंसिडर किया जाता है. 0.3 माइक्रोन इनका साइज रहता है, यानी कि 0.3 माइक्रोमीटर, और यू कैन कॉल इट एज 0.3 × 10⁻⁶ मीटर, और यू कैन कॉल इट एज 3 अगर आप इसे कर दोगे तो 10⁻⁷ मीटर हो जाएगा. एज सिंपल एज दैट, कैलकुलेशन मैथमेटिकल है. सो 0.3 माइक्रोन इनका साइज है, जबकि बैक्टीरिया अगर आप देखें तो यूजुअली इनका साइज 1 से लेके 10 माइक्रोन तक हो सकता है. डिपेंड्स कि किस तरीके का बैक्टीरिया है. आपको हो सकता है 3 से 5 माइक्रोमीटर बोले, जो कि एनसीईआरटी में बोल रखा है. काफी जगह 1 से 2 माइक्रोमीटर बोल रखा है एनसीईआरटी में ही, लेकिन दैट इज जस्ट अ डेटा. वहां पर एनसीईआरटी में एक वर्ड जो स्टूडेंट स्किप कर देते हैं वो है टिपिकल. टिपिकल का मतलब आम तौर पे, उसके अंदर कोई चीज आप पे थोपी नहीं जा रही, दे आर नॉट इम्पोजिंग एनीथिंग ऑन यू. लेकिन आप एनसीईआरटी को रटने में बहुत ज्यादा बिजी हो जाते हैं, दैट्स व्हाई यू यूज टू इनकॉर्पोरेट द वेरी सेम डेटा, बट दैट इज नॉट करेक्ट. ओके, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से इसको हम लोग थोड़ा मुड़के देखेंगे. जैसे बैक्टीरिया का यहां पे बोल रखा है 3 से 5 माइक्रोमीटर, आपका माइकोप्लाज्मा का पीछे हम लोग देख के आए हैं उसका बोला था 0.3 माइक्रॉन्स. ओके, सो अब इन दोनों के अलग अलग डायमेंशंस मैं आपको एनसीईआरटी में ही दिखाता हूं. यहां पे आपका टिपिकल बैक्टीरिया बोल के 1 to 2 माइक्रॉन्स लिख दिया है, जबकि पिछली ही स्लाइड में 3 से 5 बोला था. यहां पे आपका 0.3 को 0.1 कर दिया है. मतलब टिपिकली साइज जो है आपको एक रेंज में लिखना होता है, किसी भी चीज का साइज कॉमन नहीं होता. अब आप, मैं बोल दूं ह्यूमंस का साइज इज गोइंग टू बी 5 feet to 7 feet, क्या 5 feet से कम लोग नहीं है या फिर 7 feet से ज्यादा लोग नहीं है? ऑब्वियसली देर इज अ रेंज. ओके, एंड यू हैव टू कंसिडर द स्मॉलेस्ट वन एंड द लार्जेस्ट वन इन दैट पर्टिकुलर रेंज, उसको करेक्ट बनाने के लिए. तो ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएंगे बिकॉज द डेटा इज नॉट ऑप्टिमम. और अगर डेटा आएगा भी तो आप 1 से लेके 10 माइक्रोमीटर तक कुछ भी टिक कर दोगे तो बिल्कुल सही होगा आंसर. ओके, बिकॉज प्रोकैरियोट का स्टैंडर्ड साइज यही है. यूकैरियोट्स का स्टैंडर्ड साइज 10 माइक्रोमीटर से लेके 100 माइक्रोमीटर तक आपको यूजुअली देखने को मिलता है. ऑलराइट, ये एक रेंज है, इससे थोड़ा कम भी हो सकता है, इससे थोड़ा ज्यादा भी हो सकता है. दैट डिपेंड्स अपॉन द स्मॉलेस्ट वन एंड द लार्जेस्ट वन और द मीडियोकर वन. सो बैक्टीरिया का साइज जो आपका 3 से 5 माइक्रॉन होता है, जबकि 0.3 माइक्रॉन है माइकोप्लाज्मा के केस में. इट मींस दैट अगर आपने एक ऐसी छलनी लगा दी है जो बैक्टीरिया को रोक सकती है, तो ये जरूरी नहीं है कि वो माइकोप्लाज्मा को भी रोक ले. बैक्टीरियल प्रूफ फिल्टर में से माइकोप्लाज्मा और वायरस दोनों ही फाड़ के पार निकल जाएंगे. सो दे कैन इजीली क्रॉस द बैक्टीरियल प्रूफ फिल्टर. लार्जेस्ट आइसोलेटेड सेल कौन सा है, आप सबको मैंने बता दिया था, एग ऑफ ऑस्ट्रिच. बिकॉज एग ऑफ ऑस्ट्रिच, नाम देख सकते हो, एग दैट इज अ गैमीट एंड इट इज अ सिंगल सेल जो कि बहुत बड़ा होता है. आप विजुअलाइज भी कर सकते हो इसको, हाथ में भी लेके देख सकते हो, इतना बड़ा होता है. तो मुझे बताओ यार, सिंगल सेल की केस में यूकैरियोट का भी आप मैक्सिमम मान लो, मैंने आपको बोला है 10 से 100 माइक्रोन, ये पहुंच गया भाई साहब सेंटीमीटर में, तो आ गया ना यहां पे एक्सेप्शन. सो ऑब्वियसली देयर इज अ रेंज. मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी काफी सारी चीजें रहती है. जैसे ह्यूमन आरबीसी जो है एरिथ्रोसाइट, इसका 7 माइक्रोन रहता है डायमीटर.
नर्व सेल्स जो है वो ह्यूमन के लॉन्गेस्ट सेल्स में से एक है। आप इसका स्ट्रक्चर अगर देखें तो यहाँ पे डेंड्राइट से अगर आप देखना स्टार्ट करो, बीच में आपका साइटोन है जो कि सेल बॉडी है, इसके बाद आपका पर्टिकुलरली एक्सॉन बनता है, इसके एंड में नर्व एंडिंग है, और ये बहुत पतले और लंबे डेलिकेट स्ट्रक्चर्स होते हैं। सो दे आर वन ऑफ द मोस्ट इलोंगेटेड सेल्स इन केस ऑफ ह्यूमन बॉडी। सो दे आर द लॉन्गेस्ट सेल्स, ओके। और काफी ज्यादा वैरायटी ऑफ शेप्स ये शो करते हैं, जैसे कि ये डिस्क लाइक हो सकते हैं, जैसे बाय कनकेव डिस्क शेप क्या होता है आपका आरबीसी होती है, ये पॉलीगोनल हो सकते हैं, ये कॉलमनार हो सकते हैं, जैसे कि आपके यही कॉलमनार सेल मान लो एपिथीलियम के, एपिथीलियम में क्यूबॉइडल सेल्स भी हो सकते हैं, थ्रेड लाइक है जैसे कि आपका न्यूरॉन हो गया, इरेगुलर हो सकते हैं जैसे कि आपके डब्ल्यूबीसी। सो डब्ल्यूबीसी आर बेसिकली अमीबॉइड, जिनकी कोई पर्टिकुलर शेप नहीं होती है, इरेगुलर होते हैं, ओके। और ये शेप्स जो है इनके फंक्शन को कहीं ना कहीं अफेक्ट कर सकती हैं। जैसे इसका फंक्शन है कंडक्शन, अगर ये छोटे छोटे हुए तो आपकी बॉडी में मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स को आगे पीछे लगाना पड़ेगा जिससे वो कोई सिग्नल पहुंचा सकें, लेकिन अगर बड़ा न्यूरॉन प्रेजेंट है, एक बार में यहां से यहां सिग्नल ले गया यहां से यहां, तो आपके बहुत कम नंबर ऑफ न्यूरॉन्स में कंडक्शन का काम हो जाएगा। अब पिछला डायग्राम एक छोड़ दिया था वो देख लेते हैं इससे पहले, हाँ ये कंप्लीट हो गया था। सो दिस इज आरबीसी विच इज कॉल्ड एज एरिथ्रोसाइट, ये राउंड बाय कनकेव डिस्क शेप होती हैं, जैसे कि आपका यहाँ पे अगर आप साइज देखें देन द डायमीटर इज गोइंग टू बी अराउंड, आपने देखा था 7 जो है आपका माइक्रॉन्स डायमीटर था, तो आपको ये देखना है दैट इट इज डायमीटर नॉट द रेडियस, ओके। ये आपके अमीबॉइड डब्ल्यूबीसी हैं यानी ल्यूकोसाइट सेल्स, जो कि जिनका शेप बिल्कुल अलग अलग है, देख रहे हो आप लोग, एक भी सेल दूसरे से मिलता जुलता नहीं है, दे आर इरेगुलर। दीज आर कॉलमनार एपिथिलियल सेल्स, सिमिली आपके क्यूबॉइडल भी हो सकते हैं एपिथिलियल सेल्स, प्लेट लाइक भी हो सकते हैं विच आर कॉल्ड एज स्क्वैमस, ओके। जो न्यूक्लियस है वो लोअर बेस पे प्रेजेंट रहता है इन केस ऑफ कॉलमनार, जो कि लंबे और पतले सेल्स होते हैं। दीज आर थ्रेड लाइक नर्व सेल्स, जो कि ब्रांच्ड होते हैं और काफी लंबे होते हैं, ओके। ब्रांचिंग यार ये डिपेंड करती है किस टाइप का न्यूरॉन है, तो ये हम लोग पढ़ेंगे नर्व कंडक्शन वाले में, अलग अलग टाइप के न्यूरॉन्स हो सकते हैं, ओके। सिंगल डेंड्राइट, सिंगल एक्सॉन, मल्टीपल डेंड्राइट्स, काफी तरीके हैं, ओके, इसको समझने के। ये जो ट्रैचिड है ये आपका प्लांट है, ट्रैकिड बोलते हैं इसको बेसिकली, ये आपका इलोंगेटेड सेल होता है जो कि प्लांट में हेल्प करता है इन द कंडक्शन। मेसोफिल सेल्स विच आर वेरी वेरी रिस्पॉन्सिबल फॉर द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस, ये आपके फोटोसिंथेटिक प्लांट्स में लीफ में बहुत अबंडेंट होते हैं, दे आर राउंड एंड ओवल, और इनके अंदर माइन्यूट क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट रहते हैं विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस। सो ये आपका मेसोफिल सेल, ओके। सो आपने देखा कि कितनी ज्यादा डाइवर्सिटी है सेल में, शेप के मामले में, साइज के मामले में, एंड सो ऑन। अब प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में जो कुछ पढ़ा है वो इंप्लीमेंट करने का टाइम आ गया है, लेट्स सी कि क्या क्या यहां पर प्रेजेंट होता है। साइज की बात और कर लेते हैं, टिपिकल यूकैरियोटिक सेल बोला है, टिपिकल मतलब आम तौर पे, इससे छोटा भी मिलेगा, इससे बड़ा भी मिलेगा, जैसे ऑस्ट्रिच एग है ऑब्वियसली बड़ा मिलेगा, काफी ऐसे सेल्स हैं जो हमने अभी देखा था। अब आरबीसी देख लो, मैमेलियन आरबीसी, ऑब्वियसली इट इज अ सेल जिसका डायमीटर क्या था 7 माइक्रोमीटर, तो इससे 10 से कम में चला गया ना वो, सो इट इज अ टिपिकल रेंज, इट इज नॉट अ स्टैंडर्ड रेंज। तो डरने की जरूरत नहीं होती भाई एनसीईआरटी के डेटा से, अगर थोड़ा सा वर्ड्स के साथ खेलना सीखो। सो टिपिकल वर्ड इज हेयर इंपॉर्टेंट, जो कि कोई नहीं ध्यान देता होगा बेसिकली, ओके। पीपीएलओ का यहां पर 0.1 माइक्रोमीटर दे रखा है, जिसका आगे 0.3 दे रखा था, सो इट इज टोटली फाइन। पीपीएलओ इज बेसिकली प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। वायरसेस जो है इनका 0.02 से लेके 0.2 माइक्रोमीटर, विच आर इवन मोर स्मॉलर देन द माइकोप्लाज्मास, सो ये भी आपके बैक्टीरियल प्रूफ फिल्टर को फाड़ के निकल जाते हैं, क्रॉस कर देते हैं। सो प्रोकैरियोटिक सेल में कौन कौन आता है, पहली बात तो मोनेरा आते हैं आपके, सिर्फ और सिर्फ, जिसके अंदर आपके बैक्टीरिया होते हैं, माइकोप्लाज्मा होता है, ओके। सो वो सब यहाँ पे दिया हुआ है, बैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी है विच इज अगेन अ बैक्टीरिया, जिसको साइनो बैक्टीरिया बोलते हैं हम लोग, माइकोप्लाज्मा एंड पीपीएलओ, जो कि यहाँ पे अलग अलग मैंशन कर रखे हैं, इनको आप एक साथ भी मैंशन कर सकते हो। दे आर जनरली स्मॉलर एंड मोर रैपिडली डिवाइडिंग देन यूकैरियोटिक सेल। यूकैरियोटिक सेल की डिमांड्स बहुत ज्यादा रहती हैं, प्लस यूकैरियोटिक सेल इज क्वाइट कॉम्प्लेक्स, तो उसमें क्या रहता है कि आपका न्यूक्लियस के अंदर कोई पर्टिकुलर प्रोसेस हो रहा है, फिर कंटेंट को साइटोप्लाज्म में भेजा जा रहा है, वहां पर अलग प्रोसेसेस हो रहे हैं, सो देर इज अ रेंज, ओके, देर इज अ वर्क दैट कैन बी डन ओनली इन अ पर्टिकुलर कंपार्टमेंट। सो कंपार्टमेंटलाइजेशन से वो जो डिवीजन ऑफ लेबर है वो काम को थोड़ा थोड़ा एफिशिएंट तो बनाता है, लेकिन लंबा भी खींच देता है, क्योंकि सरकारी फाइल की तरह काम होगा,
एक फाइल जो है एक दफ्तर में जा रही है, फिर सेकंड में, फिर थर्ड में, फिर फोर्थ में. सो इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम. ऑल राइट, बट इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स रेप्लिकेशन भी वहीं हो रही है, ट्रांसक्रिप्शन भी हो रही है. काफी बार तो ट्रांसक्रिप्शन होती गई, आपका आरएनए बना, उसके साथ साथ प्रोटीन बनना स्टार्ट हो गया. सो टाइम बहुत कम लगता है इनको डिवाइड होने में. एस्टरिशिया कोलाई हैज अ फिनोमिनल डिवाइडिंग रेट. एस्टरिशिया कोलाई आपको यूजुअली हर रिसर्च लेबोरेटरी में मिल जाएगा कल्चर प्लेट्स के ऊपर. ये जब आप ग्रो करते हो दोस्तों ऑन अ कल्चर प्लेट, यहाँ पे आपने खाना पीना डाल दिया है, इसके ऊपर इफ यू आर गोइंग टू ग्रो अ सिंगल ई कोलाई, विच इज वेरी वेरी डिफिकल्ट, बट लेट्स से आपने एक ई कोलाई ले लिया है और खाने पीने का सामान ऑप्टिमम है, आप जब ओवरनाइट इसको रखेंगे और अगले दिन सुबह लैब में आएंगे, आपको यहाँ पर एक कॉलोनी मिलेगी और उस कॉलोनी में मोर देन अ मिलियन ऑफ बैक्टीरियाज आपको मिलेंगे. इतना ज्यादा डिवाइडिंग रेट है इसका, ये अपने आपको 20 मिनट में डबल कर लेता है. सो आप इसे अगर कुछ घंटे दे दोगे, दे आर गोइंग टू टर्न इनटू मिलियंस. ओके, क्योंकि इनकी बॉडी ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है भाई, इन्हें कोई नीट नहीं निकालना, इन्हें कोई नौकरी नहीं करनी, नॉर्मल खाओ और डिवाइड करो. दे आर द टू बेसिक थिंग्स दैट दे नीड टू डू, एंड खाना यहां पे मिल गया, डिवाइड करने का मौका भी मिल गया. सो ऑब्वियसली दे आर गोइंग टू डू दैट. दे मे वेरी ग्रेटली इन शेप एंड साइज. जैसा कि बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हमने देख लिया था, जो आपके बैक्टीरिया होते हैं, दे कैन हैव वराइटी ऑफ शेप्स. फॉर एग्जाम्पल, लेट से इफ दिस इज राउंड, इट इज कॉल्ड एज योर बेसिकली कोकाई और द कॉकस, जैसे कि आपका स्ट्रेप्टोकोकस. अगर ये आपके रॉड शेप है या बैट शेप है, तो इसे आप लोग बोलोगे बेसिलस, जैसे आपका स्ट्रेप्टोबेसिलस वगैरह. देन अगर आपके स्पाइरल शेप्ड है और मोटाइल भी है, तो साइड में यहाँ पे फ्लैजेला लगा देते हैं हम लोग, दे आर गोइंग टू बी कॉल्ड एज स्पाइरलम. और समझ लीजिए यहां पर जो है आपका कॉमा शेप है ये, तो इसको आप लोग बोल सकते हो विब्रियो, जैसे कि विब्रियो कॉलरी. ऑलराइट, सो ये अलग अलग शेप्स रहती हैं जो कि ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं. ऑर्गेनाइजेशन लगभग हर प्रोकैरियोटिक सेल में सिमिलर मिलेगी, क्योंकि इतने कॉम्प्लेक्स हैं ही नहीं कि इनको बहुत ज्यादा भयंकर तरीके से पढ़ा जाए. तो इनके सेल्स सिमिलर होते हैं बिकॉज दे आर ऑल्सो कैप्ट इन द वेरी सेम किंगडम. ये सेम किंगडम में प्रेजेंट है और सिर्फ एक ही किंगडम में प्रेजेंट है, इनमें ज्यादा डाइवर्सिटी आपको देखने को नहीं मिलेगी. आपने एक प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ लिया तो समझ लीजिए आपने सारे सेल्स थोड़े थोड़े पढ़ लिए ऑटोमेटिकली. बहुत मुश्किल से आपको कोई ना कोई मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा, अदरवाइज मोस्ट ऑफ द सेल्स आर गोइंग टू बी सिमिलर इन ऑल द पर्सपेक्टिव्स. यहां पर प्रोकैरियोट्स में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, विच इज फॉर्म्ड अप ऑफ पेप्टिडोग्लाइकन इन केस ऑफ यू बैक्टीरिया, और आर्की बैक्टीरिया में सूडोम्यूरिन की बनी हुई होती है. और यू बैक्टीरिया में आप लोग कह सकते हो पेप्टिडोग्लाइकन या म्यूरिन की बनी हुई होती है. एक्सेप्ट माइकोप्लाज्मा, जिसमें सेल वॉल एब्सेंट होती है, इसीलिए इसे कहा जाता है प्लियोमॉर्फिक, जो अपनी शेप को चेंज कर सकता है. अब सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स होगी, जिसे हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं, जो मेन एरिना है रिएक्शंस का. कोई वेल डिफाइंड न्यूक्लियस यहां पर प्रेजेंट नहीं है, तो जो जेनेटिक मटेरियल है वो नेकेड होता है, नंगा पुंगा प्रेजेंट रहता है, क्योंकि न्यूक्लियर एनवेलप यहां पर नहीं है. दिस इज समथिंग दैट वी हैव ऑलरेडी डन. नाउ जो आपका जेनेटिक डीएनए होता है या जीनोमिक डीएनए होता है, वो आपका सिंगल क्रोमोसोम कंसिडर किया जाता है यहां पर, विच इज बेसिकली सर्कुलर इन केस ऑफ बैक्टीरियम और इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स. सो अगर ये आपका सेल है, यहां पर सर्कुलर जेनेटिक मटेरियल देखने को मिलता है कुछ ऐसा. ओके, दिस इज बेसिकली कॉल्ड एज द क्रोमोसोम ऑफ बैक्टीरिया, सिंगल क्रोमोसोम, जिसे हम यूजुअली न्यूक्लियोइड बोलते हैं अगर इसका साइंटिफिक नाम देखा जाए तो, या फिर हम इसे जीनोफोर बोलते हैं. ये इनका क्रोमोसोम होता है, जो कि नेकेड है बिकॉज इसके आजू बाजू कुछ भी नहीं प्रेजेंट है. लेकिन इसके बाहर थोड़ा और जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, विच इज इन द फॉर्म ऑफ शॉर्ट सर्कुलर क्लोज्ड रिंग्स. और इन शॉर्ट सर्कुलर क्लोज्ड रिंग्स को आप लोग प्यार से बुलाते हो प्लाज्मिड. नाम तो सुना हुआ होगा ही, बिकॉज हम लोग बायोटेक्नोलॉजी डिटेल में पढ़ चुके हैं. प्लाज्मिड्स वर द वेक्टर्स और प्लाज्मिड वर द कैरियर्स. जब हम रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर एक ऑर्गेनिज्म का डीएनए उठाकर दूसरे ऑर्गेनिज्म में फेंक रहे थे, उसके बीच में टैक्सी का जो काम कर रहा था वो आपका प्लाज्मिड था. प्लाज्मिड वॉज टेकिंग द जीन ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम वन पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म टू द अदर वन. ये जो प्लाज्मिड होता है, ये क्या होता है, बेसिकली डबल स्टैंडर्ड है. आपको दिख रहा है, दिस इज द इनर स्टैंड आउटर स्टैंड. सो ये होता है आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए. इट इज ऑब्वियसली गोइंग टू बी सर्कुलर, इट इज ऑब्वियसली गोइंग टू बी क्लोज्ड. ओके, प्लस इट इज गोइंग टू बी इंडिपेंडेंटली रेप्लीकेटिंग. ओके, इंडिपेंडेंटली रेप्लीकेटिंग, यानी ये न्यूक्लियोइड की मर्जी के बिना खुद रेप्लीकेट कर सकता है अपनी मर्जी के हिसाब से, मनमौजी
मॉलिक्यूल है ये। तो यहां पे स्मॉल सर्कुलर डीएनए की रिंग्स प्रेजेंट रहती हैं जीनोमिक डीएनए के बाहर, यानी इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है, ये इससे अलग प्रेजेंट है। ये स्मॉलर डीएनए कहलाते हैं आपके प्लाज्मिड्स, जो कि काफी सारी प्रॉपर्टीज इंपार्ट करते हैं इस बैक्टीरिया पे, जिन्हें हम कहते हैं फिनोटिपिक कैरेक्टर्स, जैसे कि रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक्स। समझ लीजिए इस प्लाज्मिड में एक जीन है दैट इज कॉल्ड एज आर फैक्टर। ये जो आर फैक्टर है ये इस बैक्टीरिया को किसी भी एंटीबायोटिक से रेजिस्टेंस प्रोवाइड करा रहा है, जिससे कि उस एंटीबायोटिक की प्रेजेंस में भी ये सर्वाइव कर सके। समझ लो मैंने एक कल्चर प्लेट ली और उसमें मैंने ये बैक्टीरिया ग्रो कराने की कोशिश की, लेकिन ये बैक्टीरिया जो है यू नो लेट्स से एम्पिसिलिन पे ग्रो नहीं कर सकता, और मैंने यहां पर एम्पिसिलिन एंटीबायोटिक डाल रखी है। लेकिन समझ लीजिए अगर ये जो प्लाज्मिड है ये एम्पिसिलिन के लिए रेजिस्टेंट कुछ मॉलिक्यूल्स तैयार कर सकता है, तो एम्पिसिलिन पर भी बैक्टीरिया ग्रो कर लेगा। सो इस बैक्टीरिया की जो रेजिस्टेंस है वो किसकी वजह से आई? प्लाज्मिड की वजह से आई। ओके, सिमिलरली कुछ कॉलोनी फॉर्मिंग यू नो केमिकल्स होते हैं जो कि आपके प्लाज्मिड सिंथेसाइज करते हैं। सो प्लाज्मिड यूज टू गिव अ लॉट ऑफ कैरेक्टर्स टू द यू नो बैक्टीरियम। तो इसमें आ सकता है रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक्स। अब बाहर हायर क्लास में जाके आप पढ़ेंगे कि बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन में कैसे प्लाज्मिड हेल्प करते हैं, जो कि हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डन द बायोटेक्नोलॉजी। नो ऑर्गेनेलीज लाइक यूकैरियोट्स आर फाउंड इन प्रोकैरियोट एक्सेप्ट राइबोसोम, सिर्फ राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, यह हमने देख लिया था। प्रोकैरियोट में इंक्लूजन्स प्रेजेंट हो सकते हैं, इंक्लूजन्स आर स्मॉल वेसिकल लाइक स्ट्रक्चर्स, छोटे छोटे स्मॉल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि डिपोजिशन होते हैं बेसिकली, जिनको आप ग्रेन्यूल्स बोल सकते हो। सो दे कैन बी फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, ओके, दे कैन बी द स्टार्च ग्रेन्यूल्स, ओके, दे कैन बी द साइनोफाइशियन ग्रेन्यूल्स जो कि यहां पर प्रेजेंट हो सकते हैं। सो दे आर बेसिकली यू नो सम ग्रेन्यूल्स जो कि यहां पर अक्यूमुलेट हो सकते हैं सेल के अंदर फॉर द स्टोरेज पर्पस। जो सेल मेम्ब्रेन है आपकी प्रोकैरियोट्स की, ये इनफोल्ड हो जाती है काफी बार और अपने आप को डिफरेंशिएट कर लेती है टू फॉर्म मीजोसोम, जो कि इनफोल्डिंग है सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन की। सो जो मीजोसोम है दैट बेसिकली वर्क्स इन अ लॉट ऑफ थिंग, ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया का काम करती है, ये आपका रेस्पिरेशन का काम करती है, ये आपका बेसिकली सेल डिवीजन में हेल्प करती है, ये जितना भी कंटेंट है एक सेल का उसको दो डॉटर सेल में इक्वली डिवाइड करने का काम करती है, डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है। सो मीजोसोम डू हैव अ लॉट ऑफ फंक्शन। तो क्या होगा, लेट से बैक्टीरिया का हम कोई अगर बना रहे हैं सेल, दिस इज द सेल वॉल, सेल वॉल के अंदर प्रेजेंट थी क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन, ये सेल मेम्ब्रेन जो है आपकी इनफोल्ड हो गई। नाउ दिस इनफोल्डिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फॉर्मिंग द मीजोसोम, ये आपका मीजोसोम बना रही है, समझो। सो ये आपके वैरायटी ऑफ थिंग्स कर सकती है। सिमिलरली आपके सेल वॉल से भी काफी सारे एक्सटेंशन निकलते हैं जो कि मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूं इन द कमिंग स्लाइड। सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग आपकी मीजोसोम, सेल वॉल का भी मत लिखना, सेल वॉल से अलग स्ट्रक्चर्स बनते हैं जो कि अभी हम देखेंगे। सो पहली चीज है सेल एनवेलप एंड इट्स मॉडिफिकेशन। सो नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट द थिंग्स दैट आर प्रेजेंट इन प्रोकैरियोटिक सेल, उन सबको हम लोग बारी बारी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले सेल एनवेलप, सेल एनवेलप मतलब सेल जो है इसमें प्रेजेंट है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर प्रेजेंट है सेल वॉल, और सेल वॉल के बाहर काफी बार एक आउटर लेयर भी प्रेजेंट हो जाती है। ये सारी लेयर्स जब थोड़ी ढीली ढीली प्रेजेंट रहती हैं, डिसऑर्गेनाइज्ड प्रेजेंट रहती हैं, तो इन्हें हम लोग कहते हैं यू नो बेसिकली अ स्लाइम लेयर। लेकिन जब ये तीनों लेयर्स बहुत ही कॉम्पैक्टली प्रेजेंट रहती हैं और बहुत ही टफ हो जाती हैं, तो इस टफ लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग इसे कहते हैं कैप्स्यूल। ये चीजें हमेशा पूछी जाने वाली क्वेश्चंस में से एक है, और इन तीनों का फंक्शन आपका अलग अलग होता है, लेकिन कोऑर्डिनेटिवली अगर इनका कोई फंक्शन बोलना चाहे तो इन्हें प्रोटेक्शन का फंक्शन इशू किया जा सकता है, बिकॉज ऑल ऑफ दीज थ्री लेयर्स आर गोइंग टू बी प्रोवाइडिंग द फंक्शन ऑफ प्रोटेक्शन टू द प्रोकैरियोटिक सेल। सो मोस्ट प्रोकैरियोटिक सेल्स में यूजुअली बैक्टीरियल सेल, इनमें सेल एनवेलप प्रेजेंट रहता है जो कि बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। मोस्ट प्रोकैरियोटिक सेल मतलब इट इज नॉट नेसेसरी ऑलवेज कि आपकी आउटर लेयर प्रेजेंट हो, ओके, सो इट इज नॉट अ मैंडेटरी थिंग। सेल एनवेलप में क्या रहता है, टाइटली बाउंड तीन लेयर होती हैं, आउटर मोस्ट जो है जिसको हम लोग आउटर लेयर बोल रहे थे इसे ग्लाइकोकैलिक्स बोलते हैं साइंटिफिकली, इसके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट होगी पेप्टिडोग्लाइकन या स्यूडोम्यूरिन की बनी हुई, और उसके बाद आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी।
हर लेयर का डिस्टिंक्ट फंक्शन होता है, अलग अलग फंक्शन होता है, बट ये एक साथ मिलकर प्रोटेक्टिव यूनिट का काम करती हैं, प्रोटेक्शन का काम करती हैं। बैक्टीरिया दो ग्रुप में डिवाइड किए जा सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ दीज सेल एनवेलप्स, और वो जो दो अलग अलग टाइप के बैक्टीरियल कैटेगरीज हैं, इन्हें आप लोग बोलते हो ग्राम पॉजिटिव एंड ग्राम नेगेटिव। ग्राम, ये चीज समझाने लायक है और समझने लायक भी, तो थोड़ा सा मिटा लेते हैं। पहले जगह बनाते हैं, स्पेस बनाते हैं, बिकॉज इट इज गोइंग टू टेक अ लॉट ऑफ स्पेस टू राइट ओवर हियर, एंड आफ्टर दैट विल स्टार्ट। ओके, सो ग्राम साहब जो थे, क्रिश्चियन ग्राम, उन्होंने एक प्रोटोकॉल बताया बैक्टीरिया को अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करने का। इनके अकॉर्डिंग बैक्टीरिया हो सकते थे ग्राम नेगेटिव टाइप के, और बैक्टीरिया हो सकते थे ग्राम पॉजिटिव टाइप के। ये उन्होंने बताया था ऑन द बेसिस ऑफ स्टेन दैट दे वर टेकिंग। ओके, ग्राम नेगेटिव मतलब ये जो ग्राम स्टेन था, इसको यूजुअली कैरी नहीं कर रहे थे, ले नहीं रहे थे। समझ लो मैंने किसी चीज को नीला कलर कर दिया, एंड लेट्स से इट इज अ वाटर कलर। ओके, और वो जो चीज थी उसके ऊपर जब मैंने पानी डाला तो सारा का सारा कलर निकल गया। सो वो है ग्राम नेगेटिव, यानी उसने कलर को कैरी ही नहीं किया, उसने उस स्टेन को कैरी ही नहीं किया। जैसे ही आपने धोया, स्टेन निकल गया, उनमें स्टेन कैरी करने की ताकत नहीं थी, उनकी मेम्ब्रेन उतनी ज्यादा इफेक्टिवली थिक नहीं थी। लेकिन ग्राम पॉजिटिव, जब आपने वही वाटर कलर दूसरे बैक्टीरिया पे डाला या फिर कोई आपने स्टेन डाला, विच इज यूजुअली क्रिस्टल वॉयलेट इन दिस पर्टिकुलर केस, तो जाहिर सी बात है वो जो क्रिस्टल वॉयलेट स्टेन है, वो आपने जब पानी डाल के उसे धोया तो भी वो नहीं निकला। यानी सेल्स के अंदर स्टेन को रिटेन करने की कैपेसिटी थी, सो दे आर कॉल्ड एज ग्राम पॉजिटिव। सो जो ग्राम स्टेन को रिटेन नहीं कर पाते, दे आर ग्राम नेगेटिव, और जो क्रिस्टल वॉयलेट स्टेन को रिटेन कर लेते हैं, दे आर कॉल्ड एज ग्राम पॉजिटिव। पता कैसे लगता है इनका? पता लगता है काउंटर स्टेनिंग से, काउंटर स्टेनिंग। ये प्रोटोकॉल बहुत लंबा है, प्लस बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, अगर आप इसको डिटेल में सीखना चाहें। सो इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड द ग्राम स्टेनिंग प्रोटोकॉल इन डिटेल, मेरे को कमेंट सेक्शन में आप लोग बता दीजिएगा, बिकॉज ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है समझाने के लिए। इसमें आपको बैक्टीरिया के मेम्ब्रेन की सारी प्रॉपर्टीज ठीक से समझ में आ जाएंगी। अभी मैं सिर्फ स्टेन्स की बात करूंगा, अभी मैं आयोडीन वायोडीन सोल्यूशन की बात नहीं करूंगा यहां पर। समझ लीजिए आपने दोनों में क्या डाला, आपने दोनों के अंदर डाला सेम स्टेन, दैट इज क्रिस्टल वॉयलेट, और उसके बाद आपने इन्हें धो दिया। सो यहां पर आपको क्या मिलेगा, यहां पर आपको जो है क्रिस्टल वॉयलेट का जो कलर है वो यहां पर इम्पार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसने स्टेन को ले लिया है। ये आपको कलरलेस मिल जाएगा क्योंकि स्टेन धुल गया। इसके बाद आप एक काउंटर स्टेन डालते हो, जैसे कि सेफ्रोनिन आपने समझ लीजिए डाल दिया, तो यहां पर ये है बेसिकली, ये उसके कलर में रंग जाएगा, लेकिन ये आपका क्रिस्टल वॉयलेट का स्टेन अभी भी रिटेन किए रहेगा। सो दीज आर फाइनली कंक्लूडेड एज द ग्राम पॉजिटिव, एंड दे आर फाइनली कंक्लूडेड एज द ग्राम नेगेटिव, जो कि काउंटर स्टेनिंग के बाद दूसरा कलर ले लेते हैं। ओके, सो डिटेल में सीखना है तो मुझे बता देना, बिकॉज दिस इज द वन शॉट वीडियो। अगर हम ये बताने लगे तो बहुत लंबी हो जाएगी जनरली, बिकॉज इट कैन टेक 20 मिनट्स टू अंडरस्टूड कंप्लीटली। सो ग्लाइकोकैलिक्स जो है वो डिफर करती है कॉम्पोजिशन में और थिकनेस में भी अमंग डिफरेंट काइंड ऑफ बैक्टीरिया। जैसे कि ये एक लूज शीथ की तरह प्रेजेंट हो सकती है, जब मैंने बोला कि ये सारी लेयर्स डिसऑर्गेनाइज हो सकती हैं, इसे हम स्लाइम लेयर बोल रहे थे, लेकिन ये थिक और टफ हो सकती है, और वहां पर हम इसे कैप्सूल बोलेंगे। सो हम पहले तो यार अपना मार्कर ले लेते हैं रेड कलर का। ओके, सो जो सेल वॉल है इसके अंदर, ग्लाइकोकैलिक्स के अंदर, ये बेसिकली किसी भी पर्टिकुलर बैक्टीरियम की शेप को डिसाइड करती है, बिकॉज सेल वॉल इज रिजिड इन नेचर, ये बहुत ही ज्यादा रिजिड रहती है। ओके, सो ये स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चरल सपोर्ट प्रोवाइड करती है, एज वेल एज फ्रेमवर्क प्रोवाइड करती है, प्लस ये किसी भी बैक्टीरिया को बर्स्ट होने से या कोलैप्स होने से रोकती है, यानी कहीं बैक्टीरिया ज्यादा कंटेंट अंदर लेके फट ना जाए, उससे भी उसको प्रिवेंट करती है, उसकी आउटर बाउंड्री को टाइट बनाए रखती है सेल वॉल। द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज सिलेक्टिवली परमिएबल। सिलेक्टिवली परमिएबल मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन या जो सेल मेम्ब्रेन है बहुत ही सिलेक्टिव है, कि समझ लो मेरे चार दोस्त हैं गोलू मोलू सोनू और पप्पू। सो जो गोलू मोलू सोनू और पप्पू में से उसमें मैंने सिर्फ पप्पू को अपने घर बुला लिया ताश खेलने के लिए, लेकिन बाकी तीनों को नहीं बुलाया। सो आई एम सिलेक्टिवली परमिएबल इन दिस पर्टिकुलर केस। इन माय हाउस ओनली दैट पर्सन कैन एंटर होम आई हैव अफेक्शन विद, एंड इफ आई डोंट हैव अफेक्शन विद रेस्ट ऑफ द पीपल आई वुड नॉट कॉल देम इन माय हाउस एट ऑल। सो दिस इज कॉल्ड एज द सिलेक्टिव परमिएबिलिटी। ओके, सो यहां पर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है बहुत ही ज्यादा जो है एग्री करती है नॉन पोलर चीजों से, बिकॉज प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनी किससे है, आपकी लिपिड बायलेयर की बनी हुई है।
ओके okay, इस तरीके से आपके लिपिड का एक पूरा लेयर है काफी दूर तक, और सिमिलरली दूसरी साइड भी आपका ऐसा ही लेयर आपको देखने को मिलेगा। सो हेयर ये जो टेढ़ी टेढ़ी टांगे मैं बना रहा हूं, दे आर व्हाट, दे आर द यू नो फैटी एसिड चेन्स बेसिकली। सो ये जो फैटी एसिड चेन्स होती हैं ये टोटली नॉन पोलर होती है। सो अगर कोई नॉन पोलर चीज यहां पर पड़ी है उसको आसानी से पास कर देगा अपने अंदर से, लेकिन अगर यहां पे कोई पोलर चीज पड़ी है या फिर अगर कोई चार्ज चीज पड़ी है तो भाई बहुत भयंकर चिढ़ जाएगा। चार्ज चीजों को तो आसपास भी नहीं आने देता और पोलर को बिल्कुल पास नहीं होने देता। ओके, इनके लिए हमें कैरियर्स वगैरह की जरूरत होती है, ये नॉर्मली नहीं जा सकते, इनके लिए स्पेशल गेट्स बने हुए हैं। ये जो है आउटसाइड वर्ल्ड से इंटरेक्ट कर सकती है बिकॉज ये चीजों को बाहर अंदर भेज रही है। ओके, और मेम्ब्रेन जो है इसका स्ट्रक्चर सिमिलर होता है सब में, चाहे वो आपका प्लांट हो चाहे वो आपका फंगस हो। इनकी सेल वॉल अलग अलग हो सकती हैं, जैसे कि सेल वॉल जो फंगस में है वो काइटिन की बनी हुई है, बैक्टीरिया में पेप्टिडोग्लाइकन की बनी हुई है, प्लांट्स के अंदर आपकी सेल्युलोज की बनी हुई है, लेकिन आपकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो सब में ही लिपिड बायलेयर है चाहे कोई भी किंगडम का प्राणी हो। स्पेशल स्ट्रक्चर यहां पर हमने देखे थे मीजोजोम, जो कि किससे बन रहे थे, सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग से। सो ये एक्सटेंशन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बने थे इनटू द सेल। सेल के अंदर अगर कोई एक्सटेंशन हो रही है तो उसे आप ऑब्वियसली इनफोल्डिंग ही बोलोगे। दीज एक्सटेंशन आर फॉर्म्ड ऑफ वेसाइकल्स, ट्यूब्यूल्स एंड लैमेली। ये वर्ड आपको बहुत जगह सुनने को मिलेंगे, जैसे कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में और यहां पर भी। वेसाइकल्स मतलब स्मॉल राउंड स्ट्रक्चर फॉर्म्ड अप ऑफ मेम्ब्रेन, ट्यूब्यूल्स मतलब थोड़े लंबे स्ट्रक्चर, और लैमेली मतलब थोड़े बड़े और ब्रांच स्ट्रक्चर, हालांकि इनके बारे में डिटेल में मैं आपको पढ़ा दूंगा। इनका काम क्या होता है मीजोजोम का, ये यहां पे इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कि मीजोजोम प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रेजेंट रहते हैं तो वो सेल वॉल फॉर्मेशन में जो है काम करते हैं, सेल वॉल का कंटेंट जो है इकट्ठा कर करके उस पर जोड़ते जाते हैं जिससे सेल वॉल भी बढ़ती रहे, एक्सटेंड होती रहे। डीएनए रेप्लिकेशन ड्यूरिंग द डिवीजन, और डीएनए को रेप्लिकेट करने के बाद डॉटर सेल्स में उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। सबसे पहले क्या होता है सेल डिवीजन में, लेट्स से इफ दिस इज द सेल, ये सेल पहले तो बड़ा होता है, इसके अंदर जो डीएनए प्रेजेंट रहता है वो अपनी कॉपी बनाता है। अब मेन फंक्शन क्या है यहां पर, कि जो दोनों डॉटर सेल्स बनेंगे उनमें एक एक कॉपी चली जाए इस डीएनए की। सो द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दोज कॉपीज ऑफ डीएनए अमंग द डॉटर सेल इज वेरी वेरी नेसेसरी। इसमें भी प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर मीजोजोम का बहुत बड़ा रोल रहता है। ये रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, मैंने आपको बताया था, दे आर टेकिंग द प्लेस ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स। यूकैरियोट्स में यूजुअली आपका माइटोकॉन्ड्रिया रेस्पिरेशन करता है, यहां पे मीजोजोम आपका रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं। ये क्वेश्चन ऑलरेडी नीट में पूछा जा चुका है। सिक्रीशन प्रोसेस में ये हेल्प करते हैं, यानी कहीं ना कहीं गोल्जी कॉम्प्लेक्स का काम भी ये करते हैं, यानी यार बहुत मंजी हुई एक्सटेंशन है या फिर इनफोल्डिंग है आपकी मीजोजोम, बिकॉज ये आपका रेप्लीकेशन में भी हेल्प कर रही है, रेप्लिकेशन के बाद डिस्ट्रीब्यूशन में भी हेल्प कर रही है, सेल वॉल को भी फॉर्म कर रही है। ओके, आपका सिक्रीशन का काम कर रही है, रेस्पिरेशन का काम कर रही है। सिक्रीशन प्रोसेस से बेसिकली आपका सरफेस एरिया बढ़ता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, और जैसे ही सरफेस एरिया बढ़ेगा तो बेटर रेस्पिरेशन वहां पर हो पाएगी, क्योंकि बेटर एंजाइमेटिक रिएक्शंस के लिए सरफेस वहां पर हमें मिल जाएगा। ओवरऑल जो यील्ड है एक पर्टिकुलर रिएक्शन की वो बढ़ जाती है। ओके, इन सम प्रोकैरियोट्स लाइक साइनोबैक्टीरिया, क्योंकि जो सिर्फ फोटोसिंथेटिक है वहां पर, क्योंकि मोस्ट ऑफ द बैक्टीरियाज आर हेटरोट्रॉफिक, खुद का खाना खुद नहीं बना सकते, लेकिन साइनोबैक्टीरिया वगैरह खुद का खाना खुद बना सकते हैं। जो साइनोबैक्टीरिया, इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट तो होता नहीं है बिकॉज दे डू नॉट हैव मेम्ब्रेन बाइंड ऑर्गेनलीज, वो तो प्रोकैरियोट है। यहां पर क्रोमेटोफोर्स प्रेजेंट रहते हैं, ओके, वो भी मेम्ब्रेन के ही एक्सटेंशन होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के। ये क्रोमेटोफोर्स जो रहते हैं बेसिकली ये आपके पिगमेंट कंटेन करते हैं, और कैसा पिगमेंट था साइनोबैक्टीरिया में, ऑब्वियसली हायर प्लांट जैसा क्लोरोफिल ए, ये हम पढ़ चुके हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, तो लिंक करके पढ़ने का ये मजा है। ओके, बैक्टीरिया आपके मोटाइल हो सकते हैं अगर फ्लैजेला प्रेजेंट है तो, नॉन मोटाइल हो सकते हैं अगर फ्लैजेला नहीं पसंद। अगर मोटाइल हुए सो उनके पास थिन फिलामेंट एक्सटेंशन प्रेजेंट होगी ऑफ देयर सेल वॉल। आप समझे, दिस इज द सेल वॉल जो आगे प्रेजेंट है, ये जो सेल वॉल है ये एक्सटेंड होकर बना रहा है आपका फ्लैजेला, और ये जो आपका सेल मेम्ब्रेन था ये इनफोल्ड होकर बना रहा है आपका मीजोसोम एज वेल एज आपका क्रोमेटोफोर। आप समझे कि यहां पर जो फ्लैजेला है ये सेल वॉल का एक्सटेंशन है क्योंकि सेल के बाहर जा रहा है, लेकिन ये जो आपकी पर्टिकुलर चीजें हैं ये इनफोल्डिंग है क्योंकि मुड़के सेल के अंदर आ रही है साइटोप्लाज्म की साइड। ओके,
सो बैक्टीरिया कैन शो रेंज इन नंबर एंड अरेंजमेंट ऑफ फ्लैजेला. फ्लैजेला के बेसिस पर काफी तरीके के बैक्टीरिया हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल मोनोट्राइकस, मतलब एक बैक्टीरिया पे एक ही फ्लैजेला है, तो इसे आप मोनोट्राइकस बोलोगे. मोनो का मतलब सिंगल, ट्राइकस का मतलब फ्लैजेला. आप इसे बोल सकते हो लोफोट्राइकस. ओके, जब एक ही जगह पे बहुत सारा गुच्छा अगर हुआ हुआ है तो आप उसे बोल सकते हो लोफोट्राइकस. आप इसे बोल सकते हो पेरीट्राइकस, अगर पूरे की पूरी पेरीफेरा पेरीफेरी पे ही अगर फ्लैजेला लगे हुए हैं तो आप इसे बोल सकते हो पेरीट्राइकस. सिमिलरली अगर आपका दो अलग अलग एंड से, दो अलग अलग पोल्स से अगर फ्लैजेला निकल रहे हैं तो आप इसे बोल सकते हो एम्फीट्राइकस. एम्फी मतलब बोथ. ओके, सो आप इसे बोल सकते हो एम्फीट्राइकस. सो इस तरीके से काफी सारी चीजें हो सकती हैं. ये चार अरेंजमेंट आपके सबसे इंपॉर्टेंट और मेन है. इसके अलावा आई डोंट थिंक कुछ आपको याद करना होगा. सो बैक्टीरियम फ्लैजेलम के तीन पार्ट होते हैं. पहली पार्ट जो है वो है फिलामेंट, जो कि बहुत लंबा होता है. देन हुक, जो कि इसको कर्व करता है. एंड देन बेसल बॉडी, जो कि इसको यहां पर जोड़ती है. दिस पर्टिकुलर पार्ट इज कॉल्ड एज द बेसल बॉडी ऑफ अ पर्टिकुलर फ्लैजेलम. ओके, सो फिलामेंट जैसा कि मैंने आपको बताया, ये सबसे लॉन्गेस्ट पोर्शन होता है एंड एक्सटेंड फ्रॉम सेल सरफेस टू द आउटसाइड. यानी ये जो आपका मेन पार्ट है, ये वाला जो फैला हुआ लंबा पार्ट है, इसको आप लोग यूजुअली बोलते हो फिलामेंट. जो कर्व्ड पार्ट आपको दिख रहा है दैट इज हुक, और जो नीचे इसको जोड़ने का काम करता है दैट इज द बेसल बॉडी. बिकॉज नाम में ही है, इट इज प्रोवाइडिंग इट द बेस अटैचमेंट के लिए, सो इट इज कॉल्ड एज द बेसल बॉडी. ओके, सो फ्लैजेला के अलावा काफी और एक्सटेंशन यहां पर प्रेजेंट हो सकते हैं, जैसे कि पिलाए और फिम्ब्रे. सो इन दोनों का काम जो है मोटिलिटी में बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि फ्लैजेला एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर है. इट कैन ऑब्वियसली हेल्प इन द मोटिलिटी ऑफ ए बैक्टीरिया, बट दिस पिलाए एंड फिम्ब्रे दे आर नॉट प्रोवाइडिंग दैट काइंड ऑफ फीचर. मैंने आपको बताया था कि सिंपल टाइप ऑफ डीएनए ट्रांसफर अकर इन बैक्टीरिया बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, और उस प्रोसेस का नाम क्या था, कंजुगेशन. कंजुगेशन में मैंने आपको साफ साफ बताया था कि यहां पर एक पिलाय बनती है, सेक्स पाइलस या सेक्स पिलाय, जो कि बेसिकली आपके डीएनए को एफ पॉजिटिव से एफ नेगेटिव बैक्टीरिया में ट्रांसफर करवाती है. यानी कि डोनर से डीएनए को उठाकर आपके रेसिपिएंट में फेंक देती है, ये सेक्स पिलाय. सो दैट इज बेसिकली द पिलाय विच वी आर टॉकिंग ओवर हियर. ओके, थिन स्ट्रक्चर्स होते हैं बहुत. फिम्ब्रे जो होते हैं आपके, बहुत छोटे छोटे ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर्स होंगे, बहुत छोटे छोटे, बिल्कुल पतले बाल जैसे. बट ये करते हैं अटैचमेंट में हेल्प. ओके, किसी चीज पर अगर सबस्ट्रेटम पे अगर बैठना है आपके बैक्टीरियम को, देन उसके लिए हेल्प कर देंगे. सो दीज आर द सर्फेस स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया दैट डू नॉट प्ले एनी रोल इन मोटिलिटी. मूवमेंट में इनका कोई रोल नहीं है. पिलाए जो है इलोंगेटेड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, इलोंगेटेड ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जैसा हमने बनाया, और दे आर मेड अप ऑफ स्पेशल प्रोटीन्स. ओके, पिलिन प्रोटीन होता है बेसिकली इनके अंदर. फिम्ब्रे जो रहते हैं स्मॉल ब्रिसल लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, जो कि पूरे सेल के ऊपर फैले हुए होते हैं. एंड इन सम बैक्टीरियाज इनको देखा गया है कि ये बैक्टीरिया को रॉक पे अटैच करने के लिए, या फिर होस्ट टिश्यू के अंदर अगर वो किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की बॉडी में रहते हैं तो उस पे अटैचमेंट प्रोवाइड करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है. तो फ्लैजेला इज रेस्पॉन्सिबल फॉर मूवमेंट, पिलाए इज रेस्पॉन्सिबल फॉर सेक्शुअल कॉन्जुगेशन, एंड योर फिम्ब्रे इज रेस्पॉन्सिबल फॉर अटैचमेंट और एनकरेजमेंट. राइबोसोम्स एंड इंक्लूजन बॉडीज. सो राइबोसोम्स और इंक्लूजन बॉडी ऐसी चीज थी जो बैक्टीरिया के अंदर प्रेजेंट थी. यही ऐसी चीज थी जो प्रेजेंट थी, बाकी यार खाली आदमी है वो, उसके पास कुछ ज्यादा है नहीं. सो प्रोकैरियोट में जो आपका राइबोसोम था वो कैसा था, 70S था, मैंने आपको बताया था. और कौन सी दो यूनिट से मिलकर बना था, 50S यूनिट से और 30S यूनिट से. ओके, सो इन प्रोकैरियोट्स राइबोसोम्स जो है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ एसोसिएटेड रहते हैं, जिससे वो उनके साथ जुड़कर काम कर सके. दे आर अबाउट 15 नैनोमीटर टू 20 नैनोमीटर इन साइज. यानी इनको आप नॉर्मली बहुत अच्छे माइक्रोस्कोप के बिना नहीं देख सकते. ये आपको लाइट माइक्रोस्कोप में बिल्कुल नहीं दिखाई देंगे, कंपाउंड में भी नहीं दिखाई देंगे. इनके लिए आपको फिर बहुत ही ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी पे जाना पड़ेगा, क्योंकि इनका साइज जो है नैनोमीटर में चला गया है, यानी 10^-9 मीटर की रेंज में चला गया है. सो दे आर वेरी वेरी स्मॉल, क्योंकि इन पे मेम्ब्रेन भी नहीं है कि इसका साइज बढ़ जाए. दे आर मेम्ब्रेनलेस. ओके, सो दे आर मेड अप ऑफ टू यूनिट्स, 50S एंड 30S, विच आर प्रेजेंट टुगेदर टू फॉर्म अ 70S प्रोकैरियोटिक राइबोसोम. और 70S और कहां प्रेजेंट होता है, क्लोरोप्लास्ट में प्लस माइटोकॉन्ड्रिया में. ओके, सो राइबोसोम्स जो है इन्हें कहा जाता है प्रोटीन फैक्ट्री, बिकॉज ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करती हैं.
प्लस राइबोसोम को कहा जाता है पैलेड पार्टिकल्स, बिकॉज इनके जो डिस्कवरर थे, जिस साइंटिस्ट ने इनकी खोज करी थी, उनका नाम था सर जॉर्ज पैलेड. ओके, सो दे आर कॉल्ड एज द पैलेड पार्टिकल्स. ये क्या करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस के टाइम पे, मैंने आपको बताया था ये डीएनए है, समझ लो डबल स्ट्रैंडेड. ओके, ये डीएनए क्या करेगा, आपका ट्रांसक्रिप्शन के बाद एमआरएनए बना देगा, और ये एमआरएनए आगे चल के प्रोटीन बनाएगा. सो अगर एमआरएनए से जब प्रोटीन बनेगा तो इनके ऊपर प्रोटीन फैक्ट्रीज आकर बाउंड हो जाती है, दैट आर राइबोसोम. सो इस एमआरएनए पर जो यू नो राइबोसोम्स आकर बाइंड हो जाते हैं, इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को आप लोग कहते हैं पॉलीसोम. ओके, पॉली मतलब मोर देन वन, सोम मतलब राइबोसोम यहां पर अटैच हो चुके हैं किसके ऊपर, एमआरएनए के स्ट्रैंड के ऊपर. सो एमआरएनए नाम के धागे के ऊपर राइबोसोम नाम के मोती जो है वो अटैच हो जाते हैं और प्रोटीन को सिंथेसिस करना स्टार्ट कर देते हैं. सो व्हेनेवर द प्रोटीन इज गोइंग टू बी सिंथेसाइज्ड, इट यूज टू रिलीज ऑफ एंड उसके बाद आपका ये काम कर सकता है. सो सेवरल राइबोसोम अटैच टू द सिंगल एमआरएनए, क्योंकि एक एमआरएनए से पर्टिकुलर प्रोटीन बनाओगे आप तो एक एमआरएनए पे कुछ राइबोसोम्स आकर जुड़ जाएंगे और पॉलीराइबोसोम या पॉलीसोम बना लेंगे. ओके, और एमआरएनए प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएगा. अब इंक्लूजन बॉडीज क्या होती हैं, ये बेसिकली आपके रिजर्व मटेरियल के लिए होती हैं, जिन्हें हम लोग ग्रेन्यूल्स भी बोल रहे थे. एंड व्हाट काइंड ऑफ ग्रेन्यूल्स दे आर गोइंग टू बी, दे कैन स्टोर फॉस्फेट और दे कैन स्टोर स्टार्च, इट टोटली डिपेंड्स. ओके, सो यहां पर क्या रहता है, दे आर ऑल्सो नॉट बाउंड बाय एनी मेम्ब्रेन, इन पे भी कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, इसीलिए ये प्रोकैरियोट में प्रेजेंट है. ओके, क्योंकि यूकैरियोट में तो सिर्फ यूकैरियोट में ही प्रेजेंट होंगी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स, प्रोकैरियोट में नहीं हो सकती. सो साइटोप्लाज्म में फ्रीली प्रेजेंट होती हैं ये आराम से, जैसे कि आपका फॉस्फेट ग्रेन्यूल, आपका साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल जो साइनोबैक्टीरिया में प्रेजेंट होगा, ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स जो कि बेसिकली आपका ग्लाइकोजन स्टोर कर सकता है. सिमिलरली आपके स्टार्च ग्रेन्यूल प्रेजेंट हो सकते हैं जो स्टार्च स्टोर करते हैं. गैस वैक्यूल्स आर प्रेजेंट इन ब्लू ग्रीन एंड पर्पल एंड ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो कि इनको बायोन्सी प्रोवाइड करते हैं. ये जो बैक्टीरिया है इनको बेसिकली बायोन्सी प्रोवाइड करने के लिए गैस वैक्यूल प्रेजेंट होते हैं इन केस ऑफ साइनोबैक्टीरिया एंड पर्पल एंड ग्रीन बैक्टीरिया. ओके, और ये पर्पल ग्रीन जो होते हैं ये भी आपके फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में काउंट होते हैं. बस यहाँ पे फर्क ये है कि बेसिकली ये आपके कुछ सल्फर कंपाउंड्स जो हैं उनको यूटिलाइज करते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन सल्फाइड. सो जब हमारी बात आती है फोटोसिंथेसिस की, आई मीन इन केस ऑफ हायर प्लांट्स, देन दे बेसिकली यूटिलाइज H2O विच इज वर्किंग एज अ हाइड्रोजन डोनर फॉर द कार्बोहाइड्रेट सिंथेसिस. यहाँ पर ये कुछ सल्फर पार्टिकल्स को यूज करते हैं, जैसे कि सल्फेट या फिर आपका हाइड्रोजन सल्फाइड जिनमें सल्फर हो, तो बेसिकली ये जो है इसको एज अ हाइड्रोजन डोनर यूज करते हैं, इसीलिए इन्हें पर्पल एंड ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया भी बोला जाता है. यूकैरियोटिक सेल, यानी अब हम आ चुके हैं हमारी बात पे, अब हम रिलेट करेंगे हर चीज को. ओके, क्लोरोप्लास्ट को छोड़ के या फिर कुछ और ऑर्गेनेल्स को छोड़ के जो हमारे अंदर प्रेजेंट है, एक एक चीज आपको डिटेल में बताई जाएगी. तो यूकैरियोटिक सेल जो है इनमें मोनेरा को छोड़ के सब कुछ आता है, जैसे प्रोटिस्टा आ गया, प्लांट आ गया, एनिमल आ गया, फंगस आ गया, यानी चारों किंगडम्स आ गई. इन यूकैरियोटिक सेल देयर इज एक्सटेंसिव कंपार्टमेंटलाइजेशन. कंपार्टमेंटलाइजेशन मीन्स देर आर गोइंग टू बी अ लॉट ऑफ चैम्बर्स. अच्छा भाई एनर्जी बनानी है, माइटोकॉन्ड्रिया के पास चले जाओ. अच्छा यू वॉन्ट टू फोटोसिंथेसाइज, जस्ट गो टू क्लोरोफिल. ओके, इफ यू वॉन्ट टू डिटॉक्सिफाई सम सॉर्ट ऑफ कंपाउंड, गो टू दिस पर्टिकुलर चैम्बर, गो टू स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. सो देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट आर गोइंग टू बी प्रेजेंट एंड दे विल बी डूइंग देयर ओन जॉब वेरी वेरी पीसफुली बट इन एन इंटरलिंक्ड मैनर. कि हाँ न्यूक्लियस सिग्नल दे रहा है तो ये होगा, न्यूक्लियस से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन जाएगी, प्रोटीन से फिर यहाँ, मतलब जो भी होगा पूरा आपको बता दिया जाएगा. यूजुअली जो प्रोटीन बनती है वो कौन बनाता है, राइबोसोम. मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट इज अटैच टू द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दे आर कॉल्ड एज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जस्ट बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ राइबोसोम्स ऑन देम. सो वो जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है प्रोटीन को बनाता रहता है, फिर वो गोल्जी में जाती है, फिर देन इट गोज टू लाइसोसोम और प्लाज्मा मेम्ब्रेन और एट वैरायटी ऑफ प्लेसेस. तो लिंक्ड मैनर में सारा सेल काम करता है, लेकिन हाँ हर चैम्बर का अपना अलग अलग काम है जिसे आप कंपार्टमेंटलाइजेशन बोलते हो. मैम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स यहां पे प्रेजेंट होंगे, यहां पे न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है विच इज वेल डिफाइंड, क्योंकि उसके ऊपर न्यूक्लियर एनवलप होता है, तो नेकेड नहीं है यहां पे जेनेटिक मटीरियल, प्रोटेक्टेड है. दे हैव अ वैरायटी ऑफ कॉम्प्लेक्स लोकोमोटरी एंड साइटोस्केलेटल स्ट्रक्चर्स. यहां पे काफी सारे साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स भी होते हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे. ओके, देयर जेनेटिक मटीरियल इज ऑर्गेनाइज्ड इनटू क्रोमोसोम.
ये हम देख चुके हैं कि न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम प्रेजेंट रहता है और उन क्रोमोसोम्स के अंदर डीएनए होता है. ऑल यूकैरियोटिक सेल्स आर नॉट आइडेंटिकल एंड दिस इज वेरी वेरी ऑब्वियस. अगर आप फंगस की बात करेंगे तो सेल वॉल अलग मिलेगी, प्लांट्स में अलग मिलेगी, एनिमल्स में मिलेगी ही नहीं. सो ऑल आर डिफरेंट. प्लांट और एनिमल एक दूसरे से काफी डिफरेंट है. जैसे कि प्लांट सेल में आपको मैं सी वाला फॉर्मूला बता रहा हूं, सी से काफी चीजें होंगी. प्लांट में सी से होता है एक सेंट्रल वैक्यूल, क्योंकि इनमें न्यूक्लियस सेंटर में ना होकर वैक्यूल सेंटर में होता है, बिकॉज वैक्यूल इज यू नो हैविंग द 90% ऑफ द एरिया ऑफ अ प्लांट सेल. सो अगर ये प्लांट सेल है और इसके अंदर 90% एरिया वैक्यूल का ही है, तो सेंटर में तो न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होगा, जाहिर सी बात है कहीं कोने में ही आपको देखने को मिलेगा. ओके, बट इन केस ऑफ एनिमल सेल सच ह्यूज वैक्यूल इज एब्सेंट, छोटा सा होता है अगर होगा तो. सो जाहिर सी बात है यहां पर सेंटर में न्यूक्लियस आपका देखने को मिलता है. देन सी से इट इज गोइंग टू हैव द क्लोरोप्लास्ट, देन सी से इट इज गोइंग टू हैव द सेल वॉल, प्लस सी से इट इज गोइंग टू लैक द सेंट्रियोल और द सेंट्रोसोम. सो ये सी वाला फॉर्मूला है जो कि प्लांट और एनिमल के बीच के सारे डिफरेंसेस आपकी आंखों के सामने लाके रख देगा. सेल वॉल प्लांट में प्रेजेंट, एनिमल में एब्सेंट. प्लास्टिड यानी क्लोरोप्लास्ट प्लांट में प्रेजेंट, एनिमल में एब्सेंट. लार्ज सेंट्रल वैक्यूल प्लांट में प्रेजेंट, एनिमल में एब्सेंट. ऑन द अदर हैंड एनिमल के पास होगा सेंट्रियोल, एनिमल में प्रेजेंट, प्लांट में एब्सेंट. ओके, सो सी से आपके सारे के सारे ऑर्गेनेल्स आ चुके हैं जो कि प्लांट और एनिमल में डिफरेंट. ये आपके एनिमल सेल का स्ट्रक्चर है, आप लोग देख लीजिए. ये सारी चीजें हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं. यहाँ पे आप लोग देख रहे हो दैट ओके, ये आपका ये है स्ट्रक्चर बेसिकली ओके एनिमल सेल का, और वो आपका प्लांट का है क्योंकि यहाँ पर आपका सेल वॉल दिखाई हुई है, आप लोग डायरेक्टली ऐसे देख सकते हैं. सो प्लाज्मोडेस्माटा वो चीज है जो आपके दो प्लांट सेल्स को कनेक्ट करेगी वाया मेकिंग साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स. साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड्स मतलब समझ लो ये आपका एक प्लांट सेल है और ये आपका एक और प्लांट सेल्स है. इसके ऊपर एक मेम्ब्रेन चढ़ी हुई है या फिर वॉल चढ़ी हुई है, जो भी आप बोलो, इसके ऊपर भी चढ़ी हुई है. तो ये दोनों यहाँ तक अटैच्ड हैं. अब इनकी वॉल्स यहाँ पर आकर जो है थोड़ी सी फ्यूज हो गई और इनके साइटोप्लाज्म जो है कनेक्ट हो गए. यहाँ से भी साइटोप्लाज्म जो है यहाँ पर जा सकता है इस सेल के अंदर, यहाँ से भी साइटोप्लाज्म यहाँ पर आ सकता है या जा सकता है. सो दे हैव फॉर्म्ड द कनेक्शंस वाया द साइटोप्लाज्म. उस कनेक्शन को साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड कनेक्शन को आप लोग बोलते हो प्लाज्मोडेस्माटा, जो प्लांट सेल्स को इंटरकनेक्ट करता है. ये आपका न्यूक्लियस है, ये आपका लार्ज वैक्यूल है जो कि सेंटर पे प्रेजेंट होगा, तो न्यूक्लियस आपका कोने में खिसक गया. न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस होगा ओके, जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे. देन यहां पर न्यूक्लियस से अटैच्ड आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रेजेंट होता है. अगर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर राइबोसोम्स हैं जो कि इसको रफ अपीयरेंस देते हैं, तो इसे आप लोग बोलोगे RER या रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. अगर ये भाई स्मूथ है, इसके ऊपर कुछ नहीं प्रेजेंट, तो आप इसे बोलोगे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. जस्ट आफ्टर द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आपका गोल्जी कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट रहता है इस पर्टिकुलर स्टेट में. इसके भी अलग अलग फेज होते हैं, जैसे कि कॉनकेव फेज ओके, विच इज ऑल्सो यू नो सिस फेज, ट्रांस फेज. इस तरीके से गोल्जी अपरेटस में भी अलग अलग फेसेस प्रेजेंट रहेंगे. एक साइड से आपका प्रोटीन आएगा और दूसरी तरफ से प्रोसेस होकर निकलेगा. न्यूक्लियर एनवेलप यहाँ पर प्रेजेंट रहता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर आपका क्या है सेल वॉल प्रेजेंट है. माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे दिखाया हुआ है. राइबोसोम्स हैं विच आर इन साइटोसोल आर गोइंग टू बी ATS इन केस ऑफ यूकैरियोट्स ओके. क्लोरोप्लास्ट यहाँ पर प्रेजेंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर. सो यहाँ पर आपका थायलाकॉइड मेम्ब्रेन ऊपर नीचे अटैच होंगी, जिसे आप ग्रेना बोलोगे, और जो साइटोप्लाज्म होगा, जो मैट्रिक्स होगी इस क्लोरोप्लास्ट की, उसे आप स्ट्रोमा बोलोगे. दीज आर परोक्सीसोम विच आर वेरी इंपॉर्टेंट, इनके बारे में डिटेल डिस्कशन होगी. दीज आर माइक्रोट्यूब्यूल्स ओके. कुछ एसेंशियल स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स ओके. जैसे कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में दिखाया नहीं हुआ, बट दे ऑल्सो हैव अ लॉट ऑफ डिफरेंट थिंग्स जो कि इनके मैट्रिक्स को स्टेबलाइज करती है, अ लॉट ऑफ प्रोटीन्स ओके. सो माइक्रोट्यूब्यूल जो है ये आपका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. ये आप आगे चल के देखेंगे कि कैसे ये ट्यूब्यूल असेंबल होके काफी सारे स्ट्रक्चर्स को ओरिजिनेट कर सकता है ओके. दिस इज गोइंग टू बी द एनिमल सेल. यहाँ पर आपके माइक्रोविलाय प्रेजेंट हैं जो कि एब्जॉर्प्शन में काम आते हैं, विच आर वेरी वेरी प्रॉमिसिंग इन केस ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन. यहाँ पर आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये वाली, और इसके बाहर आपका यू नो सेल वॉल नहीं देखने को मिलेगा, बट इज एन बिकॉज इट इज एन एनिमल सेल. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द डीलिमिटिंग स्ट्रक्चर. तो ये सेल आपको थोड़ा टेढ़ा करके दिखाया हुआ है, जो दोनों साइड ये दोनों चीजें हैं, दोनों प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही है. यहां पर
जो आपका राइबोसोम बाउंड है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, इसे आप लोग बोलोगे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ओके, ये जो राइबोसोम बाइंड है इसके ऊपर रफ लिखा हुआ है, एंड जहां पर आपका राइबोसोम बाइंड बाउंड नहीं है उस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पार्ट को आप लोग स्मूथ बोलोगे, ओके. सो हियर ऑल्सो इट इज गोइंग टू हैव न्यूक्लियर एनवेलप, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियस के अंदर जो प्रेजेंट होगा लाइसोसोम यहां पर प्रेजेंट होगा जो कि डिग्रेडेटिव आपके काफी सारे एंजाइम्स बनाता है, पेरोक्सिसोम, सेंट्रियोल, माइटोकॉन्ड्रिया एंड राइबोसोम, क्योंकि आपके साइटोसोल में प्रेजेंट है, दे आर गोइंग टू बी ATS, बट अगर ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होते दे आर गोइंग टू बी द 70S राइबोसोम्स, ओके. सो ये सिर्फ डायग्राम थे तो हमने थोड़ा फिगर आउट कर लिया, अदरवाइज अभी डिटेल में चीजों को देखना स्टार्ट करेंगे. अगर आप डिटेल स्ट्रक्चर देखें मेम्ब्रेन का तो आपको पहले मैं समझा देता हूं कि एक्चुअली होता क्या है, ओके. यहां पर आपकी ये है लिपिड बायलेयर, लिपिड बायलेयर मतलब दिस इज वन लेयर ऑफ लिपिड, इसको आप लोग बोलोगे लिपिड मोनोलेयर, और ये दूसरी लेयर है लिपिड की, इसको भी आप मोनोलेयर बोलोगे. जब इन दोनों को कंबाइन कर देते हो आप, देन दिस इज कॉल्ड एज बायलेयर. कैसे बनी होती है ये, यहां पर पोलर हेड होता है, ओके, पोलर हेड, और इनके नीचे होती हैं फैटी एसिड टेल्स. अब फैटी एसिड किस चीज की बनेंगी, हाइड्रोकार्बन की, और हाइड्रोकार्बन में क्या होता है, सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन, जाहिर सी बात है. अब कार्बन और हाइड्रोजन होगा, इन दोनों में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बहुत ही कम है, कार्बन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन हाइड्रोजन, बट स्टिल इट कांट कीप द इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड हिम. सो जाहिर सी बात है कार्बन और हाइड्रोजन को अगर टोटली इससे बनी हुई है चेन तो नॉन पोलर कंसिडर किया जाएगा. सो जो टेल्स हैं दीज आर बेसिकली नॉन पोलर, सिंस दे आर नॉन पोलर दे कैन नॉट इंटरेक्ट विद वॉटर, क्योंकि वॉटर आपका बहुत ही अलग मॉलिक्यूल है, वो आपका पोलर मॉलिक्यूल है. आप लोग अच्छे तरीके से जानते हो द स्ट्रक्चर ऑफ वॉटर. सो बेसिकली द ऑक्सीजन यूज टू यू नो टेक द इलेक्ट्रॉन्स ऑन इट्स पर्टिकुलर एज, ओके. सो यहां पर ये जो है पोलर वॉटर से इंटरेक्ट नहीं करती, तो ये छुपके रहती हैं. आपको पता है सेल के बाहर भी पानी है, सेल के अंदर भी पानी है, तो ये क्या करती हैं, एक ऐसी जगह छुप जाती हैं जहां पर इन्हें वॉटर ना देख सके, ओके. सो दीज आर द हाइड्रोफोबिक मॉलिक्यूल्स विच आर प्रेजेंट इन दिस पर्टिकुलर एज, दिस इज हाइड्रोफोबिक मॉलिक्यूल, ओके. आप इन्हें बोलते हो नॉन पोलर टेल, ओके, और आप इन्हें बोलते हो हाइड्रोफोबिक टेल, प्लस यहां पे जो आपका हेड है, ये जो हेड है इसके अंदर काफी सारे मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं विच आर चार्ज्ड. सो बेसिकली यहां पर आप इसे बोलते हो पोलर हेड जो कि वाटर से इंटरेक्ट कर सकता है, प्लस आप इन्हें बोल सकते हो हाइड्रोफिलिक हेड जो कि वाटर के साथ इंटरेक्ट कर सकता है, ओके. सो दिस इज अबाउट द लिपिड बायलेयर. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे बनी होती है, सेल मेम्ब्रेन लिपिड बायलेयर है और इसके अंदर काफी सारे प्रोटीन्स इंटीग्रेटेड है, जैसे कि दिस इज इंटीग्रल प्रोटीन, दिस पर्टिकुलर प्रोटीन इज इंटीग्रल और ये क्या कर रहा है, पूरी मेम्ब्रेन को क्रॉस कर रहा है. ये इस साइड भी प्रेजेंट है मेम्ब्रेन के बाहर निकला हुआ है, ये इस साइड भी मेम्ब्रेन के बाहर निकला हुआ है. दिस इज कॉल्ड एज द ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन. ट्रांस मेम्ब्रेन मतलब मेम्ब्रेन को पूरा आर पार कर दिया है इस पर्टिकुलर प्रोटीन ने, दिस इज कॉल्ड एज द ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन. ऑल राइट, इसके अलावा जो है बेसिकली इसे इंटीग्रल प्रोटीन क्यों बोला, क्योंकि ये प्रोटीन जो है लिपिड बायलेयर के अंदर इंटीग्रेटेड है. देयर आर सम एक्सट्रिंसिक प्रोटीन एज वेल, ओके. फॉर एग्जाम्पल यहां पर पोलर हेड के साथ बाहर की साइड कोई प्रेजेंट है प्रोटीन, समझ लीजिए थोड़ा सा ही यू नो डिग्ड है इस पर्टिकुलर लिपिड बायलेयर के अंदर, बाकी सारा अगर बाहर पड़ा हुआ है तो आप इसे क्या बोलेंगे, आप इसे बोलेंगे एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, क्योंकि ये बाहर की साइड प्रेजेंट है, ये आसानी से रिमूव हो जाएगा आपके लिपिड बायलेयर के ऊपर से, ओके. सो दिस इज ऑल्सो पेरिफेरल प्रोटीन, क्योंकि आपका बाहर की साइड प्रेजेंट है. अदर देन दैट देर आर सम कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स विच आर प्रेजेंट इन दिस पर्टिकुलर लिपिड बायलेयर, और ये जो कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो ऑलिगोसैकेराइड आपको यहां पर दिख रहे हैं ये वाले, ये आपके सिर्फ और सिर्फ मेम्ब्रेन के आउटर साइड में प्रेजेंट होंगे, ये कभी भी आपके इनर साइड में प्रेजेंट नहीं होते. सो दैट्स वाई द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज कॉल्ड एज एसिमेट्रिक मेम्ब्रेन, बिकॉज दीज काइंड ऑफ ऑलिगोसैकेराइड्स आर ओनली प्रेजेंट ऑन द आउटर एज ऑफ दिस मेम्ब्रेन, नॉट ऑन द इनर साइड. इनर साइड में सिर्फ आपके प्रोटीन जो है इनके कुछ पर्टिकुलर चेन्स आपको दिखाई दे रहे हैं, अदर देन दैट यहां पर आपको कोई कार्बोहाइड्रेट मॉइटी नहीं दिखाई दे रही. जब ये कार्बोहाइड्रेट लिंक करते हैं आपके लिपिड के साथ, जैसे कि इस पर्टिकुलर केस में यहां पर ये देखिए लिपिड का जो पोलर हेड है इसके साथ आपका कार्बोहाइड्रेट जुड़ गया. सो कार्बोहाइड्रेट प्लस लिपिड इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज द ग्लाइकोलिपिड. ग्लाइको का मतलब शुगर और लिपिड का मतलब
ऑब्वियसली आपका लिपिड प्लस कार्बोहाइड्रेट. अगर आपका प्रोटीन के साथ एसोसिएटेड है तो इसे आप लोग क्या बोलेंगे, इसे आप लोग बोलेंगे ग्लाइको प्रोटीन. सो ये एसोसिएशन जो है आपको बाहर की साइड में देखने को मिलती है, अंदर की साइड देखने को नहीं मिलती. कोलेस्ट्रॉल भी यहां पर डिग हो सकता है. कोलेस्ट्रॉल कैसे प्रेजेंट रहेगा उसकी एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन है, मैं आपको बता देता हूं. सो कोलेस्ट्रॉल का स्ट्रक्चर कैसा है देखो यार, बनाने की कोशिश करना. कोलेस्ट्रॉल का बेसिक यहां पर मैं स्टेरॉइड न्यूक्लियस बना रहा हूं. ओके सिर्फ इतना बना लेते हैं, ऊपर यहां पर चेन लगी हुई होती है उसको छोड़ो, यहां पर आपका OH ग्रुप लगा हुआ है. सो OH ग्रुप इज व्हाट, OH ग्रुप इज प्रोवाइडिंग इट द पोलैरिटी, दिस इज द पोलर ग्रुप एंड दिस पर्टिकुलर थिंग इज नॉट हैविंग एनीथिंग एक्सेप्ट हाइड्रोजन एंड कार्बन, तो ये क्या है आपका नॉन पोलर ग्रुप, मानते हो. सो अब यहां पर क्या होगा, ये जो आपका पोलर हेड है इस तरफ तो आपका OH आ जाएगा और ये जो बची हुई चेन्स हैं ये सारी आपकी नॉन पोलर टेल के साथ इंटरेक्ट करके बॉन्ड बना लेंगी. सो दिस इज समहाउ द कोलेस्ट्रॉल इज अटैच्ड ऑन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड दैट्स हाउ इट स्टेबलाइजेस द मेम्ब्रेन इटसेल्फ. सो इसीलिए कोलेस्ट्रॉल को बोला जाता है मेम्ब्रेन स्टेबलाइजर. ओके ये यूजुअली आपका एनिमल के केस में देखने को मिलता है. ऑल राइट सो चलते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं किताब में क्या लिखा हुआ है. डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ मेम्ब्रेन वॉज स्टडीज ओनली आफ्टर एडवेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इन 1950. यानी 1950s के बाद जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी बहुत ज़्यादा प्रचंड हो गई और आप सेल के बारे में इजीली जानने लग गए, समझने लग गए और उसका स्ट्रक्चर देखना आसान हो गया, तब जाके प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर पता लगा. केमिकल स्टडीज जितनी भी की जाती हैं सेल मेम्ब्रेन पे वो यूजुअली RBC पे करी जाती हैं. क्यों? क्योंकि RBC में सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसके अंदर कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर नहीं है. सो प्योर मेम्ब्रेन्स आपको देखने को मिलती हैं, कॉन्टेमिनेशन नहीं होती. समझ लो इफ यू विल बी टेकिंग माई सेल एंड माई लीवर सेल, तो मेरे लीवर सेल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी है, इट इज ऑल्सो गोइंग टू हैव मेम्ब्रेन. आई डू हैव लाइसोसोम, दैट इज ऑल्सो गोइंग टू हैव मेम्ब्रेन. आई डू हैव माइटोकॉन्ड्रिया, दैट इज ऑल्सो गोइंग टू हैव टू मेम्ब्रेन. ओके न्यूक्लियस में मेम्ब्रेन होगी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन खुद जो पूरे सेल की मेम्ब्रेन है वो भी. अगर आप एक सेल पे टेस्ट करते हो बेसिकली इतनी सारी मेम्ब्रेन्स हैं, आप जो है सही कंक्लूजन डेराइव नहीं कर पाओगे. आरबीसी में ऐसा कोई झमेला नहीं है, इसीलिए इसको कहा जाता है घोस्ट सेल एंड दैट्स वाई इट इज यूज्ड फॉर द स्टडीज ऑफ मेम्ब्रेन, क्योंकि यहां पर कंटेमिनेशन नहीं होती और इस हिसाब से साइंटिस्ट जो थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर डेसिफर कर पाए. तो स्टडीज में साइंटिस्ट ने यह बोला कि सेल मेम्ब्रेन किस किस चीज की बनी हुई है, इट इज कंपोज्ड ऑफ लिपिड्स एंड प्रोटीन्स, जो कि हमने अभी देखा. प्रोटीन कैन बी इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक और लिपिड जो है वो बायलेयर के फॉर्म में अरेंज होती है. मेजर लिपिड्स जो होते हैं वो आपके फॉस्फोलिपिड्स होते हैं और ये जो पोलर हेड है इसके अंदर यूजुअली आपका फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स होते हैं, इसीलिए ये पोलर है. ओके इसीलिए हेड को पोलर बोला गया है, क्योंकि इस जगह पे आपके फॉस्फोलिपिड का फॉस्फेट ग्रुप अटैच्ड है एंड दे आर अरेंज इन अ बायलेयर, जो कि हम लोग देख चुके हैं. ऑल्सो द लिपिड्स आर अरेंज विद इन द मेम्ब्रेन विद द पोलर हेड टुवर्ड्स द आउटर साइड्स, दोनों पोलर हेड आउटसाइड प्रेजेंट होते हैं जिससे सेल के अंदर के वाटर और सेल के बाहर के मीडियम से इंटरेक्ट कर पाए, क्योंकि हाइड्रोफोबिक जो टेल्स है उनमें ये ताकत नहीं है इंटरेक्ट करने की, सो ये इनर पार्ट में छुपकर बैठी रहती हैं. ओके दिस एंश्योर दैट द नॉन पोलर टेल ऑफ सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन इज प्रोटेक्टेड फ्रॉम द एक्वस एनवायरमेंट, कि पानी से जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन चेन्स है वो इंटरेक्ट ना कर पाए. हालांकि दिस इज नॉट अ 100% करेक्ट फैक्ट कि आपकी सिर्फ सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन टेल्स होती हैं, यहाँ पर काफी बार आपके डबल पॉन्ड्स वहां पर पाए जा सकते हैं जिसकी वजह से टेल में किंक आ जाता है. किंक का मतलब समझ लीजिए आपका हाइड्रोकार्बन चेन कुछ ऐसा है, तो बिल्कुल सीधा सीधा जा रहा है इफ दिस इज अटैच टू अ पोलर हेड. ओके बट लेट्स से इट हैज अ डबल बॉन्ड इन बिटवीन, अगर इसके बीच में कोई डबल बॉन्ड आ गया है तो अब ये चीज जो है ये टेल जो है ये और टेढ़ी हो जाती है, जो कि मेम्ब्रेन को ठीक से पैक नहीं होने देती. सो समटाइम्स दिस अनसैचुरेशन इज ऑल्सो सीन, लेकिन सिंस अगर NCERT में सैचुरेटेड लिखा हुआ है तो सैचुरेटेड मान के चलो, कहीं पर अगर एक्सेप्शन मिलेगा हमें देन आई एम गोइंग टू टेल यू दैट. इन एडिशन टू फॉस्फोलिपिड्स मेम्ब्रेन में कोलेस्ट्रॉल भी होता है और कैसे प्रेजेंट होगा वो हमने देख लिया. OH जो है पोलर के साथ रिएक्ट करेगा और नॉन पोलर जो हाइड्रोकार्बन पार्ट है वो फैटी एसिड टेल के साथ. जो लिपिड कॉम्पोनेंट है ऑफ द मेम्ब्रेन इट कंसिस्ट ऑफ फॉस्फोग्लिसराइड, सेम बात यहां पर लिखी हुई थी फॉस्फोलिपिड, उसको थोड़ा सा रिपीट करके यहां पर लिखा हुआ है. बायोकेमिकल इन्वेस्टिगेशन जब करी गई सेल मेम्ब्रेन पे तो पता लगा कि प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट भी लिपिड के अलावा इसमें प्रेजेंट रहते हैं. कार्बोहाइड्रेट ऑन द आउटर सर्फेस ओनली
एंड प्रोटीन कैन बी ट्रांस मेम्ब्रेन दैट इज इंट्रेंसिक या फिर एक्सट्रेंसिक प्रोटीन. जो रेशियो है प्रोटीन और लिपिड का वो डिपेंड करता है ओके अलग अलग टाइप्स के सेल पे. जैसे कि एरिथ्रोसाइट जो है, जो आपका आरबीसी जो है, उसमें आपका प्रोटीन का कंटेंट मैक्सिमम है. जैसे कि आपका 52% प्रोटीन और आपका 40% लिपिड. लेकिन जब आप बात करेंगे माइलिन शीथ की या फिर काफी और यू नो एडिशनल स्ट्रक्चर की, तो वहां पे जो मेम्ब्रेन है वहां पर लिपिड का कॉम्पोजिशन यूजुअली ज्यादा हो सकता है. सो इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ सेल कि उसका मेन फंक्शन क्या है, उस हिसाब से प्रोटीन और लिपिड जो है वेरी कर सकते हैं. डिपेंडिंग ऑन द ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन, यानी कि चीजों को कितनी ताकत लगा के बाहर निकालना पड़ रहा है, उस बेसिस पर मेम्ब्रेन के प्रोटीन्स को आप क्लासीफाई कर सकते हो. यानी कि जो आप आसानी से निकाल सको दे आर कॉल्ड एज एक्सट्रिंसिक, क्योंकि वो बाहर लटके हुए थे. इफ दिस इज द मेम्ब्रेन एंड दिस इज द प्रोटीन, दिस इज एक्सट्रिंसिक प्रोटीन बिकॉज दिस इज प्रेजेंट ऑन द सर्फेस. आसानी से अगर मैं ऐसे भी करूंगा तो ये गिर जाएगा ओके. बट इफ इट इज गोइंग टू बी एक्सट्रिंस यू नो लेट्स से लेट्स टेक दिस पेन, इफ इट इज गोइंग टू बी इंट्रेंसिक तो ये आपका इस तरीके से होगा, ये मेम्ब्रेन के अंदर गड़ा हुआ होगा. एंड इफ वी टॉक अबाउट द ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन, ट्रांस मेम्ब्रेन मतलब जो दोनों लिपिड बायलेयर को फाड़ के बाहर निकला हुआ है, देन इट इज गोइंग टू बी समवट लाइक दिस. सम पार्ट ऑफ द मेम्ब्रेन इज गोइंग टू बी अबाउ द मेम्ब्रेन, सम पार्ट ऑफ द प्रोटीन एंड सम पार्ट ऑफ द प्रोटीन विल बी प्रेजेंट बिलो द मेम्ब्रेन. तो दोनों तरफ से बाहर निकला हुआ है, इतना बल्कि प्रोटीन है, इसे आप लोग ट्रांस मेम्ब्रेन बोलते हो, जो इंटीग्रल की कैटेगरी में ही आता है. सो दे आर क्लासिफाइड एज इंटीग्रल, जो मेम्ब्रेन के अंदर गड़े हुए होंगे, एम्बेडेड होंगे, जिनको निकालने में ज्यादा एनर्जी लगेगी. पेरिफेरल जो बाहर पड़े हुए हैं, जिनको निकालने में बिल्कुल एनर्जी नहीं लगेगी. सो पेरिफेरल लाइज ऑन सरफेस ऑफ मेम्ब्रेन व्हाइल इंटीग्रल प्रोटीन्स आर पार्शियली और टोटली बरीड. यानी कि हो सकता है सिर्फ पार्शियली बरीड हो ओके, तो वो थोड़ी सी मेहनत करते निकल जाएंगी. टोटली बरीड है यानी कि अगर ये ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है तो इनको सबसे ज्यादा एनर्जी लगेगी बाहर निकलने के लिए. सो दिस वॉज द स्ट्रक्चर एंड दिस इज द फ्लूइड मोजाइक मॉडल ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन विच वॉज गिवन बाय सिंगर एंड निकोलसन इन 1972. इसमें सिंगर और निकोलसन नाम के दो साइंटिस्ट ने फ्लूइड मोजाइक मॉडल दिया था ओके. ऑल राइट, सो फ्लूइड मोजाइक मॉडल ही आ गया है हमारा. सिंगर और निकोलसन ने दिया था 1972 में. और इसे फ्लूइड मोजाइक क्यों बोला गया? फ्लूइड इसे इसलिए बोला गया क्योंकि फ्लूइडिटी आ रही थी लिपिड से. और मोजैक इसे इसलिए बोला गया क्योंकि मोजैक का मतलब चीजें छिड़की हुई हैं. सो ऑन द लिपिड बायलेयर द प्रोटीन्स आर स्कैटर्ड, प्रोटीन फेंके हुए हैं ओके. जैसे कोई ट्रांस मेम्ब्रेन है, कोई एक्सट्रिंसिक है, कोई पार्शियली एम्बेडेड है. सो दीज आर स्कैटर्ड ऑन द लिपिड बायलेयर ओके. सो इसलिए इसका फ्लूइड मोजैक मॉडल नाम रखा गया. अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ लिपिड, लिपिड का जो नेचर था वो क्वासी फ्लूइड था, मतलब थोड़ा टाइट है लेकिन फ्लूइड है, बह सकता है. इट इनेबल्स द लेटरल मूवमेंट ऑफ प्रोटीन विद इन द ओवरऑल बायलेयर, यानी प्रोटीन्स मूव कर सकती हैं लेकिन सिर्फ बायलेयर के अंदर ही. मतलब समझ लीजिए इफ दिस इज द सिंगल लेयर ऑफ लिपिड और यहां पर प्रोटीन प्रेजेंट है और ये पूरी की पूरी एक लिपिड लेयर है, यहां से जो प्रोटीन है ये हल्का सा यू नो लिपिड की फ्लूइडिटी की वजह से थोड़ा सा यहां पर खिसक सकता है, थोड़ा सा यहां पर खिसक सकता है. दिस यू नो मूवमेंट ऑफ प्रोटीन विद इन द लीफलेट, ये जो है इसको आप सिंगल को लीफलेट बोलते हो. दिस इज ऑल्सो लीफलेट, दिस इज अ सेपरेट लीफलेट. सो मूवमेंट ऑफ प्रोटीन विद इन द लीफलेट ओनली इज कॉल्ड एज वॉट, इट इज कॉल्ड एज द लेटरल मूवमेंट, क्योंकि वो साइडवेज मूवमेंट कर रहा है, वो दूसरे लीफलेट पर कूद के नहीं जा रहा. दिस प्रोटीन इज नॉट गोइंग टू दिस पर्टिकुलर लीफलेट ओके. सो ये सिर्फ लेटरल मूवमेंट शो करता है. दिस एबिलिटी टू मूव विद इन द मेम्ब्रेन इज कॉल्ड एज फ्लूइडिटी, क्योंकि ये मूवमेंट कर सकता है. सो फ्लूइड नेचर ऑफ मेम्ब्रेन इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, क्यों? क्योंकि जब आपकी सेल ग्रोथ होगी, व्हेन योर सेल इज गोइंग टू इंक्रीज इन साइज, देन योर मेम्ब्रेन इज ऑल्सो गोइंग टू एक्सटेंड. और वो तभी हो सकता है जब आपकी मेम्ब्रेन फ्लेक्सिबल हो. अगर आपकी मेम्ब्रेन बहुत टाइट है कि हाँ भाई मैंने, जैसे एक कमरा है, कमरे की दीवारें बिल्कुल टाइट है ओके, सो कमरे को मैं खिसका के बाहर नहीं भेज सकता. लेकिन अगर मेरे हाथ में कुछ स्पंजी हो जिसको मैं थोड़ा बड़ा कर सकता हूँ, छोटा कर सकता हूँ, तो ऑब्वियसली इट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी फ्लेक्सिबल. तो उसका साइज और शेप उस तरीके से जो है मोल्ड किया जा सकता है. सो क्योंकि सेल ग्रोथ शो करता है, उस केसेस में भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फ्लेक्सिबल होना. ये इंटरसेल्युलर जंक्शंस भी बनाते हैं, यानी ये बाकी सेल्स के बीच में जो है कनेक्शंस प्रोवाइड करते हैं. सिक्रीशन के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन वेसाइकल फॉर्मेशन में काम आती है. वेसाइकल फॉर्मेशन मतलब समझ लो कि आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है सेल का और ये आपका सेल का साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है
अगर आपके सेल से आपको कुछ बाहर भेजना है, देन यू कैन एक्सटेंड दिस प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और ये जो मेम्ब्रेनस वसाइकल है ये बाहर भेजी जा सकती है. ओके, सो ये जो एक्सटेंशन हो रही है, जो वसाइकल फॉर्मेशन हो रही है, दैट कैन ओनली टेक प्लेस ओके व्हेन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज फ्लेक्सिबल. अगर ये बहुत रिजिड होती तो ये वसाइकल कभी नहीं बना पाती. सेम थिंग इज विद एंडोसाइटोसिस. एंडोसाइटोसिस मतलब आपको कोई चीज अगर अंदर लेनी है सेल के, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या करेगी, जैसे यहां पे कुछ प्रेजेंट है, इसको आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन वेसाइकल के फॉर्म में इनकॉर्पोरेट कर लेगी और यहां से पिंच ऑफ हो जाएगी और ये वेसाइकल जो है सेल के अंदर आ जाएगी. सो दिस इनकॉर्पोरेशन ऑफ यू नो वैरायटी ऑफ मटेरियल इनसाइड द सेल इज ओनली टेकन केयर बाय प्लाज्मा मेम्ब्रेन जस्ट बिकॉज ऑफ इट्स फ्लेक्सिबल एंड फ्लूइड नेचर एंड सेल डिवीजन. अब बहुत अगर टाइट चीज है तो उसको आप लोग डिवाइड नहीं कर पाओगे. इट इज वेरी वेरी ऑब्वियस दैट इफ समथिंग इज गोइंग टू बी वेरी वेरी टाइट और वेरी वेरी टफ और वेरी वेरी रिजिड, तो उसको आप आसानी से दो बराबर हिस्सों में नहीं बांट सकते. अगर वो फ्लेक्सिबल है तो वो आसानी से दो टुकड़ों में टूट जाएगी और सेल मेम्ब्रेन जो है बेसिकली सेल डिवीजन में हेल्प करेगी. वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज ट्रांसपोर्ट. ये हम जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से. ओके, हमने ये पिछले से पिछली स्लाइड में भी देखा था दैट इट इज सिलेक्टिवली परमिएबल. सो ये सिलेक्टिवली परमिएबल होती हैं, कुछ चीज़ों को आने देती हैं जैसे कि नॉन पोलर सोल्यूट, कुछ चीज़ों को बिल्कुल नहीं आने देती जैसे पोलर सोल्यूट एज वेल एज द चार्ज्ड आयंस. ओके, मैनी ऑफ द मॉलिक्यूल कैन मूव ब्रीफली अक्रॉस द मेम्ब्रेन विदाउट एनी रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी. यानी वो फ्री में घूम सकते हैं. क्यों? क्योंकि वो न्यूट्रल हैं या बेसिकली वो आपके नॉन पोलर हैं, तो ये अपने अंदर से उन्हें पास होने देती हैं. और जिस ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म में एनर्जी नहीं लगती, दैट इज कॉल्ड एज पैसिव ट्रांसपोर्ट. पैसिव ट्रांसपोर्ट में बस एक चीज लगती है, वो है ग्रेडियंट यानी डिफरेंस. लेट्स से दिस इज द मेम्ब्रेन. इस मेम्ब्रेन के यहां 10 मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है एक पर्टिकुलर सॉल्यूट के और यहां सिर्फ दो. इक्विलिब्रियम ये कहता है कि अगर यहां से चार मॉलिक्यूल्स चल के यहां पे आ गए तो दोनों स्टेबलाइज हो जाएंगे. यहां पर भी 6 मिलेंगे आपको, यहां पर भी 6 मिलेंगे और फिर एक इक्विलिब्रियम यहां पर मेंटेन हो जाएगा. सो इन दिस पर्टिकुलर केस देयर इज अ डिफरेंस, देयर इज अ ग्रेडियंट. सो देयर विल बी द ट्रांसपोर्ट ऑफ दीज पर्टिकुलर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम दिस डायरेक्शन to this direction freely because they are neutral or basically or non-polar solutes. Okay? So यहां पर membrane के आर पार ये चीजें जा सकती हैं simple diffusion से along the concentration gradient, मतलब from high concentration to the lower concentration. क्योंकि अगर आप उल्टा करते हैं, अगर आप यहां पर दो molecule हैं यहां पर 10 और आपको उल्टी direction में चीजों को भेजना है तो आपको energy लगानी पड़ेगी. It is not a feasible process. आपको जेब से एनर्जी और एटीपी लगानी पड़ेगी उस टाइम पे. सो वाटर जो है उसे भी आप डिफ्यूजन से भेज सकते हैं सिंपल डिफ्यूजन से, लेकिन वाटर के केस में जो नाम है प्रोसेस का वो हो जाता है ऑस्मोसिस. दैट इज अ वेरी स्पेसिफिक थिंग. ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में ये सारी चीजें डिटेल में आएंगी, वहां पर हम और डिटेल में इन चीजों को पढ़ लेंगे. पोलर जो मॉलिक्यूल्स हैं और चार्ज मॉलिक्यूल्स, दे कैन नॉट पास बेसिकली थ्रू द नॉन पोलर लिपिड बायलेयर, तो यहां पर इन्हें कैरियर प्रोटीन की जरूरत पड़ती है जो कि इनके मेम्ब्रेन के ट्रांसपोर्ट को फैसिलिटेट कर पाए. सो यहां पर जो है इस तरीके के डिफ्यूजन को आप लोग बोलते हो फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन. पहला था सिंपल डिफ्यूजन डायरेक्टली आर पार. यहां पे क्या है, यहां पे जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसके बीच में अब एक प्रोटीन प्रेजेंट है. ये प्रोटीन यहां से कुछ चार्ज पोलर मॉलिक्यूल्स को पकड़ेगा और इस साइड भेज देगा. ओके, सो दिस ट्रांसफर कैन ओनली टेक प्लेस बाय दिस कैरियर प्रोटीन और परमिएज, इसीलिए इसे फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट बोला जाता है. A few ions or molecules are transported across the membrane against their concentration gradient. काफी बार ऐसा होता है कि कम concentration से ज्यादा concentration की जगह पर चीजों को भेजना पड़ जाता है. So that can only be done जब आप सामने से ATP लगाओ, जब आप सामने से energy लगाओ. इस process को आप लोग बोलते हो active transport. Okay? So lower concentration से higher concentration पर यहाँ पर चीजें जाती है जिसके लिए आपको energy देनी पड़ती है, यानी एटीपी देनी पड़ती है. दे आर दस कॉल्ड एज एक्टिव ट्रांसपोर्ट. जैसे कि आपका सोडियम पोटेशियम पंप, जहां पर पंप वर्ड आ गया दे आर एक्टिव बिकॉज पंप इज ऑलवेज एक्टिव. पंप कांट वर्क विदाउट द यूटिलाइजेशन ऑफ एनर्जी और एटीपी. सो पंप में तो चाहे आपका हाइड्रोजन पंप हो, ओके, कोई भी पंप हो, आपका एनर्जी लगेगी ही लगेगी. सो सेल वॉल. सो आप पढ़ेंगे दोस्तों सेल वॉल के बारे में एंड आफ्टर दैट वी विल प्रोसीड टूवर्ड्स ऑल द ऑर्गेनेल्स. ओके, जो काफी काफी इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए. Alright guys, so अभी थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं इस चीज को एंड आफ्टर दैट वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन ऑन दिस पर्टिकुलर चैप्टर. ऑलराइट,
Alright guys, so now let's talk about the cell wall. We have already completed our discussion on the plasma membrane. Ab cell wall se start karenge aur sari organelles ko dheere dheere hum log complete karne ki koshish karenge. So what is cell wall? We know about the basics very well. Thoda aur samajh lete hain acche se. If this is the cell, okay, let's say it is a plant cell, because jab cell wall ki baat kar rahe hain, then we will be characteristically talking about either the fungal cell ya fir hum log baat kar rahe honge plant ki, kyunki animals mein cell wall absent hoti hai. सो लेट्स से दिस इज द सेल और उसके ऊपर प्लाज्मा मेम्ब्रेन चढ़ी हुई है. इसके बाहर आपकी सेल वॉल प्रेजेंट होगी. ओके, सो दिस वन दैट आई हैव ड्रॉन ऑन द आउटर साइड व्हिच इज बेसिकली द प्रोटेक्टिव लेयर एंड इट प्रोवाइड्स द स्ट्रेंथ एज वेल. दिस पर्टिकुलर लेयर इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज द सेल वॉल. ओके, सो यहां पर ये जो सेल वॉल होती है जो इनिशियल स्टेजेस पे बनती है, समझ लीजिए इनिशियली आपका जो डॉटर सेल बना है उसका साइज इतना है. Let's say this is the nucleus. So the daughter cell is very minute in size, and obviously for rest of the processes it will be increasing in size with time. Time ke saath iska jo size hai wo badhta rahega. To zahir si baat hai cell wall jo starting mein banegi usko aap log bolenge primary cell wall. Ye jo primary cell wall hoti hai wo thodi si you know labile hoti hai, wo thodi extensible rehti hai. So if the cell is increasing in size, the cell wall is being very very flexible at that particular time. It is not very rigid. Aur ye jo primary cell wall hai us time par break hona start ho jati hai jab cell ka size badhega. Aur uske andar ki side yani plasma membrane ki taraf jo hai nayi secondary cell wall aa jayegi, which is going to be the stable one. Okay, jaisa ki hum log baat kar chuke hain jo cell wall hogi ye aapki protective bhi hogi sath sath rigid bhi hogi, cell cell interactions mein bhi help karegi. To ye sari cheeze jo hain ab hum dekhne wale hain. So this is going to be the non-living structure as well as it is going to be very very rigid, क्योंकि ये जो है एक rigidity या strength या toughness provide करती है किसी भी cell को. ये सबसे outer covering होती है जो कि plasma membrane के भी बाहर की side present रहती है in fungus and in case of plants and in case of bacteria as well, लेकिन वो हम prokaryotes में पढ़ चुके हैं. So cell wall gives the shape to the cell as well as ये protection का काम करती है, because कहीं ना कहीं ये भी particle के आदान प्रदान में एक इंपॉर्टेंट रोल प्रोवाइड करती है. सो कहीं ना कहीं दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी हेल्पफुल इन द प्रोटेक्शन ऑफ अ पर्टिकुलर सेल फ्रॉम मैकेनिकल डैमेज एंड इन्फेक्शन. तो जैसा मैंने बोला कि ये जो है काफी सारी चीजें जितनी भी एंट्री लेती हैं वो सारी की सारी सेल वॉल के थ्रू ही लेती हैं. तो अगर आपकी सेल वॉल प्रेजेंट है देन कहीं ना कहीं इन्फेक्शन से छुटकारा मिल सकता है. ओके, बट इट इज नॉट ट्रू ऑल द टाइम, बिकॉज ये सामने वाले एजेंट पर भी डिपेंड करता है कि वो कितना ज्यादा यू नो कंपैटिबल है. अगर उसके पास मैकेनिज्म है आपकी सेल वॉल को ब्रीच करने का प्लांट्स की या फिर फंगस की, देन इट कैन अटैक ऑन देम एज वेल. फॉर एग्जांपल द बैक्टीरियोफेज. अब बैक्टीरियोफेज जो है वो क्या करता है, वो बेसिकली बैक्टीरियल सेल पे अटैक करता है. बैक्टीरियल सेल के पास तो सब कुछ है ना भाई, सेल वॉल है, सेल मेम्ब्रेन है, लेकिन तब भी उसके अंदर ही अपना डीएनए जो है जेनेटिक मटीरियल जो है वो इंसर्ट कर देता है. सो इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द एजेंट दैट इज एक्टिंग एज अ पैथोजन एट दैट पर्टिकुलर टाइम. सेल टू सेल इंटरेक्शन में जो सेल वॉल है वो हेल्पफुल होती है, बिकॉज इट इज द आउटर मोस्ट कवरिंग. तो जाहिर सी बात है वो कहीं ना कहीं दूसरे सेल से इंटरेक्ट कर सकती है एज वेल एज विद द एनवायरनमेंट. और ये एक बैरियर की तरह काम करती है जिससे कि अनडिजायरेबल मैक्रो मॉलिक्यूल्स यानी बहुत बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स सेल के अंदर ना आ सके और सिर्फ चाहने वाली चीजें ही अंदर आ पाए जो कि सेल को चाहिए. अगर आप एल्गी की बात करें तो सेल वॉल किस चीज की बनी होती है. सेल वॉल इज फॉर्म्ड अप ऑफ वैरायटी ऑफ थिंग्स सच एज सेल्यूलोज, विच इज द मोस्ट कॉमन थिंग. अगर आप प्लांट की बात करोगे तो आप सेल्यूलोज को कभी भी सेकेंडरी पोजीशन पर नहीं रख सकते. प्लांट सेल वॉल इज सेल्यूलोजिक एंड वी नो वेरी वेल दैट एल्गी आर नथिंग बट प्रिमिटिव प्लांट्स. सो जाहिर सी बात है अगर आप हायर प्लांट्स की बात करते हो तो सेल्यूलोज, ओके, देन उसके बाद हेमी सेल्यूलोज एंड पेक्टोज, ये तीन चीजें हैं जो आपको हायर प्लांट्स में देखने को मिलेंगी. सो वेन यू टॉक अबाउट रेस्ट ऑफ द प्लांट्स, सेल्यूलोज, हेमी सेल्यूलोज और पेक्टोज या पेक्टिन्स की मिलकर बनती है आपकी सेल वॉल, जहां पर प्रोटीन्स भी इंटीग्रेटेड होते हैं. बट व्हेन यू टॉक अबाउट एल्गी, यहां पर आपके गैलेक्टन्स और मैनन्स प्रेजेंट रहते हैं. गैलेक्टन्स मतलब गैलेक्टोज शुगर के बने हुए कंपोनेंट्स, मैनन्स मतलब मैनोज शुगर के बने हुए कंपोनेंट्स. सो गैलेक्टोज भी एक 6 कार्बन का शुगर है, मैनोज भी एक 6 कार्बन का शुगर है और यहां पर कैल्शियम कार्बोनेट भी प्रेजेंट हो सकता है. सो व्हेन यू टॉक अबाउट एल्गी व्हाट इज गोइंग टू बी द कंपोनेंट्स, देयर इज सेल्यूलोज प्लस यहां पर 6-6 कार्बन की शुगर के कंपोनेंट्स हैं जिनको आप लोग बोल रहे हो गैलेक्टन्स, मैनन्स और इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट यू नो मिनरल्स या फिर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स सच एज कैल्शियम कार्बोनेट.
यहीं पर अगर आप हायर प्लांट्स की बात करते हो तो हायर प्लांट में तीन कंपोनेंट्स आपके मेजर होते हैं, द वेरी फर्स्ट इज सेल्यूलोज प्लस हेमीसेल्यूलोज एंड द थर्ड वन इज गोइंग टू बी द पेक्टोज, जिसके साथ प्रोटीन्स भी एसोसिएटेड हो सकते हैं। सो, जब प्लांट सेल आपका यंग होता है तो उस टाइम पर, क्योंकि उसे सेल को ग्रोथ करनी है, तो वहां पर सिर्फ एक प्राइमरी वॉल डेवलप होती है जो कि ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। इट इज वेरी फ्लेक्सिबल, सो ये जो है ग्रोथ के लिए कैपेबिलिटी शो करती है। आफ्टर दैट, जब सेल बहुत बड़ा होता है तो ये वॉल यूजुअली गायब हो जाती है और इसके बाद एक सेकेंडरी वॉल आ जाती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरफ। सो द सेकेंडरी वॉल इज फॉर्म्ड ऑन द इनर साइड ऑफ द सेल, दैट इज टूवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सो अगर ये आपका प्राइमरी सेल वॉल है और ये आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, तो सेकेंडरी सेल वॉल यहाँ कहीं पे आपका बीच में बनेगा और बाहर की ये जो प्राइमरी वॉल है ये डैमनिश हो जाएगी, ये गायब हो जाएगी। ओके, उसके बाद आपका प्लाज्मोडेस्माटा के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, दैट प्लाज्मोडेस्माटा इज नथिंग बट इट इज द साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन। सो अगर ये एक सेल है और ये एक दूसरा सेल है तो इनके बीच में साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड डेवलप हो जाता है, इनके ऊपर इनकी मेम्ब्रेन्स और वॉल्स चढ़ी हुई हैं। बट हियर अ साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड इज डेवलप्ड बिटवीन टू सेल्स सो दैट दे कैन एक्सचेंज वराइटी ऑफ मॉलिक्यूल्स टुगेदर। समझ लीजिए, यहाँ पे कोई मॉलिक्यूल है, इट नीड टू बी ट्रेवर्स्ड टू दिस सेकेंड सेल, तो वो जो है प्लाज्मोडेस्माटा से हो सकता है। इनके अलावा मिडल लैमेला भी यहाँ पर प्रेजेंट होता है जो कैल्शियम या मैग्नीशियम पैक्टेट का बना हुआ होता है। एंड दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन दिस आर्टिकल, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ओके, सो मिडल लैमेला जो है वो आपका कैल्शियम पैक्टेट या मैग्नीशियम पैक्टेट का बना हुआ होता है जो नेबरिंग सेल्स को आपस में ग्लू करने का या फिर आपस में जोड़ने का काम करता है। सो सेल वॉल इज इंपॉर्टेंट फॉर सेल सेल इंटरेक्शन, चीजों को साथ में चिपकाने का काम मिडल लैमेला करती है और प्लाज्मोडेस्माटा इज फॉर्मिंग द साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंडल कनेक्शन सो दैट द मॉलिक्यूल्स कैन बी ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन सेल टू अदर और दे कैन बी एक्सचेंज सिंपली। ओके, ऑल राइट। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम, वैसे तो कंपार्टमेंटलाइजेशन होती है आपके यूकैरियोटिक सेल में और सारे की सारी जो ऑर्गेनेल्स रहते हैं वो इंडिपेंडेंटली काम करते हैं, बट देर आर सम ऑर्गेनेल्स दैट बेसिकली वर्क्स इन अ रेगुलेटेड फॉर्म एंड दे यूज टू वर्क टुगेदर, सो वो एक पूरा का पूरा सिस्टम डेवलप करते हैं। एंडोमेम्ब्रेन जो सिस्टम है इसमें मेम्ब्रेन्स आपस में कनेक्टेड होती हैं। समझ लीजिए ये आपका एक न्यूक्लियस है, सिंस वी आर लाइक टॉकिंग अबाउट द यूकैरियोटिक सेल, समझ लीजिए ये आपका न्यूक्लियस है। इस न्यूक्लियस की जो आउटर मेम्ब्रेन है, समझ लीजिए दिस इज इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लिया, दिस इज आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लिया, आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस हमेशा कनेक्टेड रहती है आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, हमेशा आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ये वाली जो आपकी आउटर मेम्ब्रेन है न्यूक्लियस की ये कनेक्टेड रहेगी। सो इट इज इन द डायरेक्ट कनेक्शन विद द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। नाउ दिस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कैन बी स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इट डिपेंड्स वेदर इट कंटेन्स राइबोसोम्स और नॉट। सो अगर राइबोसोम्स प्रेजेंट हैं आपके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे तो ये इसको रफ अपियरेंस दे रहे हैं। देखो ये वाली जो लाइन मैंने बनाई है दिस इज स्मूथ, लेकिन अभी अगर इसके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट है देन इट इज रफ ऑब्वियसली। तो जहां पर राइबोसोम प्रेजेंट है दैट विल बी कॉल्ड एज RER और रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जहां पर थोड़े से स्मूदनेस यहां पर प्रेजेंट है, समझ लो इसी में दिखा देता हूं मैं, तो यहां पर आपका इसे SER बोल दिया जाएगा, दैट इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसके जस्ट बाद दोस्तों आपका गोल्जी कॉम्प्लेक्स यहां पर आपको प्रेजेंट हुआ मिलता है। सो आप एक चीज समझने की कोशिश कीजिए, राइबोसोम्स क्या कर रहे थे, राइबोसोम्स वर द प्रोटीन फैक्ट्रीज, इट मींस दैट दीज राइबोसोम्स दैट आर अटैच टू द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम विच आर कॉल्ड एज RER, ये जो RER है बेसिकली ये प्रोटीन सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। फिर यहाँ पर जो प्रोटीन्स बने दे बेसिकली यूज टू गेट ट्रांसपोर्टेड टू द गोल्जी एंड गोल्जी उन प्रोटीन्स को फर्दर प्रोसेस करता है, एंड आफ्टर दैट यहाँ पर ये जो गोल्जी है इसके पास से सिक्रीशन होती है और आपका लाइसोसोम बन जाता है। ओके, और यहीं पर न्यूक्लियस के बाद 90% ऑफ द वॉल्यूम ऑफ अ प्लांट सेल इज बेसिकली कंस्टिट्यूटेड ऑफ व्हाट, ऑफ वैक्यूल। तो ये जो चारों चीजें हैं ये साथ में एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम बनाती हैं, यानी कि आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, योर गोल्जी कॉम्प्लेक्स, योर लाइसोसोम एंड योर वैक्यूल। सो यहां पर आप देखिए हर ऑर्गेनेल जो रहती है उसका डिस्टिंक्ट फंक्शन रहता है, उसका अलग स्ट्रक्चर भी रहता है, लेकिन कुछ ऑर्गेनेल्स जो रहते हैं वो साथ साथ काम करते हैं क्योंकि उनके फंक्शंस जो है कोऑर्डिनेटेड है।
जैसे ये वाला जो RER है, ये बेसिकली प्रोटीन बना रहा है, ये प्रोटीन मॉडिफाई कर रहा है, इसमें बसाइकल की फॉर्म में प्रोटीन जो है ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं. सो देर इज अ फंक्शन दैट इज यू नो अटैच्ड फ्रॉम वन डिपार्टमेंट टू द नेक्स्ट वन. एक कंपार्टमेंट और दूसरे कंपार्टमेंट का जो फंक्शन है वो अटैच्ड है. अगर ER में प्रोटीन बन ही नहीं रहा है तो गोल्जी का उस टाइम पे कोई भी इंपॉर्टेंट काम नहीं बचेगा, बिकॉज जाहिर सी बात है उसे प्रोटीन तो चाहिए ना काम करने के लिए. सो एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम यहां पर इंटीग्रेटेड वे में काम करता है. इट कंटेन्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी कॉम्प्लेक्स, लाइसोसोम एंड वैक्यूल. तो पहले हम इन चार एसोसिएटेड ऑर्गेनेल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं. सिंस माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन एनर्जी और रेस्पिरेशन में है और ये इससे रिलेटेड नहीं है, और क्लोरोप्लास्ट का भी बहुत काम अलग है, फोटोसिंथेसिस का एंड परोक्सीसोम का भी काम बहुत अलग है, तो जाहिर सी बात है ये इन सब के साथ कोऑर्डिनेटेड नहीं है, तो ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं है. व्हाट आर द फोर ऑर्गेनेल्स दैट आर बेसिकली द पार्ट ऑफ एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम? योर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, योर गोल्जी कॉम्प्लेक्स, योर वैक्यूल एंड योर लाइसोसोम. सबसे पहले बात करते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की. दिस इज द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम विच इज शोन ओवर हियर. यहां पर ये आपको न्यूक्लियस दिखाया हुआ है, सेंट्रल पार्ट, दिस इज द न्यूक्लियस. ओके, न्यूक्लियस के ऊपर कुछ पोर्स प्रेजेंट रहते हैं विच फॉर्म्स द न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स, जो कि मैं आपको अभी बताने वाला हूं. जस्ट हम न्यूक्लियस पढ़ेंगे इसके बाद. यहां पर जो यू नो यहां पर स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं विच आर रफ इन नेचर, क्योंकि यहां पर राइबोसोम्स अटैच्ड है मेम्ब्रेन से, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, तो ये आपका RER कहलाता है. और जो थोड़े स्मूथ है जहां पर आपके यू नो राइबोसोम्स अटैच्ड नहीं है विद द ER, इट इज कॉल्ड ए स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ओके, सो दिस इज द स्ट्रक्चर. इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से जब आप स्टडी करते हैं किसी सेल की, देन बेसिकली यू विल बी एबल टू सी वैरायटी ऑफ कंपार्टमेंट्स. वहां पे आपको देखने को मिलेगा कि सेल के अंदर नेटवर्क है या फिर रेटिकुलम है ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर्स का, यानी ये कुछ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है. अगर आप मेरे वाले डायग्राम में देखें तो यहां पर आपको कुछ रेगुलर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगी. ओके, अगर आप ऐसे बनाए न्यूक्लियस और उसके बाद आप ऐसे इन ट्यूब्स को बनाने की कोशिश करें, देन देयर विल बी अ रेगुलर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दैट इज सीन बाय यू गाइस. ओके, द ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स स्कैटर्ड इन साइटोप्लाज्म इज कॉल्ड एज द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. इसे आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हो. एंडो का मतलब अंदर, प्लाज्मिक का मतलब साइटोप्लाज्म में, तो एंडोप्लाज्मिक मतलब सेल के अंदर, एंड रेटिकुलम मींस रेटिकुलर स्ट्रक्चर यानी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स. तो इसके नाम में ही सब कुछ है. सो ER जो है पूरे सेल को दो कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर देता है. पहला कंपार्टमेंट ल्यूमिनल, ल्यूमिनल मतलब ल्यूमेन यानी कैविटी, यानी ER के अंदर का पार्ट. सो ER के अंदर जो भी पार्ट आ रहा है, दिस इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज द ल्यूमिनल पार्ट, जो ER का ल्यूमेन है. और इसको छोड़ के जितना भी पार्ट होगा उसे आप बोलेंगे एक्स्ट्रा ल्यूमिनल और द साइटोप्लाज्म. ओके, सो ER को छोड़ के जितना भी पार्ट है, इट इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज द साइटोप्लाज्मिक पार्ट और द एक्स्ट्रा ल्यूमिनल पार्ट. और ER के अंदर का जो कैविटी है वो ल्यूमिनल पार्ट होती है. तो सेल को आप दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हो ऑन द बेसिस ऑफ ER. ओके, सो अगर इसके ऊपर राइबोसोम्स अटैच्ड हैं तो आप इसे RER बोलेंगे, अगर राइबोसोम एब्सेंट है तो आप इसे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलोगे. RER क्योंकि राइबोसोम्स आर एसोसिएटेड विद द प्रोटीन सिंथेसिस, तो RER उनमें ज्यादा पाए जाएंगे जिन सेल्स में प्रोटीन सिंथेसिस की ज्यादा जरूरत रहती है और प्रोटीन सिक्रेशन की भी. ओके, और ये जो RER होते हैं ये कंटिन्यूअस होते हैं विद द आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस. तो RER हमेशा आपको न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन के साथ कंटिन्यूअस मिलेगा, जो कि हमने यहां पर बनाते टाइम ही आपको बता दिया था. स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो सिंथेसिस साइट ऑफ लिपिड है. जैसे कि RER इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन, सिमिलरली और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ योर लिपिड एज वेल एज सम ऑफ द स्टेरॉयडल हॉर्मोन्स, बिकॉज दे आर ऑल्सो लिपिड. ओके, तो जो स्टेरॉयडल हॉर्मोन्स रहते हैं जैसे आपका एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, एंड्रोजन्स, ये सारी जो चीजें हैं ये आपकी बेसिकली SER में तैयार होती हैं, दैट इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ओके, नाउ गोल्जी अपरेटस. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन बन चुका है, अब गोल्जी अपरेटस. इट इज कॉल्ड एज गोल्जी अपरेटस क्योंकि कैमिलो गोल्जी नाम के साइंटिस्ट ने इसे डिस्कवर किया था. दे आर ऑल्सो रेटिकुलर स्ट्रक्चर्स एज यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर केस. और यहां से जो चीजें फर्दर ट्रांसफर होती हैं वो वसाइकल्स के फॉर्म में ट्रांसफर होती हैं. समझ लीजिए दिस इज द न्यूक्लियस. इसके बाद हम रेटिकुलर स्ट्रक्चर्स बना चुके थे जिनको हमने बोला था यू नो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. इस तरीके से हम लोग बिल्कुल फेयर डायग्राम बना लेते हैं सुंदर सा. ओके, लेट्स से दीज आर द रेटिकुलर स्ट्रक्चर्स और ट्यूब्यूल लाइक स्ट्रक्चर्स ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम.
तो यहां पे आपने ER बना लिया है, SER और RER हम लोग समझ चुके हैं, तो उसको यहां पर नहीं दिखा रहे। इसके बाद प्रेजेंट होता है आपका गोलजी। ओके, सो गोलजी में कुछ इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन होती है। ओके, सो इस तरीके से आप लोग गोलजी को बना सकते हैं। एंड फर्दर यहां पर सेल का सबसे आउटर मोस्ट पार्ट प्रेजेंट है, लेट से दिस इज द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और लेट से इसके बाहर आपका प्रेजेंट है सेल वॉल। तो हम सेल के अंदर की दशा देख रहे हैं फिलहाल, दिस इज न्यूक्लियस। ऑलराइट, सो यहां पर रेटिकुलर स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं नियर द न्यूक्लियस अगेन, क्योंकि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद जो सबसे अटैच्ड ऑर्गेनेल होता है वो हमेशा गोल्जी कॉम्प्लेक्स होता है। यानी ये गोल्जी कॉम्प्लेक्स आपका थोड़ा यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, यहां हमने दिखाया है जिससे कि हम कंटिन्यूएशन में अपने रिएक्शंस को समझ सके। ओके, सो यहां पर काफी सारे फ्लैट या डिस्क शेप सैक्स हो सकते हैं जिन्हें आप सिस्टर्ने बोलते हो। बेसिकली दिस इज द वर्ड दैट इज स्पेसिफिकली यूज फॉर द गोल्जी। तो यहां पर इन्हें आप सिस्टर्ने बोलते हो, जो कि मैंने यहां पर बनाए हैं, दीज आर कॉल्ड एज गोल्जी सिस्टर्ने। ओके, और यहां पे इनका जो डायमीटर रहता है ये आधे से लेकर एक माइक्रोमीटर तक हो सकता है। सो द डायमीटर इज गोइंग टू बी हाफ टू वन माइक्रोन। ओके, दीज आर स्टैक्ड पैरेलल टू ईच अदर, जो कि मैंने यहां पर बनाया है, ये बिल्कुल एक दूसरे से पैरेलल हैं, ये मर्ज्ड नहीं है। सो एक अगर मैंने ऐसे बनाया है तो दूसरा भी मैं इसके पैरेलल बना रहा हूं, तीसरा भी, एंड सो ऑन। सो दे आर अरेंज्ड पैरेलल टू ईच अदर व्हिच इज शोन इन द डायग्राम। दे यूज टू वेरी इन नंबर ऑफ सिस्टर्नी बिकॉज इट टोटली डिपेंड्स कि किस सेल में क्या हो रहा है। इफ द सेल इज सिक्रीटरी इन नेचर तो वहां पर गोल्जी कॉम्प्लेक्स ज्यादा मोडिफाइड होंगे और ज्यादा सिस्टर्ने वहां पर प्रेजेंट होंगे, एंड इफ द सेल इज नॉन सिक्रीटरी तो वहां पर ये उतने ज्यादा अबंडेंट एज वेल एज इतने ज्यादा सिस्टर्नी कंटेनिंग नहीं होते। सिमिलरली आपके जो एनर्जी रिक्वायरिंग सेल्स रहेंगे जैसे कि फ्लाइट मसल्स ऑफ बर्ड्स, तो उनमें माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा रहेंगे। सिमिलरली आपके जो फोटोसिंथेटिक सेल्स रहेंगे उनमें ज्यादा मेसोफिल सेल्स होंगे, उनमें ज्यादा क्लोरोप्लास्ट होंगे। तो इस हिसाब से हर सेल में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होती ऑर्गेनेल्स की, ये डिपेंड करता है किसको किस चीज की ज्यादा जरूरत है और उस हिसाब से चीजें बढ़ जाती है। सो गोल्जी की जो सिस्टर्नी है दे आर कंसेंट्रिकली अरेंज्ड। ओके, यानी कि ये पैरेलल होती है एक दूसरे की, लेकिन ये थोड़ी सी कर्व्ड होती है। ओके, ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं होती, दैट दे आर कंसेंट्रिक इन देयर अरेंजमेंट। यहां पर इनके दो अलग अलग फेस होते हैं। पहला फेस जो न्यूक्लियस की साइड है दैट इज कॉल्ड एज कन्वेक्स फेस या सिस फेस या फॉर्मिंग फेस। ओके, सो दिस वन दैट वी आर फॉर्मिंग ओवर हेयर, इसीलिए मैंने इसे कन्वेक्स बनाया है अगर आप देखें तो ये डायग्राम जो है इसको बहुत दिमाग लगा के बनाया गया है। कहने को ये रफ डायग्राम है बट इस डायग्राम से आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होते हैं कि ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर से बने हुए हैं जिन्हें आप सिस्टर्ने बोल रहे हैं, ये पैरेलली अरेंज है, ये कंसेंट्रिक है। ओके, इनमें एक कन्वेक्स फेस है जिसको आप सिस फेस बोल रहे हो या फिर फॉर्मिंग फेस, बिकॉज यहां पर चीजें एंटर करती हैं। इसके बाद एंड में जो फेस होगा ये आप देखेंगे, देन इट इज गोइंग टू बी योर कनकेव। ओके, आप अगर इसको थोड़ा ठीक से बनाए ऐसे बिल्कुल पैरेलली, देन दिस इज गोइंग टू बी द कनकेव फेस। अगर आप नीचे वाले फेस से देखें तो ऊपर वाले फेस से इट इज कन्वेक्स बट नीचे वाले फेस से इट इज कनकेव, और इट इज गोइंग टू बी ट्रांस, और इट इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज द मैच्योरिंग फेज। अब ये फॉर्मिंग फेज नहीं है, अब ये मैच्योरिंग फेज बन गया है क्योंकि यहां से चीजें और आगे ट्रांसफर हो जाएंगी। ओके, सो द सेकेंड फेज इज कॉल्ड एज कन्वेक्स कॉनकेव सॉरी ट्रांस एंड द मैच्योरिंग फेज। ओके, सो सिस और ट्रांस जो फेज है ऑर्गेनेल के वो बहुत डिफरेंट रहते हैं लेकिन इंटरकनेक्टेड रहते हैं एक अपरेटस के थ्रू जिसका नाम है मीडियन गोल्जी। यानी कि सिंपल सी बात है, ये लोग कैचम कैच खेल रहे हैं। कैचम कैच में क्या हो रहा है, ER जो प्रोटीन बना रहा है वो आगे वेसिकल्स की फॉर्म में ट्रांसफर हो जाएगा आपके गोल्जी के पास। अब गोल्जी में आपका सबसे पहला जो गोल्जी का फेस है जो ER के पास है वो है आपका सिस गोल्जी या फिर फॉर्मिंग गोल्जी, क्योंकि वो चीजों को अपने अंदर कैरी करेगा। आफ्टर दैट ये जो चीजें हैं ये मीडियन गोल्जी के पास भेज दी जाएंगी, और मीडियन गोल्जी के बाद आपकी ट्रांसफर कर दी जाएंगी टू द कनकेव गोल्जी, टू द कनकेव फेस जिसे आप ट्रांस फेस बोल रहे हैं या फिर मैच्योरिंग फेस बोल रहे हैं। तो यहां से चीजें ट्रांसफर होती हुई चली जा रही हैं। सो द गोल्जी अपरेटस प्रिंसिपली परफॉर्म्स द फंक्शन ऑफ पैकेजिंग ऑफ मटेरियल्स इन द वेसिकल्स, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स में चीजों को पैक करके आगे भेजा जाता है और डिलीवर कर दी जाती हैं टू वैरायटी ऑफ टारगेट्स। वो जो आपका सिग्नल है कि कौन सी चीज कहां पर जाएगी वो प्रोटीन के अंदर ही प्रेजेंट रहता है। इफ दिस इज योर प्रोटीन, लेट्स से इसके एंड में कुछ सिग्नल्स लगे हुए होते हैं,
एंड दिस सिग्नल्स आर नथिंग बट दिस सिग्नल्स आर द सिक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड्स. ये जो सिक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड्स हैं ये हमें बताते हैं कि आखिर ये प्रोटीन किस ऑर्गेनेल का है. ओके, देर आर सम प्रोटीन्स जो कि गोल्जी को ही चाहिए रहते हैं वो वहां पे रुक जाते हैं. देर आर सम प्रोटीन्स दैट नीड टू बी ट्रांसफर टू द यू नो लाइसोसोम तो वो वहां भेज दिए जाते हैं. देर आर सम प्रोटीन्स विच आर टैग्ड विद सम कार्बोहाइड्रेट मॉइटी जो हमें पता लगेगा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास भेजनी है. देर आर सम सिग्नल्स जो हमें सेल से बाहर भेजने होंगे. सो उस हिसाब से पैकिंग कर दी जाती है कि किस पर्टिकुलर प्रोटीन को हमें कहां पर लैंड करवाना है डिपेंड अपॉन दिस सिग्नल. ओके, सो ईदर द टारगेट्स कैन बी इंट्रासेलुलर सेल के अंदर, जैसे कि आपका लाइसोसोम में भेज सकता है वो, आपका गोल्जी में ही रोक सकता है प्रोटीन को, आपका फर्दर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास भेज सकता है एंड सो ऑन, और सिक्रेटेड आउटसाइड या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू चीजों को बाहर भी भेज दिया जा सकता है. तभी मैंने यहां पर आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाई थी. जो आपकी वेसाइकल है जो निकलेगी गोल्जी से दैट कैन फ्यूज टू द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपकी एक्सोसाइटोसिस करके इस पर्टिकुलर प्रोटीन को सेल के बाहर फेंक देगी. सो मटीरियल्स कैन बी पैकेज इन द फॉर्म ऑफ वेसाइकल. ओके, फ्रॉम द ईआर फ्यूज विद द सिस फेज ऑफ गोल्जी अपरेटस. अब वही कैचम कैच चालू हो गया. ईआर से चीजें जो है वेसाइकल के फॉर्म में किस पे आई, सिस फेज के पास आई और उसके बाद कहां पे गई, मीडियन गोल्जी के पास गई जो कि यहां पे मेंशनड नहीं है और उसके बाद मैच्योरिंग फेज के पास आई. ओके, एंड दिस एक्सप्लेन व्हाई द गोल्जी अपरेटस रिमेन्स इन क्लोज एसोसिएशन विद द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. सो इसीलिए आपके पिछले स्लाइड में लिखा हुआ था दैट इट इज प्रेजेंट इन क्लोज एसोसिएशन विद न्यूक्लियस, लेकिन एंड में लिखा हुआ है इन क्लोज एसोसिएशन विद ईआर. तभी मैंने आपको बताया था ये यहां भी प्रेजेंट हो सकती है गोल्जी, यहां पे भी, क्योंकि अल्टीमेटली ईआर की चीजों को कैरी करेगा गोल्जी ना कि न्यूक्लियस की चीजों को. सो इट इज प्रेजेंट समहाउ क्लोज टू द न्यूक्लियस, लेकिन क्लोजेस्ट होगा ये अपने ईआर से जिससे वहां से चीजें लेकर और फर्दर ये ट्रांसफर करे या डिस्ट्रीब्यूट कर सके. नंबर ऑफ प्रोटीन सिंथेसाइज बाय द राइबोसोम ऑन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आर मोडिफाइड इन द सिस्टर्नी ऑफ गोल्जी अपरेटस. और मॉडिफिकेशन में क्या हो रहा है, मॉडिफिकेशन में उनके पास टैग लग रहे हैं. समझ लो मेरे पास एक क्लास है और मुझे प्रिंसिपल साहब ने ये बोला है कि बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करना है कोई होमवर्क डिपेंडिंग अपॉन कि उनके एग्जाम में कितने मार्क्स आए थे. तो सबसे पहले तो मुझे उनके माथे पे एक टैग लगाना पड़ेगा कि 70 से 80 नंबर इसके आए हैं, 80 से 90 इसके, 90 से 100 इसके. सो जिनके 70 से 80 आए हैं वो होमवर्क नंबर ए लेंगे, जिनके 80 से 90 आए हैं होमवर्क बी करेंगे और जिनके 90 से 100 आए हैं होमवर्क सी करेंगे. सो नाउ आई हैव डिस्ट्रीब्यूटेड द टास्क डिपेंडिंग अपॉन द टैग्स ऑन देम. सो यहाँ पे जो मॉडिफिकेशंस होती है ना गोल्जी में, यहाँ पर आपकी ग्लाइकोसाइलेशन होती है. ग्लाइकोसाइलेशन मतलब कार्बोहाइड्रेट ऐड हो जाएंगे प्रोटीन्स के ऊपर. ओके, जैसे कि मैनोज, ग्लूकोज, गैलेक्टोज, ये सारे रेसिड्यूज ऐड हो जाते हैं प्रोटीन्स के ऊपर और उन रेसिड्यूज को देखकर पता लगता है कि बेसिकली कहाँ पर जाएगा प्रोटीन. ओके, सो फर्दर हम उसको टारगेट कर सकते हैं और उन्हें रिलीज कर सकते हैं फ्रॉम ट्रांस फेज ऑफ गोल्जी आफ्टर यू नो प्रॉपर प्रोसेसिंग एंड मॉडिफिकेशन. सो गोल्जी अपरेटस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट साइट है फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन्स, क्योंकि प्रोटीन्स यहां पर हमारे पास आए थे बने बनाए, हमने क्या किया उनके ऊपर ग्लाइको यानी शुगर लगा दिए. सो ग्लाइकोप्रोटीन यहीं पर बन रहे हैं प्लस ग्लाइकोलिपिड भी. सिंपल सी बात है यार, प्रोटीन कहां बन रहा था, आरईआर में. आरईआर से बन के आया गोल्जी के पास, हमने शुगर लगा दिए, ग्लाइकोप्रोटीन बन गया. लिपिड कहां बन रहे थे या फिर स्टेरॉइड्स कहां बन रहे थे, एसईआर में. एसईआर में बन के हमारे पास आया, हमने फिर शुगर लगा दिया और उसे ग्लाइकोलिपिड बना दिया. सो लिंक करने की बात है, सारी चीजें एक पर्टिकुलर सीरीज में चलती हैं. लाइसोसोम, नाउ लाइसोसोम जो है भाई सुसाइडल बैग है. सुसाइडल बैग बिकॉज इट कंटेन्स ऑल द इंपॉर्टेंट हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स. सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं, चाहे वो न्यूक्लिक एसिड को तोड़ने के लिए न्यूक्लियोटाइडेज हो, चाहे वो आपके प्रोटीन को तोड़ने के लिए प्रोटीएजेस हो, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने के लिए पॉलीसेक्राइडेज या फिर अमाइलेज हो, चाहे वो आपके लिपिड को तोड़ने के लिए लाइपेजेस हो, सारे एंजाइम्स लाइसोसोम में मिलेंगे. यानी अल्टीमेटली ये हमारा आप इसे बेसिकली आप कह सकते हैं स्टमक कह सकते हैं एक पर्टिकुलर सेल का, क्योंकि इसका भी एनवायरनमेंट एसिडिक रहता है जस्ट लाइक द स्टमक्स. सो ये मेम्ब्रेन बाउंड वेसाइकल्स होती हैं जिनमें सिंगल मेम्ब्रेन होती है. ओके, सो राउंड हम एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसके ऊपर सिंगल मेम्ब्रेन है, दिस इज कॉल्ड एज लाइसोसोम. अभी जो लाइसोसोम है इसके अंदर का जो पीएच है वो बहुत कम रहता है, इट मींस दैट इसका पीएच ओवरऑल एसिडिक रहता है.
Now how this pH is maintained as acidic? यहाँ पर आपके कुछ pumps लगे रहते हैं. Pumps मैंने आपको बताया are active in nature, active transport होता है. और pump है दोस्तों proton pump. So what are proton pumps going to do? They are going to pump the protons from out of the lysosome, that is from the cytoplasm to the matrix of lysosome. तो अंदर अगर प्रोटॉन की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हुई, यानी कि एसिड की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हुई, एसिड की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा मतलब पीएच आपका कम. और इस कम पीएच पे आपके जो हाइड्रोलेसिस एंजाइम है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, वो एक्टिव होते हैं. तो वो नॉर्मल पीएच पे काम नहीं कर पाएंगे. पीएच 7.4 पे दे नीड अ पीएच ऑफ अबाउट 5 टू एक्ट वेरी वेल. ओके, सो ये जो आपके लाइसोसोम है ये गोल्जी कॉम्प्लेक्स से बनते हैं. सो दे आर फॉर्म्ड बाय द प्रोसेस ऑफ पैकेजिंग इन गोल्जी apparatus. इसीलिए ये एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम में डायरेक्टली एक दूसरे के बाद आते हैं. सो आइसोलेटेड लाइसोसोम को अगर आप देखें तो ये हर तरीके के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स में रिच होता है. ये लिपिड को तोड़ सकता है, प्रोटीन को तोड़ सकता है, कार्बोहाइड्रेट को, न्यूक्लिक एसिड को, हर चीज को तोड़ सकता है. इट हैज द हाइड्रोलाइजिंग कैपेसिटी टू डाइजेस्ट एनीथिंग दैट इज प्रेजेंट इनसाइड द सेल. बट दोज हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स आर एक्टिव ओनली एट एसिडिक पीएच. दे आर नॉट activated at the neutral pH or at the physiological pH. So यहाँ पर क्या है, proton pump की ज़रूरत रहती है. Okay, so जैसा हमने बताया ये हर चीज़ को digest करने की क्षमता रखते हैं. Now what happen अगर ये lysosome आपका burst हो जाए या lysosome की membrane अगर break हो जाए और सारे के सारे enzymes आपकी normal cytoplasm में खुल जाए, तो usually बहुत ज़्यादा कुछ harm नहीं होता. Why? Because the pH of cytoplasm is obviously your neutral, near neutral, that is called as physiological pH. लेकिन आपका जो activation होता है इन सारे hydrolytic enzymes का, वो बहुत ही कम pH पे होता है, तो usually बहुत ज़्यादा harm नहीं होता. But yes, they do contain very toxic enzymes which can hydrolyze all our crucial biomolecules. So दोस्तों आप बात करते हैं about the vacuoles. So vacuole क्या रहता है? When you talk about the plant cell, 90% of the volume of cell is possessed by vacuole. और इसीलिए plant cell के अंदर vacuole जो है centrally located होता है और nucleus को लात मार के कोने में फेंक दिया जाता है. So ये जो vacuole है ये भी membrane bound होता है, और इसकी जो membrane होती है उसको आप usually tonoplast बोलते हो. ये question पूछा गया है directly जिपमर में, बिल्कुल directly questions आते थे और उसमें से एक question ये भी था. Now इस पर्टिकुलर वैक्यूल में काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं डिपेंडिंग अपॉन व्हाट काइंड ऑफ सेल इट इज. इट हैज़ रिजर्व फूड मटेरियल, इट हैज़ वाटर्स, इट कैन हैव आयंस, इट कैन हैव पिगमेंट्स सच एज एंथोसाइनिन वगैरह, जो कि फ्लावर में कलर प्रोवाइड करने वाले जो पिगमेंट रहते हैं, वो सारी चीज़ें आपके वैक्यूल में यूजुअली स्टोर करी जा सकती हैं. ओके, सो देखते हैं अभी. सो द वैक्यूल इज अ मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस, क्योंकि टोनोप्लास्ट प्रेजेंट है, इज फाउंड इन द साइटोप्लाज्म. इट कंटेन्स वाटर, ओके, सैप यानी कि शुगर्स, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स या फिर अदर मटेरियल्स नॉट यूजफुल फॉर द सेल्स, जो कि थोड़े बहुत कहीं स्टोर करने लायक हैं, जो बाद में कभी काम आ सकते हैं, वो सारे मटेरियल यहां पर प्रेजेंट रहते हैं. द वैक्यूल इज बाउंड बाय सिंगल मेम्ब्रेन कॉल्ड एज टोनोप्लास्ट. इन प्लांट सेल्स द वैक्यूल कैन ऑक्यूपाई 90% ऑफ द वॉल्यूम, सारी बातें हो चुकी हैं. इन प्लांट्स द टोनोप्लास्ट फैसिलिटेट्स द ट्रांसपोर्ट ऑफ अ नंबर ऑफ आयंस and other material against the concentration gradient into the vacuole. Now this point is very very important. It means that if this is your cell and your cytoplasm contains some low quantity of some solutes जो कि useful नहीं है, उनकी quantity भी कम है, तो आपका tonoplast जो है ये क्या करेगा, active transport करेगा और इन चीज़ों को low concentration से high concentration पर, यानी uphill side में जो है pump करवा देगा. ओके, सो अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट यहाँ पे सोल्यूट्स का मूवमेंट हो जाता है, तो इनकी कॉन्सेंट्रेशन जो है वो वैक्यूल में बहुत बढ़ जाती है और साइटोप्लाज्म में बहुत कम हो जाती है. सो कहीं ना कहीं ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने में भी वैक्यूल की मेम्ब्रेन का रोल होता है और प्लाज्मा मेम्ब्रेन का भी. सो प्लाज्मा मेम्ब्रेन एंड द टोनोप्लास्ट यू नो कंबाइनली वर्क्स इन दिस पर्टिकुलर डायरेक्शन. अमीबा जो रहता है उसके अंदर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है विच इज इंपॉर्टेंट फॉर एक्सक्रीशन. कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल मतलब जैसे ही अमीबा कॉन्ट्रैक्ट रहेगा वो अपना मटेरियल, एक्स्ट्रा जो मटेरियल है वो एक्सक्रीट कर सकता है. सिमिलरली काफी सारे प्रोटिस्ट होते हैं जिनके अंदर फूड वैक्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं विच आर फॉर्म्ड बाय इंगल्फिंग द फूड पार्टिकल्स. ओके, सो वो फूड वैक्यूल्स क्या है, बेसिकली वो स्टोरेज बॉडीज
टाइप की कोई चीज़ है, आपने जो फूड पार्टिकल्स खा लिए हैं मोस्ट ऑफ द पार्टिकल्स आर असिमिलेटेड, जो एक्स्ट्रा पार्टिकल्स रहते हैं वो फूड वैक्यूल में स्टोर कर लिए जाते हैं. ओके, सो दीज आर ऑल्सो बिहेविंग एज वैक्यूल्स समहाउ. माइटोकॉन्ड्रिया, नाउ माइटोकॉन्ड्रिया में हम मेरा वाला डायग्राम देखेंगे अगेन, जैसा कि हम लोग देखते आए हैं, और उसमें आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी. सो पहले हम समझ लेते हैं स्ट्रक्चर को, एंड आफ्टर दैट वी विल बी टॉकिंग अबाउट द फंक्शन. ये माइटोकॉन्ड्रिया है. ओके, इट इज लाइक सॉसेज शेप. सॉसेज मतलब आपने देखा होगा काफी सारे कार्टून्स में, बेसिकली क्या रहता है, मीट का एक टुकड़ा होता था, लंबा और पतला मीट का टुकड़ा, दैट इज बेसिकली कॉल्ड एज सॉसेज. सो दिस इज द आउटर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया. यहाँ पे इलेबोरेट करना जरूरी है क्योंकि दो मेम्ब्रेन होती हैं, एंड दिस इज द इनर मेम्ब्रेन जो मैं अभी बना रहा हूँ. इनर मेम्ब्रेन जो है इनफोल्डेड होती है, इसके अंदर इंट्रूजन्स होते हैं जिससे कि सरफेस एरिया बढ़ सके इनर मेम्ब्रेन का, क्योंकि इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये आपका एटीपी जनरेशन में बहुत हेल्प करती है. तो इसका सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होगा उतना हमारे लिए बेहतर है, या किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए. सो दिस इज द आउटर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया जो कि हमने देख लिया था. दिस इज द इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया जो कि हम अभी देख रहे हैं, एंड दीज इनफोल्डिंग्स और इंट्रूजन्स आर पर्टिकुलरली कॉल्ड एज क्रिस्टे. और इसके अंदर का, जैसे कि हमारे सेल में साइटोप्लाज्म होता है, वैसे आपके माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स. और आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो जगह रहती है इसे आप पर्टिकुलरली कहते हो इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस, यानी दो मेम्ब्रेन के बीच का स्पेस. माइटोकॉन्ड्रिया इज अ सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनली. सेमी ऑटोनॉमस यानी ये अपना आधा काम खुद कर सकती है. सेमी का मतलब हाफ एंड ऑटोनॉमस का मतलब इंडिपेंडेंट, यानी दिस ऑर्गेनेल इज 50% इंडिपेंडेंट. 50% कौन करता है, जो सबका बाप है न्यूक्लियस. सो 50% ये खुद के लिए क्या करती है, इसके पास खुद के राइबोसोम्स प्रेजेंट हैं. और राइबोसोम्स ऑर्गेनेल्स में कैसे थे, मैंने आपको बताया था प्रोकैरियोटिक राइबोसोम जैसे, यानी 70s. ओके, इसके पास अपना खुद का डीएनए प्रेजेंट है. सो ये जो डीएनए है ये यहां पे प्रेजेंट है, विच कैन रेप्लिकेट इटसेल्फ ऑब्वियसली. और जो 70s राइबोसोम्स हैं ये हेल्प करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में, तो कुछ ना कुछ अपने प्रोटीन्स भी बना सकता है आपका माइटोकॉन्ड्रिया. ओके, और ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये बैक्टीरिया जैसा होता है, ये खुद को डिवाइड भी कर सकता है बाय फिजन. सो समझ लीजिए ये एक आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, इट कैन डिवाइड इंटू टू माइटोकॉन्ड्रिया बाय द हेल्प ऑफ फिजन प्रोसेस. ओके, सो आप देख लेते हैं टेक्स्ट में क्या लिखा हुआ है. माइटोकॉन्ड्रिया को अगर आपने स्टेन नहीं कर रखा है स्पेसिफिकली, तो आप इसे सेल में यूजुअली नहीं देख सकते. मतलब अगर आपने कोई ऐसा जुगाड़ नहीं लगा रखा है कि आपको सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया दिखे, तो आप माइटोकॉन्ड्रिया को नहीं देख सकते. तो इसको स्टेन किया जाता है बेसिकली जैनस ग्रीन नाम के स्टेन से. सो जब आप सेल पे जैनस ग्रीन डालोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया स्टेन हुआ दिखाई देगा, एंड आफ्टर दैट अगर आप माइक्रोस्कोप में उसे देखोगे तो आप बेहतर देख पाओगे. सो इजिली विजुअल यूजुअली ये नहीं होते बिना स्टेनिंग के, लेकिन स्टेन करने के बाद दिख जाते हैं. नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया पर सेल इज हाईली वेरिएबल. जिन सेल्स में एनर्जी की बहुत रिक्वायरमेंट है, फॉर एग्जाम्पल हमारी बॉडी में वट आर द मोस्ट स्ट्रेसफुल मसल्स, जिनमें सबसे ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, ऑब्वियसली आवर स्केलेटल मसल्स, उनमें माइटोकॉन्ड्रिया बहुत सारे प्रेजेंट रहते हैं. अगर आप वर्कआउट करेंगे देन ऑब्वियसली, इफ यू यूजुअली वर्कआउट देन नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया ऑब्वियसली शूट अप. और कुछ सेल्स जो अपने नॉर्मल हवा काम करके चला रहे हैं ठीक ठाक तरीके से, उनमें इतने ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया की जरूरत नहीं है. ये मैक्सिमम होते हैं फ्लाइट मसल ऑफ बर्ड्स में, क्योंकि फ्लाइट मसल्स को ऑब्वियसली बहुत ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया और एनर्जी की जरूरत है उड़ने के लिए. ओके, सो ये फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी ऑफ सेल पे डिपेंड करता है. शेप और साइज भी डिपेंड करता है. अगर एक्टिवली यू नो वर्किंग सेल है तो ऑब्वियसली माइटोकॉन्ड्रिया का साइज उसमें ज्यादा देखने को मिल जाता है. माइटोकॉन्ड्रिया की शेप यूजुअली सॉसेज शेप की होती है, जो मैंने आपको मीट का टुकड़ा बताया था, एंड दे आर सिलेंड्रिकल इन आउटलाइन, जो कि आप यहां पर देख सकते हो इस वाली इमेज में. जो डायमीटर रहता है इनका 0.2 से 1 माइक्रोमीटर होता है. ओके, और ऑन एन एवरेज अगर आप लें 0.2 से 1 के बीच में, तो 0.5 माइक्रोन इज गोइंग टू बी इट्स एवरेज डायमीटर. और लेंथ जो रहती है इसकी 1 से 4.1 माइक्रोन रहती है. मतलब अगर आप लेंथ की बात करें देन इट इज गोइंग टू बी 1 टू 4.1 माइक्रोन, दैट इज माइक्रोमीटर. और अगर आप यहां पर देखें तो ओवरऑल आपको 0.5 माइक्रोन यूजुअली देखने को मिलेगी इसकी डायमीटर. दो मेम्ब्रेन्स यहाँ पर प्रेजेंट रहती हैं. आउटर मेम्ब्रेन हमेशा थोड़ी ज्यादा परमिएबल रहती है, चीजों को अंदर आने देती है, लेकिन जो अंदर वाला गेट है वो बेसिकली बहुत सिलेक्टिव होता है, बहुत बहुत सिलेक्टिव होता है. और ये हर ऑर्गेनेल के लिए बात सच है.
अगर आप न्यूक्लियस देख लो, बाहर की मेम्ब्रेन थोड़ी बहुत परमिएबल हो सकती है, इनर मेम्ब्रेन हमेशा थोड़ी कम परमिएबल होगी एज कम्पेयर टू दैट ऑफ आउटर वन। आपके घर में कोई भी घुस सकता है, रिश्तेदार, दूध वाला, इलेक्ट्रिसिटी बिल देने वाला, कोई दोस्त, लेकिन आपके घर की तिजोरी आप सबको नहीं दिखाते। सो जो अंदर की चीज है, जो अंदर का गेट है, वो सिर्फ कभी कभी खुलता है कुछ लोगों के लिए, बिल्कुल स्पेसिफिकली। ओके, ये बात क्लोरोप्लास्ट में भी आएगी और ये उसके लिए भी ठीक है। सो मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर विद एन आउटर मेम्ब्रेन और एक इनर मेम्ब्रेन होती है। ओके, सो यहां पर आउटर कंपार्टमेंट और इनर कंपार्टमेंट में इसे डिवाइड कर दिया जाता है, जिसे हम लोग बोल रहे हैं ये वाला इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, और अंदर वाले को हम लोग बोल रहे हैं मैट्रिक्स। सो इनर जो कंपार्टमेंट है, यहां पे डेंस होमोजीनस सब्सटेंस प्रेजेंट है जो कि मैट्रिक्स कहलाता है। इट इज होमोजीनस जस्ट लाइक द साइटोसोल। और जो आउटर मेम्ब्रेन है वो एक कंटिन्यूअस लिमिटिंग बाउंड्री बनाता है, जबकि इनर मेम्ब्रेन जो है वो कंटिन्यूअस बिल्कुल नहीं होती, क्योंकि वो क्रिस्टे बना रही है, वो इंट्रूजन्स या इनफोल्डिंग दिखा रही है, जिसकी वजह से सरफेस एरिया बढ़ जाता है माइटोकॉन्ड्रिया का और वो बेहतर रिएक्शंस कर सकता है। अब बात यह है कि जो दो मेम्ब्रेन है, दोनों मेम्ब्रेन्स पर अपने अलग अलग स्पेसिफिक एंजाइम्स प्रेजेंट रहते हैं फॉर वैरायटी ऑफ प्रोसेसेस। जैसे कि आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो आपको देखने को मिलेगा बेसिकली इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। सो आपको ये सारी चीज याद रखनी है कि इनके एंजाइम्स भी बहुत बहुत स्पेसिफिक है। ओके, सो माइटोकॉन्ड्रिया एरोबिक रेस्पिरेशन की साइट है, जहां पर एटीपी बनती है, एंड दैट्स व्हाई इसे कहा जाता है पावर हाउस ऑफ द सेल, क्योंकि यहीं पर एटीपी बनती है, तो ये पूरे सेल को एनर्जी प्रोवाइड करता है। यहां पर आपका सिंगल सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट हो सकता है, जो कि हमने यहां पर दिखा दिया था डीएनए, बिकॉज इट इज सेमी ऑटोनॉमस। यहां पर कुछ आरएनए मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हो सकते हैं जो ट्रांसक्रिप्शन से बने हैं। राइबोसोम्स जो यहां पर प्रेजेंट रहेंगे वो 70S होंगे, जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेंगे, और माइटोकॉन्ड्रिया फिजन से डिवाइड कर सकता है, जो कि हम यहां पर देख चुके हैं। सो दिस इज अबाउट द माइटोकॉन्ड्रिया। प्लास्टिड्स, प्लास्टिड्स इज अ ह्यूज कैटेगरी जिसके अंदर आपका क्लोरोप्लास्ट आता है। सो प्लास्टिड जो है सारे के सारे प्लांट्स में प्रेजेंट होता है, बिकॉज दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ प्लांट्स, कि प्लांट्स आपके कैसे होंगे, ऑटोट्रॉफिक ही होंगे। प्लस ये आपका युग्लेनॉइड में प्रेजेंट रहता है। हमने बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में देखा दैट युग्लेनॉइड्स आर फोटोसिंथेटिक व्हेन द सनलाइट इज प्रेजेंट, एंड दे आर नॉन फोटोसिंथेटिक अगर सनलाइट आपकी एब्सेंट है। सो दे आर बीइंग द कनेक्टिव लिंक बिटवीन प्लांट्स एंड एनिमल्स। ये कनेक्टिंग लिंक थे प्लांट और एनिमल के बीच का, बिकॉज दे हैव प्लांट लाइक कैरेक्टर्स ऑल्सो, दे हैव एनिमल लाइक कैरेक्टर्स ऑल्सो। ये थोड़े बड़े होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया से, तो ये आसानी से आपको माइक्रोस्कोप के अंदर दिख जाते हैं। जो इनमें पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं वो इन्हें अलग अलग कलर प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि क्लोरोप्लास्ट जो है इन्हें ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है, कैरोटीनॉइड जो है आपका येलो से लेके ऑरेंज कलर प्रोवाइड करता है, एंड सो ऑन। सो कलर के बेसिस पर आपके तीन तरीके के प्लास्टिड्स देखने को मिलते हैं आपको। क्लोरोप्लास्ट, जिनके अंदर क्लोरोफिल मैक्सिमम क्वांटिटी में होता है, एज वेल एज कैरोटीनॉइड। सो ये यूजुअली आपके ग्रीन होते हैं कलर में। ओके, सो द फर्स्ट वन इज योर क्लोरोप्लास्ट, जिसमें क्लोरोफिल और कैरोटीनॉइड यूजुअली प्रेजेंट होते हैं, जो कि लाइट ट्रैपिंग पिगमेंट्स हैं। हम लोग फोटोसिंथेसिस डिटेल में कर चुके हैं, वहां पर हमने देखा था दैट क्लोरोफिल ए वर्क्स एज अ रिएक्शन सेंटर, और बाकी सारे पिगमेंट्स क्लोरोफिल ए को एनर्जी ट्रांसफर करते हैं अलग अलग वेवलेंथ की लाइट एब्जॉर्ब करके। क्रोमोप्लास्ट की जब बात आती है, क्लोरोप्लास्ट तो ग्रीन हो गया, क्रोमोप्लास्ट की जब बात आती है, यहां पर आपके कैरोटीनॉइड पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, सच एज कैरोटीन एंड ज़ैंथोफिल। सो अब कैरेट का क्या कलर है, बेसिकली कैरेट का कलर आपका होता है येलो टू ऑरेंजिश। सो बेसिकली यहां पर येलो से लेके ऑरेंज और लाइट रेड कलर आपको देखने को मिलता है, विच इज द कलर ऑफ कैरेट। सो क्रोमोप्लास्ट में आपके कैरोटीन बहुत ज्यादा अबंडेंट होते हैं। ल्यूकोप्लास्ट, जस्ट लाइक योर ल्यूकोसाइट्स या फिर WBC, ये भी आपके कलरलेस होते हैं। ओके, और इनमें काफी सारी चीजें फर्दर आप बायफर्केट कर सकते हो, जैसे अमाइलोप्लास्ट होंगे। अमाइलो का मतलब क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, क्योंकि अमाइलोज आपने सुना होगा, सलाइवरी अमाइलेज, सो वो बेसिकली अमाइलोज पे एक्ट करता है, यानी कार्बोहाइड्रेट पे। सो अमाइलोप्लास्ट सिंपली मींस दोज कैटेगरी ऑफ प्लास्टिड दैट इज स्टोरिंग द कार्बोहाइड्रेट और द स्टार्च, बिकॉज स्टार्च मींस अमाइलोज। ओके, जो कि पोटैटो में आपके होते हैं। इलायोप्लास्ट, इलायोप्लास्ट का मतलब, इलायो का मतलब होता है बेसिकली ऑयल्स और फैट्स, तो यहाँ पे ऑयल और फैट जो है वो आपके स्टोर किए जाएंगे। और अगर आप बात करते हैं एल्यूरोप्लास्ट की, तो एल्यूरो का मतलब होता है प्रोटीन। आपने एल्यूरॉन लेयर देखी होगी, आपने
अगर मतलब कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स जब हमने पढ़ा है, वहाँ पर आपने जब सीड्स का स्ट्रक्चर देखा था और एम्ब्रियो का जब स्ट्रक्चर देखा था, तो वहाँ पे एक एल्यूरॉन लेयर आती है. सो दैट इज फॉर्म्ड अप ऑफ प्रोटीन. सो एल्यूरोप्लास्ट मीन्स स्टोरेज ऑफ प्रोटीन्स. ओके, क्लोरोप्लास्ट का अगर आप फर्दर स्ट्रक्चर देखें, देन इट इज गोइंग टू बी रियली इंटरेस्टिंग टू नोट. यहां पर भी आपका देखो यार, यहां पे आपके तीन मेम्ब्रेन के सिस्टम प्रेजेंट रहते हैं. ओके, पहला आपका आउटर मेम्ब्रेन ऑफ क्लोरोप्लास्ट, अंदर होगी आपके इनर मेम्ब्रेन ऑफ क्लोरोप्लास्ट. दो मेम्ब्रेन्स हो गई, इसके अंदर एक और मेम्ब्रेनस सिस्टम प्रेजेंट रहता है. ये जो मैं बना रहा हूं सिक्के के ऊपर, जैसे सिक्का रखा हुआ है, दैट इज कॉल्ड एज थायलाकॉइड. यहां पर इसे हम लोग कहते हैं थायलाकॉइड, सिंगल सिक्के को. और ये जो पूरा पूरा सिक्के की अरेंजमेंट बनी हुई है, इसको आप लोग कहते हो ग्रेना. ओके, सो ऐसे मल्टीपल ग्रेना प्रेजेंट होते हैं इन केस ऑफ क्लोरोप्लास्ट. और इन ग्रेना के बीच में जो अटैचमेंट प्रोवाइड होती है, दिस मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर दैट इज अटैचिंग टू ग्रेना टुगेदर इज कॉल्ड एज स्ट्रोमा लैमेली. और इसे स्ट्रोमा लैमेली क्यों बोला, क्योंकि ग्रेना को छोड़ के जितना भी पार्ट है, जितनी भी मैट्रिक्स है, ये सारी को हम लोग बोलते हैं स्ट्रोमा. ओके, सो आउटर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, इनर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, थायलाकॉइड है, थायलाकॉइड के अंदर थायलाकॉइड ल्यूमन है जो मैं अभी बना रहा हूं, दीज आर थायलाकॉइड ल्यूमन. ओके, और थायलाकॉइड की जो मेम्ब्रेन है, इसमें आपके पर्टिकुलरली यू नो क्लोरोफिल और बच्चे सारे पिगमेंट जो है इसकी मेम्ब्रेन में एम्बेडेड होते हैं, प्रेजेंट होते हैं. स्ट्रोमा के अंदर एक ऐसा स्ट्रैंड प्रेजेंट है जो दो ग्रेना को टुगेदर जोड़ रहा है, इसीलिए इसे स्ट्रोमा लैमेली बोला जाता है. ओके, तो स्ट्रक्चर देख लेते हैं और बातें देख लेते हैं फिर. सो दिस इज द आउटर मेम्ब्रेन विच इज शोन ओवर हियर, दिस इज द इनर मेम्ब्रेन अंदर की साइड, आउटर इनर के बीच का स्पेस यह है इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस. ये जो है आपका पर्टिकुलर एक बैटरी लाइक स्ट्रक्चर, इसे आप ग्रेना बोलते हो. ग्रेना का जो एक पर्टिकुलर स्टैक वो है कॉइन है, उसे आप लोग थायलाकॉइड बोल रहे हो. और ये जो आपकी मैट्रिक्स है, इसे आप स्ट्रोमा बोल रहे हो, दिस वन. ओके, सो दिस वन इज कॉल्ड एज स्ट्रोमा. और ये जो एक स्ट्रोमा का स्ट्रैंड है जो दो ग्रेना को टुगेदर जोड़ रहा है, इट इज कॉल्ड एज स्ट्रोमा लैमेली. सो क्लोरोप्लास्ट जो है ये बहुत ही ज्यादा अबंडेंट होते हैं मीजोफिल सेल के अंदर, जो कि फोटोसिंथेटिक सेल यू नो फोटोसिंथेटिक प्लांट्स में मैक्सिमली पाए जाते हैं. जो आपके क्लोरोप्लास्ट होते हैं, लेंस शेप हो सकते हैं, ओवल हो सकते हैं, राउंड हो सकते हैं, डिस्क शेप हो सकते हैं, इवन रिबन लाइक हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ प्लांट. इनकी लेंथ 5 से 10 माइक्रोन होती है, जो ऑब्वियसली अपना जो माइटोकॉन्ड्रिया उससे डबल है साइज में, तो 5 से 10 माइक्रोन का ये हो सकता है. क्योंकि जब आपने माइटोकॉन्ड्रिया देखा था, तो उसका मैक्सिमम जो रेंज थी वो 4.1 तक थी. ओके, अगर आपको याद हो, 1 से लेके 4.1. तो अगर आप सबसे छोटा एज्यूम करके चलो, तो 1 माइक्रोन इज द साइज ऑफ योर माइटोकॉन्ड्रिया, बट हियर इट इज अराउंड 5 माइक्रॉन्स. तो ये अराउंड 5 गुना बड़ा हो जाता है मिनिमम वैल्यू ध्यान में रखने पर. और विड्थ अगर आप देखें, तो भी अराउंड 5 से ज्यादा गुना बड़ा है. सो इट कैन बी इजिली सीन. इनके नंबर जो होते हैं वो वेरी कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ये 1 पर सेल हो सकते हैं एज इन केस ऑफ क्लोमाइडोमोनास, जो खुद बहुत छोटा सा है. या फिर ये 20 से 40 हो सकते हैं इन मीजोफिल सेल, इन हायर प्लांट्स जिनमें फोटोसिंथेटिक एबिलिटी बहुत बहुत ज्यादा है. ओके, सो जैसा माइटोकॉन्ड्रिया में था, जितनी जिसको जरूरत उतना उस पर डिस्ट्रीब्यूशन. माइटोकॉन्ड्रिया की तरह ये भी डबल मेम्ब्रेन की बनी हुई है. इनर मेम्ब्रेन आपकी कम परमिएबल होगी. ओके, और आउटर मेम्ब्रेन थोड़ी ज्यादा परमिएबल होगी, ये हम कर चुके थे. स्ट्रोमा इसकी मैट्रिक्स को बोलते हैं. थायलाकॉइड वो छोटे छोटे सिक्के हैं जो एक के ऊपर एक रखे हुए हैं. स्ट्रोमा लैमेली हम उस स्ट्रैंड को बोल रहे हैं जो स्ट्रोमा में प्रेजेंट है और दो ग्रेना को साथ में जोड़ रही है. ल्यूमेन वो है जो थायलाकॉइड के अंदर प्रेजेंट है. दिस इज अ थायलाकॉइड, इसके अंदर इसका जो कैविटी है दैट इज कॉल्ड एज ल्यूमेन. और जो पिगमेंट्स हैं वो मेम्ब्रेन के अंदर एम्बेडेड हैं. ओके, स्ट्रोमा जो होता है दैट इज साइटोप्लाज्म ऑफ दिस पर्टिकुलर ऑर्गेनेल, अगर हम कहना चाहें तो. इसके अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट रहते हैं फॉर रिएक्शन, बिकॉज जस्ट लाइक द साइटोप्लाज्म इज द मेन एरिना फॉर रिएक्शन, सिमिलरली हियर द स्ट्रोमा इज गोइंग टू बी द मेन एरिना फॉर फॉर्मेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट. सो जो कार्बोहाइड्रेट बनाने वाले रिएक्शन होते हैं वो आपके स्ट्रोमा में देखने को मिलते हैं. ओके, जिसे आप डार्क रिएक्शन बोलते हो, जो हमने कुछ दिन पहले करे थे. इट कंटेन्स स्मॉल डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए, क्योंकि ये भी सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेली है जस्ट लाइक माइटोकॉन्ड्रिया. इसके अंदर भी 70S राइबोसोम आपको मिलेगा, इसके अंदर भी आपको इंडिपेंडेंट डीएनए देखने को मिलेगा. ओके, और राइबोसोम्स भी मिलेंगे 70S. क्लोरोफिल पिगमेंट जो होगा वो थायलाकॉइड की मेम्ब्रेन से अटैच होगा. राइबोसोम यहाँ पर 70S होंगे, लेकिन साइटोप्लाज्म में जो राइबोसोम होते हैं यूकैरियोटिक सेल के अंदर, वो आपके 80S होते हैं.
70S प्रेजेंट है आपका माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर और क्लोरोप्लास्ट के अंदर. राइबोसोम दे आर कॉल्ड एज पैलेट पार्टिकल्स, जो मैंने आपको बताया, बिकॉज इट इज डिस्कवर्ड बाय जॉर्ज पैलेट. अदर देन दैट इट इज कॉल्ड एज प्रोटीन फैक्ट्री, क्योंकि ये प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं. सो समझ लीजिए आपका ATS राइबोसोम है, तो यहां पर ये जो लार्ज सब यूनिट है दैट इज गोइंग टू बी 60S एंड द स्मॉलर वन इज गोइंग टू बी 40S. अगर ये आपका 70S राइबोसोम है तो दिस इज गोइंग टू बी द 50S लार्जर सब यूनिट और ये आपका होगा 30S. एस यहां पर क्या है, सेडिमेंटेशन कोफिशियंट, जो मैंने आपको बता दिया था, जो भारी होगा वो नीचे और जो हल्का होगा ऊपर. एंड सेडिमेंटेशन कोफिशियंट ऑब्वियसली डिपेंड्स अपॉन द डेंसिटी, जो ज्यादा डेंस होगा वो नीचे मिलता है हमेशा. ओके, जिसका साइज बड़ा होता है वो हमेशा नीचे मिलता है इस तरीके से. और एस जो है वो इसको नापने की यूनिट है, स्वेदबर्ग यूनिट. ये क्वेश्चन आपका डायरेक्टली पूछा जा चुका है, स्वेदबर्ग यूनिट. ओके, सो राइबोसोम्स आपके ग्रेन्युलर स्ट्रक्चर हैं जिनपे कोई मेम्ब्रेन नहीं होती. ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखे जाते हैं क्योंकि इनका साइज बहुत ही छोटा होता है. दे आर कंपोज्ड ऑफ आरएनए. ओके, राइबोसोम जो है इसके नाम में ही आता है, दिस इज फॉर्मड अप ऑफ आरएनए एंड इट इज गोइंग टू बी फॉर्मड अप ऑफ प्रोटीन यूनिट्स. ओके, इन पे कोई मेम्ब्रेन नहीं लगी होती. यूकैरियोटिक राइबोसोम 80S होते हैं, जबकि ऑर्गेनेल्स में 70S होते हैं, और प्रोकैरियोट में दे आर टोटली 70S. ओके, इनकी जो यूनिट्स होती हैं वो 60-40 होती है इन केस ऑफ 80S राइबोसोम और 50-30 होती है इन केस ऑफ 70S राइबोसोम, जहां पे एस का मतलब होता है स्वेदबर्ग यूनिट, जिसको आप लोग कहते हैं सेडिमेंटेशन कोफिशियंट, जो डिपेंड करता है डेंसिटी और साइज पे. यानी यहां हमने सिर्फ वो चीजें रिपीट करी जो हमें ऑलरेडी से पता थी. पॉलीसोम किसे कहते हैं? पॉलीसोम उसे कहते हैं जब काफी सारे राइबोसोम एट द टाइम ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस आरएनए के थ्रेड लाइक स्टैंड पर अटैच हो जाते हैं. साइटोस्केलेटल. नाउ साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स आर नेटवर्क ऑफ फिलामेंट्स. हमारे सेल के अंदर बहुत सारे नेटवर्क्स प्रेजेंट रहते हैं प्रोटीन के, जो कि बेसिकली साइटोस्केलेटल कहलाते हैं. साइटो मतलब सेल और स्केलेटल मतलब जैसे हमारे अंदर बोन्स होती हैं एज अ स्केलेटल सिस्टम, सेल्स के अंदर ये प्रोटीनेशियस पार्टिकल्स प्रेजेंट रहते हैं एज देयर स्केलेटल, जो सेल को रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं, जो सेल को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं. ओके, तो ये मैकेनिकल सपोर्ट या स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे, ये मोटिलिटी में भी हेल्प कर सकते हैं. अगर समझ लीजिए सेल के अंदर आपको ये एक पार्टिकल है, समझ लीजिए कोई फॉस्फेट का ग्रेन्यूल है, आपको इसे यहां से यहां ट्रांसपोर्ट करना है, तो आप कैसे करोगे? सेल के पास तो हाथ पैर नहीं है. पूरे सेल को मूवमेंट कराने के लिए तो हमारे पास फ्लैजेला है, लेकिन सेल के अंदर मूवमेंट कराने के लिए क्या है हमारे पास? हमारे पास है फाइब्रस नेटवर्क. जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड अ केस, समझ लो आप लोग खतरों के खिलाड़ी में गए हो, आपको एक जाल दिया हुआ है फाइबर का और आपको उस फाइबर के जाल पर धीरे धीरे चढ़ना है फ्रॉम नीचे से ऊपर की साइड. सिमिलरली यहां पर जो पार्टिकल्स होते हैं वो इस डेंस फाइब्रस नेटवर्क को पकड़ पकड़ के उस पर धीरे धीरे राउंड कर करके और एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर सकते हैं, क्योंकि सेल अब एक रिजिड चीज की तरह बिहेव कर रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ साइटोस्केलेटल. ओके, और यहां पे शेप ऑफ सेल भी जो है वो इसी की वजह से मेंटेन होती है. जाहिर सी बात है यही स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है, तो शेप के लिए भी यही रिस्पॉन्सिबल है. यहां पर आपके माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोफिलामेंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सो माइक्रोट्यूब्यूल यहां पर बहुत ज्यादा खास हो जाते हैं, माइक्रोफिलामेंट यहां पर बहुत खास हो जाते हैं. ओके, इंटरमीडिएट फिलामेंट यहां पर प्रेजेंट होते हैं. सो दे आर वेरी वेरी क्रूशियल पार्ट्स ऑफ द साइटोस्केलेटन. ऑलराइट, अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं सिलिया और फ्लैजेला के बारे में, विच आर द यू नो रिलेटेड टू मोटिलिटी. ये सच में ही मूवमेंट से रिलेटेड है. जो सिलिया होता है वो या तो खुद की बॉडी को मूव करा सकता है, इट मींस दैट या तो सेल को मूव कराने में हेल्प कर सकता है, या फिर उसके साइड के फ्लूइड को हटा देगा, जस्ट लाइक अ शिप डू. व्हाट डू अ शिप डू? वो पानी की लहरों को काटते हुए आगे बढ़ जाती है. सो अगर आप पानी की लहरों को हटा रहे हो देन आप खुद आगे बढ़ रहे हो. दैट इज द रिलेटिव थिंग. सिमिलरली हियर ऑल्सो द सिलिया इज ईदर मूविंग बाय मूविंग द सेल इटसेल्फ, या फिर ये उसके पास प्रेजेंट जो फ्लूइड है उसको थोड़ा थोड़ा हटाती है, जिससे कि कहीं ना कहीं वो रिलेटिवली मूव कर पाए. और फ्लैजेला जो है इट इज अ लार्ज स्ट्रक्चर, वो डायरेक्ट अपनी फ्लैटरिंग मूवमेंट से क्या करता है, सेल्स को आगे बढ़ाता है. सो जो आपके फ्लैजेला की और सिलिया की अरेंजमेंट होती है दैट इज कॉल्ड एज 9+2 अरेंजमेंट. 9+2 अरेंजमेंट क्यों? क्योंकि यहां पर जो माइक्रोट्यूब्यूल्स अरेंज है वो 9 के फॉर्म में अरेंज है और 2 के फॉर्म में. 2 ओवर हियर, दीज आर कॉल्ड एज द सेंट्रल रिंग्स. तो यहां पर जो है आपके 2 अरेंज है, तो 2 तो हो गए. अब 9 कहां है? 9 जो आपके
यू नो अरेंज हैं वो डुप्लेट्स के फॉर्म में अरेंज है, यानी दो रिंग्स साथ में अटैच्ड हैं. सो दिस इज द डुप्लेट नंबर वन, ओके, दिस इज द डुप्लेट नंबर टू, दिस इज डुप्लेट नंबर थ्री, दिस इज डुप्लेट नंबर फोर, दिस इज डुप्लेट नंबर फाइव, दिस इज डुप्लेट नंबर सिक्स, दिस इज डुप्लेट नंबर सेवन, दिस इज डुप्लेट नंबर एट, दिस इज डुप्लेट नंबर नाइन. सो दो दो के फॉर्म में नाइन प्रेजेंट है ये, प्लस सिंगल सिंगल के फॉर्म में दो प्रेजेंट है ये, इसे हम लोग बोलते हैं नाइन प्लस टू अरेंजमेंट ऑफ सिलिया एंड फ्लैजेला. ओके, अब मेन डायग्राम इसका देख लेते हैं. पहला तो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ की, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पे कैसे दिखते हैं सिलिया और फ्लैजेला बड़े होकर, और दूसरा है इंटरनल स्ट्रक्चर जो कि हमने ड्रॉ किया है ग्राफिक से. तो ग्राफिक से ड्रॉ किया हुआ स्ट्रक्चर कैसा है, ये आपका एक सेंट्रल पार्ट है, ये आपकी दूसरी सेंट्रल रिंग है. सो नाइन प्लस टू में से टू तो ये हो गए जो कि आपस में भी कनेक्टेड है. ये जो कनेक्टेड है इनके बाहर प्रेजेंट होती है सेंट्रल शीथ, सिर्फ इन दो के बाहर. सो आप देख रहे हो जो दो है, टू वाली जो अरेंजमेंट है इसको जिसने लाल कलर से एनवलॉप किया हुआ है दैट इज कॉल्ड एज द सेंट्रल शीथ बिकॉज इट इज ओनली कवरिंग द सेंट्रल पार्ट ऑफ ए पर्टिकुलर सीलिया फ्लैजेला. इसके बाहर डुप्लेट की फॉर्म में ये प्रेजेंट है, यानी रिंग नंबर वन और रिंग नंबर टू साथ हैं. दिस इज रिंग वन विच इज फुल, दिस इज सेकेंड रिंग जो कि थोड़ी सी बाहर से अटैच्ड है. दिस इज अगेन वन टू, दिस इज वन टू, दिस इज वन टू, दिस इज वन टू, दिस इज वन टू, वन टू, वन टू एंड वन टू. तो ये अगर आप डुप्लेट्स गिनेंगे एक करके तो आपको बेसिकली नाइन ये यहां पर मिलेंगे, जस्ट लाइक वी हैव ऑलरेडी काउंटेड इट इन दिस इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ. सो यहां पर ये जो डुप्लेट्स होते हैं ये नौ होते हैं, सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज नाइन प्लस टू अरेंजमेंट. अब ये जो डुप्लेट्स हैं ये क्या करते हैं, ये आपस में अरेंज होते हैं, जैसे कि इस पर्टिकुलर केस में यहां पर ये आपस में क्या है, कनेक्टेड है. दे आर कनेक्टेड बाय द इंटर डुप्लेट ब्रिज, इंटर डुप्लेट ब्रिज यानी दो डुप्लेट्स के बीच का ब्रिज. दिस इज वन डुप्लेट एंड दिस इज सेकेंड डुप्लेट, इन दोनों डुप्लेट्स के बीच में जो डंडा है दैट इज कॉल्ड एज इंटर डुप्लेट ब्रिज. ओके, ये जो थे ये आपके सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स थे जिनके ऊपर सेंट्रल शीथ है. ये जो बाहर आपके नौ प्रेजेंट होते हैं इन्हें आप लोग बोलते हो पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स जो कि डबलेट्स की फॉर्म में है. यहां पर ये जो सेंट्रल दो थे ये आपके सिंगलेट्स की फॉर्म में है, और जब आगे आपको सेंट्रियोल पढ़ाऊंगा ट्रिपलेट्स भी आएंगे. ओके, यहां पर ये जो पूरा का पूरा फ्लैजेला और सिलिया है ये हमेशा प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सराउंडेड होगा, ये बात आपको हमेशा याद रखनी है. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो स्टूडेंट्स गलती करते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमेशा इसके पूरे के कवर पे रहेगी, जैसे कि स्पर्म था, स्पर्म इज ऑब्वियसली कवर्ड विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. सिमिलरली दे आर ऑल्सो गोइंग टू हैव द सेम काइंड ऑफ ओरिएंटेशन. यहां पर ये जो डुप्लेट है ये सेंट्रल शीट से अटैच होने की कोशिश करता है. ओके, ऐसे ये बीच में एक डंडा होगा के. सो ये जो डंडा है इसे आप लोग बोलते हो रेडियल स्पोक. रेडियल स्पोक क्या कर रहा है, आपको अटैच करवाने की कोशिश कर रहा है टू द सेंट्रल शीथ. ओके, सो यहां पर जो है आपके सारे के सारे लेबलिंग हो चुके हैं. इसके अलावा लिंकर्स भी प्रेजेंट होते हैं यहां पर जो कि मैं आपको फर्दर बता दूंगा जब हम पढ़ेंगे. तो सिलिया और फ्लैजेला के बारे में आप थोड़ा टेक्स्ट देख लेते हैं, फिर समझ में नहीं आएगा तो डायग्राम पे चले जाएंगे, हालांकि मैं आपको समझा दूंगा. तो सिलिया जो है और फ्लैजेला जो है ये हेयर लाइक आउटग्रोथ होती है. ओके, सिलिया आर स्मॉल स्ट्रक्चर्स. ओके, तो ये जो है उतना ज्यादा मोटिलिटी में बहुत भयंकर इफेक्ट नहीं ला सकती. सो दे जस्ट लाइक, दे जस्ट वर्क लाइक ओर्स जो कि मूवमेंट कॉज करती हैं, या तो सेल की थोड़ी बहुत या फिर सराउंडिंग फ्लूड की जो मूवमेंट है ये कॉज करेंगी जिससे कि रिलेटिवली आगे बढ़ सके. फ्लैजेला बहुत लंबे होते हैं एंड दैट्स वाई ये तो सेल मूवमेंट में काम आते ही आते हैं. सो नीट 2014 में आई थिंक एक क्वेश्चन आया था कि विच ऑफ द फॉलोइंग थिंग इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द मोटिलिटी ऑफ अ पर्टिकुलर सेल, वहां पे सिलिया और फ्लैजेला दोनों ऑप्शन में थे. सो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है देन ऑब्वियसली यू विल बी मार्किंग फ्लैजेला बट नॉट द सिलिया. ओके, प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया जो है उसमें भी फ्लैजेला होता है और यूकैरियोटिक वाले में भी फ्लैजेला होता है, लेकिन ये थोड़े डिफरेंट होते हैं बिकॉज प्रोकैरियोटिक का जो फ्लैजेला रहता है ये फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है, जबकि यूकैरियोटिक का जो फ्लैजेला रहता है ये ट्यूबुलिन प्रोटीन का बना रहता है. ट्यूबुलिन हमने देखा ना कि माइक्रोट्यूबुल यहां पर प्रेजेंट थे, सो ट्यूबुलिन प्रोटीन. इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक स्टडीज को जब आप देखें तो आपको पता लगेगा कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लेयर से कवर्ड है जो कि हमने देखा. इनका जो कोर है वो एक्सोनियम कहलाएगा विच पोजेस अ नंबर ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स रनिंग पैरेलल टू द लॉन्ग एक्सिस, यानी कि यहां पर जो आपने देखा दिस पर्टिकुलर थिंग दैट यू हैव सीन ओवर हियर
दिस पर्टिकुलर पार्ट इज एक्सोनीम, और ये जो यहाँ पर छोटी छोटी बिंदियां आपको दिखाई दे रही ना, छोटे छोटे राउंड सर्कल्स, दीज आर माइक्रोट्यूब्यूल्स। तो ऐसे 13 माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं आपस में पैरेलली अरेंज होकर एक सर्कुलर स्ट्रक्चर बनाते हैं, ओके, जस्ट लाइक दिस। ओके, सो इस तरीके से आपका जो है ये एक पर्टिकुलर एक्सोनीम बना, फिर देन आपका फर्दर माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है इस पर ऐड होते जाएंगे। ओके, यस, सो एक्सोनीम यूजुअली हैज 9 पेयर ऑफ डबलेट्स, क्योंकि माइक्रोट्यूब्यूल जब आपका पूरा अरेंज हुआ है तो आप देख सकते हैं यहां पर ये जो पर्टिकुलर चीज बनी थी, यहां पर ये जो माइक्रोट्यूब्यूल की अरेंजमेंट है ये डुबलेट के केस में है, और ये जब 9 साथ में जुड़ गए तो ये जो बड़ा वाला पार्ट है इसको हम लोग एक्सोनीम बोल रहे हैं, यानी कि यहां से लेके यहां तक, जहां पर आपके 9 डुप्लेट्स प्रेजेंट है और 2 आपके सिंगलेट्स प्रेजेंट है। ओके, सो 9 पेयर ऑफ डुप्लेट्स ऑफ रेडियली अरेंज्ड पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स, यानी जो आपके डुप्लेट्स है जो पेरिफेरी पे प्रेजेंट है वो रेडियली अरेंज्ड है, यानी रेडियस के साथ साथ, इफ दिस इज अ सर्कल तो यहां पर रेडियस के साथ साथ 9 यहां पर प्रेजेंट होंगे, दे आर कॉल्ड एज रेडियली अरेंज्ड, और जो आपके सिंगलेट्स हैं उनको आप लोग बोलोगे सेंट्रली अरेंज्ड, क्योंकि आपके सेंट्रल पे प्रेजेंट है। ओके, सो इट इज रेफर्ड एज 9+2। सेंट्रल ट्यूब्यूल जो रहता है वो ब्रिजेस से एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं और ये सेंट्रल शीथ से कवर्ड रहते हैं। ओके, और ये जो सेंट्रल शीथ से कवर्ड है ये फर्दर बाकी डुप्लेट्स जो है उनसे जुड़े हुए हैं विद द हेल्प ऑफ रेडियल स्पोक, जो कि हम देख चुके हैं, यानी कि यहां पर 9 रेडियल स्पोक आपको देखने को मिलेंगे, 1 रेडियल स्पोक, 2 रेडियल स्पोक, 3 रेडियल स्पोक, सो 9 अगर आपके डुप्लेट हैं तो 9 ही आपको रेडियल स्पोक देखने को मिलेंगे, एक यहां पे सिंगलेट्स के बीच में आपको लिंकर देखने को मिलेगा, और फर्दर आपको इंटर डुप्लेट्स जो ब्रिज हैं ये देखने को मिलेंगे। द पेरिफेरल डुप्लेट्स आर ऑल्सो कनेक्टेड बाय द लिंकर्स बोथ, जिनको आप लोग क्या कह रहे थे, इंटर डुप्लेट ब्रिज, और जो सिंगलेट्स हैं उनके बीच में भी लिंकर प्रेजेंट है जो इनको जोड़ता है। सो सिलियम और फ्लैजेलम जो है दे इमर्ज फ्रॉम सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एज बेसल बॉडी। आपने जब फ्लैजेला का यू नो लेक्चर पढ़ा था प्रोकैरियोट्स में तो आपने देखा था यहां पर क्या रहता है, यहां पर बेसिकली आपका एक बेसल बॉडी रहती है जो इसे बेस से जोड़ती है। ओके, यहां पर आपका एक लॉन्ग फिलामेंट रहता है और कर्व्ड हुक रहता है। सो यहां पर जो बेसल बॉडी है ये सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर से बनती है। ओके, जो बेसल बॉडी है दैट इज फॉर्म्ड बाय सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर प्लस आपके जो स्पिंडल फाइबर्स रहते हैं फॉर्म ड्यूरिंग द सेल डिवीजन दे आर ऑल्सो फॉर्म्ड बाय द सेंट्रियोल लाइक पार्टिकल्स। तो कैसे, वो अभी देख लेते हैं। सेंट्रोसोम एंड सेंट्रियोल, सेंट्रियोल मैंने आपको बताया था ये हमेशा पैरेलली ये परपेंडिकुलरली अरेंज रहते हैं 90 डिग्री के एंगल पे, और इनके बगल में अमॉर्फस मैट्रिक्स का जो सब्सटेंस है वो ऐड हो जाता है। सो दीज पैरेलली ओरिएंटेड यू नो सेंट्रियोल्स प्लस दिस अमॉर्फस सब्सटेंस, इनको हम लोग कनेक्टिवली क्या कह रहे थे, सेंट्रोसोम कह रहे थे। ओके, सो सेंट्रोसोम क्या है, ये एक ऑर्गेनेल है जिसमें 2 सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स सेंट्रियोल्स जो है वो प्रेजेंट है जो कि आपके परपेंडिकुलरली अरेंज्ड है। इनके बगल में जब अमॉर्फस पेरी सेंट्रियोलर मटीरियल आ जाता है तो इसे आप लोग कहते हैं सेंट्रोसोम। ओके, जो आपका सेंट्रियोल है इनकी अरेंजमेंट कार्टव्हील जैसी रहती है विच इज समहाउ सिमिलर टू द फ्लैजेला एंड सिलिया, लेकिन उनसे थोड़ा सा यहां पर अलग बात यह है कि दे हैव 9 इवनली स्पेस्ड पेरिफेरल फाइब्रिल्स ऑफ ट्यूबुलिन प्रोटीन। यहां पर 9 जो है आपके पेरिफेरल फाइबर्स प्रेजेंट है जस्ट लाइक सिलिया एंड फ्लैजेला, लेकिन दिक्कत यहां पर है ये ट्रिपलेट है, जैसे कि अगर आप यहां पर बनाने की कोशिश करें, इफ दिस इज द स्ट्रक्चर, यहां पर आपके डुप्लेट प्रेजेंट थे इन केस ऑफ सिलिया फ्लैजेला, यहां पर आपके ट्रिपलेट प्रेजेंट होंगे, है 9 ही लेकिन आपके ट्रिपलेट की फॉर्म में। ओके, इस तरीके से आपके प्रेजेंट होंगे ट्रिपलेट की फॉर्म में, प्लस इसके सेंटर पे कुछ प्रेजेंट नहीं होता, सो दिस अरेंजमेंट इज कॉल्ड एज 9+0 अरेंजमेंट। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि 9+0 अरेंजमेंट आपकी किस में प्रेजेंट होती है, सेंट्रियोल्स में प्रेजेंट होती है दोस्तों। सो एडजेसेंट जो ट्रिपलेट हैं वो लिंक होते हैं एक दूसरे से, जस्ट लाइक इंटर डुप्लेट ब्रिज होती है, इनके बीच में इंटर ट्रिपलेट ब्रिज होती है। सेंट्रल पार्ट जो है इनका बेसिकली हब कहलाता है। ओके, प्रॉक्सिमल रीजन ऑफ सेंट्रियोल का जो पार्ट है वो हब कहलाता है विच इज कनेक्टेड विद ट्यूब्यूल्स ऑफ पेरिफेरल ट्रिपलेट बाय रेडियल स्पोक्स, यानी इसके बीच का जो सेंट्रल पार्ट है जो हब है
वो आपका यहाँ पर रेडियल स्पोक से कनेक्टेड होगा, जस्ट लाइक द सिलिया एंड फ्लैजेला। लेकिन यहाँ पे बीच में कोई भी माइक्रोट्यूब्यूल नहीं प्रेजेंट, जैसे वहां पर बीच में सिंगलेट्स प्रेजेंट थे, तो यहाँ पर ऐसा कोई चक्कर नहीं है। यहाँ पे सिर्फ सेंट्रल पार्ट है विच इज कॉल्ड एज हब, जो कि प्रोटीनेशियस डिस्क स्ट्रक्चर है। ओके ओके, सो सेंट्रियल फॉर्म द बेसल बॉडी ऑफ सिलिया। सेंट्रियल क्या क्या करता है, अब अभी हमने पढ़ा था, बेसल बॉडी ऑफ सिलिया और फ्लैजेला बनाता है, एज वेल एज स्पिंडल फाइबर बनाता है सेल डिवीजन के टाइम पे। आपने देखा होगा कभी कभी, अगर आपने सेल डिवीजन का कोई डायग्राम देखा है, तो देन बेसिकली ये आपके क्रोमोसोम है अगर, तो दोनों साइड्स में आपके क्या रहते हैं, पोल्स के ऊपर आपका सेंट्रियोल इस तरीके से अरेंज रहते हैं, और यहां पर आपके स्पिंडल फाइबर्स काइनेटोकोर से अटैच हो जाते हैं। सो दे आर द स्पिंडल फाइबर्स दैट आर ओरिजिनेटेड फ्रॉम दीज पोलर स्ट्रक्चर्स कॉल्ड एज सेंट्रियोल्स और बेसिकली सेंट्रोसोम्स, क्योंकि यहां पर ये परपेंडिकुलरली अरेंज हैं। सो ये सिर्फ एनिमल सेल्स में प्रेजेंट रहते हैं, क्योंकि प्लांट सेल में सेंट्रियोल्स एब्सेंट थे, अगर आपने ध्यान दिया हो तो। ओके, सो वहां पर जो है एनेस्ट्रल सेल डिवीजन होती है, बट इन केस ऑफ एनिमल्स इट इज एस्ट्रल सेल डिवीजन। एस्ट्रल सेल डिवीजन मतलब आपका सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम प्रेजेंट है, और इन्हें अगर और डिटेल में आप लोग बोलो तो आप एम्फीएस्ट्रल बोल सकते हो। एम्फीएस्ट्रल मतलब दोनों साइड, दोनों पोल्स के ऊपर सेंट्रियोल या सेंट्रोसोम प्रेजेंट होते हैं। सो यहां पर आपका, यहां पे कोई सिंगलेट या डुबलेट प्रेजेंट नहीं है, सिर्फ सेंट्रल पार्ट प्रेजेंट है, जिसको आप लोग बोलते हो हब। और वो जो हब है वो यहां पर जो यू नो माइक्रोट्यूब्यूल है उससे रेडियल स्पोक से अटैच है, और ये सारे आपस में इंटर ट्रिपलेट ब्रिज से अटैच है या फिर लिंकर से अटैच है। सो जस्ट लाइक सिलिया एंड फ्लैजेला स्ट्रक्चर है, बट यहाँ पे 9+0 है, वहां पे 9+2 थी। यहां पर इसको कार्टविल स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, जो कि आपका यहां पर कहीं पर लिखा होगा, कार्टविल लाइक स्ट्रक्चर। दिस वर्ड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। न्यूक्लियस, तो अब पढ़ते हैं यारों न्यूक्लियस के बारे में, जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि न्यूक्लियस और क्रोमोसोम से क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत सही रहती है ऑलरेडी। सो एज वी ऑलरेडी नो दैट द न्यूक्लियस वॉज डिस्कवर्ड बाय रॉबर्ट ब्राउन, ओके ये हम बात कर चुके थे, इन 1831। लेटर द मटीरियल ऑफ न्यूक्लियस दैट इज स्टेन बाय द बेसिक डाइज वॉज कॉल्ड एज क्रोमेटिन बाय फ्लेमिंग। तो फ्लेमिंग साहब ने न्यूक्लियस के अंदर का जो कॉन्टेंट है, जो क्रोमोसोमल कॉन्टेंट है, उसको क्रोमेटिन बोला। जब सेल बेसिकली नॉन डिवाइडिंग स्टेज में होती है, दैट इज कॉल्ड एज इंटरफेस, उस टाइम पर जो क्रोमोसोमल मटीरियल होता है दैट यू नो रिसाइड्स इन द न्यूक्लियस इन एन एक्सटेंडेड स्टेट, वो एक एक्सटेंडेड स्टेट में रहता है, बिल्कुल ओपन स्टेट में रहता है, जहां पर ये बाउंड रहता है प्रोटीन्स के साथ। ओके, सो ये जो आपका डीएनए है दैट इज इन द एक्सटेंडेड स्टेट, दैट यू कैन सी ओवर हियर दैट इट इज नॉट पैक्ड वेल। इसके साथ साथ ये प्रोटीन के साथ भी एसोसिएटेड रहता है। आई होप यू नो अबाउट सम प्रोटीन्स कॉल्ड एज हिस्टोन प्रोटीन्स, विच वर बेसिक इन नेचर, लाइसिन और आर्जिनिन के यू नो कॉम्पोनेंट से, अमीनो एसिड कॉम्पोनेंट से मिलकर बने होते हैं हिस्टोन प्रोटीन्स। तो मेजरली इनमें लाइसिन और आर्जिनिन नाम के अमीनो एसिड्स देखने को मिलते हैं। अदर देन दिस, क्रोमेटिन में आपके नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स भी हो सकते हैं। बेसिकली कहने का यह मतलब है, क्रोमेटिन इज नॉट ओनली द जेनेटिक मटीरियल, बट इट इज द एसोसिएशन ऑफ दैट जेनेटिक मटीरियल विद प्रोटीन व्हेन द सेल इज इन नॉन डिवाइडिंग स्टेट। सो जब आपके इंटरफेज में होता है न्यूक्लियस, जब ये डिवाइड नहीं कर रहा है, तो जो जेनेटिक मटीरियल है वो हाईली एक्सटेंडेड स्टेट में प्रेजेंट रहेगा, विच इज न्यूक्लियो प्रोटीन इन नेचर। यानी न्यूक्लिक एसिड भी यहाँ पर प्रेजेंट है, प्लस आपके प्रोटीन के साथ ये एग्रीगेशन में है, इसे आप ओवरऑल क्रोमेटिन बोलते हो। ओके, न्यूक्लियस के अंदर जो आपका बेसिकली जो डेंस मैट्रिक्स प्रेजेंट रहेगी, उसके अंदर एक या एक से ज्यादा न्यूक्लियोलाय प्रेजेंट हो सकते हैं। सो इफ दिस इज द न्यूक्लियस दैट इज शोन इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम, मैं इसे थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ, दिस इज द न्यूक्लियस दैट आई एम ड्रॉइंग राइट नाउ। तो इस न्यूक्लियस के अंदर जो ये बेसिकली मैट्रिक्स है, इसे आप न्यूक्लियर मैट्रिक्स बोलते हो, और इसके अंदर जो ये डेंसली स्टेन्ड रीजन है, ये जो आपको थोड़ा अलग से दिखाई दे रहा है काला काला रीजन, दैट इज क्वाइट डेंस इन नेचर, इसको आप लोग न्यूक्लियोलस बोलते हो। ये एक हो सकता है, और मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये एक ही होता है, बट इन सम ऑफ द केसेस दे कैन बी मोर देन वन एज वेल। तो ये जो न्यूक्लियस है दोस्तों, न्यूक्लियोलस जो है बेसिकली, ये आपका राइबोसोमल आरएनए जो होता है, आरआरएनए, उसके सिंथेसिस में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। ओके, ये जो आपका मैट्रिक्स है, इसको आप न्यूक्लियोप्लाज्म भी बोल सकते हो, जस्ट लाइक साइटोप्लाज्म इज द मैट्रिक्स ऑफ सेल, सिमिलरली न्यूक्लियोप्लाज्म इज गोइंग टू बी द मैट्रिक्स ऑफ न्यूक्लियस। और ये जो बाहर आपकी मेम्ब्रेन आपको दिखाई दे रही है, दिस इज गोइंग टू बी द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन।
काफ़ी मेम्ब्रेन्स होती हैं यहाँ पर, दो मेम्ब्रेन्स होती हैं उनके बारे में बात करेंगे, न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स के बारे में भी अभी जानेंगे। सो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी में जब देखा गया एक सेल को पर्टिकुलरली, तो न्यूक्लियस के ऊपर हमें एनवेलप मिला, और एनवेलप जो है, जो न्यूक्लियस के ऊपर की मेम्ब्रेन्स है वो बेसिकली दो है नंबर में। सो यहाँ पर दो पैरेलल मेम्ब्रेन्स प्रेजेंट रहती हैं, ओके, विद अ स्पेस बिटवीन देम कॉल्ड एज पेरी न्यूक्लियर स्पेस, जिसका साइज होता है 10 to 50 नैनोमीटर। यानी इफ दिस इज द न्यूक्लियस, दिस इज द इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस, दिस इज द आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस, देन दिस इज गोइंग टू बी द पेरी न्यूक्लियर स्पेस विच इज ऑफ 10 to 50 नैनोमीटर इन साइज। सो इट फॉर्म्स द बैरियर बिटवीन द मटीरियल्स प्रेजेंट इन साइड द न्यूक्लियस एंड दैट इन साइटोप्लाज्म। अगर ये आपका पूरा सेल है तो ये जो आपकी मेम्ब्रेन है ये एक बैरियर बनाती है इस न्यूक्लियोप्लाज्म और इस साइटोप्लाज्म के बीच में। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्सेस प्रेजेंट रहते हैं विच आर कॉल्ड एज न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स। जो आपकी आउटर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस है और इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस है वो कहीं ना कहीं फ्यूज हो जाती हैं। समझ लीजिए, दीज आर द मेम्ब्रेन्स, आउटर मेम्ब्रेन एंड द इनर मेम्ब्रेन, ये काफी जगह पर आपकी फ्यूज हो जाती है, और जहां पर ये फ्यूज हो गई इन्होंने एक जो जंक्शन था उसको तोड़ दिया। समझने की कोशिश करिए, समझ लीजिए दीज आर द आउटर मेम्ब्रेन्स, ओके। जब ये फ्यूज हो जाएंगे अंदर वाले मेम्ब्रेन के साइड, तो यहां पर एक बीच में छेद डेवलप हो गया ना। इनिशियली दे वर कनेक्टेड टुगेदर बट सिंस दे आर फोल्डेड टू इनसाइड और ये अंदर वाली मेम्ब्रेन के साथ एक स्ट्रक्चर बना चुकी हैं, तो अब इनके बीच में एक पोर प्रेजेंट है विच इज कॉल्ड एज न्यूक्लियर पोर, जिससे कि आपके जो न्यूक्लियोप्लाज्म है उससे कॉन्टेंट बाहर जा सकता है साइटोप्लाज्म में, और साइटोप्लाज्म का कुछ कॉन्टेंट आ सकता है आपके न्यूक्लियोप्लाज्म में। सो फॉर द एक्सचेंज ऑफ मटीरियल्स विच आर बेसिकली आरएनए एंड प्रोटीन, द फॉर्मेशन ऑफ दिस न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स इज अ मेजर नेसेसिटी। ऑलराइट, सो आउटर मेम्ब्रेन जो है दोस्तों वो यूजुअली आपकी कंटिन्यूअस रहती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, ये हम बात कर चुके हैं, एंड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे राइबोसोम्स प्रेजेंट रहते हैं जिसे हम लोग कहते हैं आरईआर। एट नंबर ऑफ प्लेसेस न्यूक्लियर एनवेलप जो है इंटरप्टेड होता है, जहां पर आपके पोर्स बन जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर दोनों की दोनों मेम्ब्रेन्स जो हैं आपस में फ्यूज हो जाती हैं, जिसकी वजह से बीच में गैप्स जनरेट हो जाते हैं। दीज न्यूक्लियर पोर्स आर पैसेजेस थ्रू विच मूवमेंट ऑफ आरएनए एंड प्रोटीन मॉलिक्यूल्स टेक प्लेस इन बोथ द डायरेक्शन। ओके, समझ लीजिए आपका आरएनए बन चुका है यहां पर, एंड नाउ इट नीड टू गो फॉर द प्रोटीन सिंथेसिस प्रोसेस। तो ये यहां से साइटोप्लाज्म में कैसे जाएगा? ऑब्वियसली इसे कोई ना कोई पोर तो चाहिए ना, सो ये क्या करेगा, न्यूक्लियर पोर के थ्रू जाएगा। सिमिलरली हियर आर सम प्रोटीन्स एंड दोज प्रोटीन्स नीड टू गो टू द न्यूक्लियोप्लाज्म, क्योंकि शायद उन प्रोटीन्स की जरूरत है न्यूक्लियोप्लाज्म में। तो वो प्रोटीन कैसे जाएंगे न्यूक्लियोप्लाज्म के अंदर? ऑब्वियसली वो भी न्यूक्लियर पोर के थ्रू ही जाएंगे। सो नॉर्मली देयर इज ओनली वन न्यूक्लियस पर सेल, ये जो न्यूक्लियस है बड़ा वाला ये यूजुअली एक सेल में एक ही होता है, बट देयर आर एक्सेप्शंस, जैसे कि कुछ मैच्योर सेल्स में एक भी न्यूक्लियस नहीं रहता, जैसे कि आपकी आरबीसी है, या फिर प्लांट्स के केस में जो सीव ट्यूब सेल्स हैं, यहां पर मैच्योर्ड कंडीशन में एक भी न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं रहता, और कई बार एक से ज्यादा न्यूक्लियस प्रेजेंट हो सकते हैं, जैसे कि पैरामीशियम के केसेस में दो न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं यूजुअली हमें, सो दैट आर एक्सेप्शन, बट इन मेजोरिटी ऑफ द केसेस देयर इज ओनली गोइंग टू बी वन न्यूक्लियस पर सेल। न्यूक्लियस की जो मैट्रिक्स है इसे न्यूक्लियोप्लाज्म बोला जाता है, और उसी मैट्रिक्स के अंदर आपका न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट रहता है और आपका क्रोमेटिन भी, क्योंकि न्यूक्लियोलस के अंदर नहीं है जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल यहां पर है क्रोमेटिन न्यूक्लियोप्लाज्म में ही, और ये जो आपका न्यूक्लियॉइड है ये भी न्यूक्लियोप्लाज्म में ही प्रेजेंट है। न्यूक्लियोलस जो है स्फेरिकल स्ट्रक्चर है न्यूक्लियोप्लाज्म में प्रेजेंट, जो कि बेसिकली न्यूक्लियोप्लाज्म से कंटिन्यूअस वे में इंटरैक्ट करता रहता है। बिकॉज सिंपल सा रीजन है, देखो इसका, ये अगर आपका न्यूक्लियस है और ये अगर आपका न्यूक्लियॉइड है, देन दिस न्यूक्लियॉइड इज नॉट हैविंग एनी मेम्ब्रेन, दिस इज मेम्ब्रेनलेस, बिकॉज ये एक ऑर्गेनेल के अंदर प्रेजेंट होने वाला पार्ट है। ओके, सो इट इज नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ मेम्ब्रेन, तो इसका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इसकी जो कॉम्पोजिशन है, वो अपने न्यूक्लियोप्लाज्म से बिल्कुल सेम है, क्योंकि इन दोनों के बीच में कोई बैरियर नहीं है, क्योंकि ये दोनों न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट है एक ही कंपार्टमेंट में, तो इनकी कॉम्पोजिशन एक जैसी है। सो जो कंटेंट होता है न्यूक्लियस न्यूक्लियोलस का वो कंटिन्यूअस होता है विद रेस्ट ऑफ द न्यूक्लियोप्लाज्म, क्योंकि न्यूक्लियोलस के ऊपर कोई अलग से मेम्ब्रेन नहीं प्रेजेंट रहती। न्यूक्लियोलस के अंदर क्या होता है, राइबोसोमल आरएनए सिंथेसाइज रहता है विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रोटीन सिंथेसिस। तो न्यूक्लियोलस उन पर्टिकुलर सेल्स में बहुत ज्यादा एडवांस होगा जहां पर प्रोटीन सिंथेसिस आपको चाहिए। सो लार्जर
और ज्यादा नंबर में न्यूक्लियोलस उन पर्टिकुलर सेल्स में प्रेजेंट रहेंगे जहां पर आपको ज्यादा प्रोटीन सिंथेसिस की जरूरत पड़ती है. दिस केस इज सेम विद दैट ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. सो ज्यादा आरआरएनए की आपको जरूरत पड़ेगी प्रोटीन सिंथेसिस में, प्लस ज्यादा आपको राइबोसोम्स की जरूरत पड़ेगी. सो बोथ ऑफ दीज थिंग्स आर रिक्वायर्ड इन दोज सेल्स विच आर एक्टिवली सिंथेसाइजिंग प्रोटीन्स इन अ वेरी ह्यूज नंबर. अब यू मे रिकॉल द इंटरफेस न्यूक्लियस has a loose and indistinct network of nucleoprotein fiber called as chromatin. हमने ये चीज़ देख ली थी. But during different stages of cell division, cell shows structured chromosome in place of nucleus. यानी कि initially जो आपका chromatin के form में extended network like structure present था, वो आपका compact होकर एक chromosome के form में तब्दील हो जाता है during the various stages of सेल डिवीजन. जैसे कि अगर आप मेटाफेज की बात करें तो मेटाफेज में सारे के सारे जो क्रोमोसोम रहते हैं वो आपके इक्विटोरियल प्लेट पर अलाइन हो जाते हैं. दैट इज कॉल्ड एज द मेटाफेजिक प्लेट फॉर्मेशन. सो दिस मेटाफेजिक प्लेट इज कंटेनिंग ऑल द क्रोमोसोम टू बी अलाइंड इन द वेरी सेम प्लेट. यहाँ पर इनकी जो यू नो बेसिकली कंडेंसेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट होने हो जाती है बेसिकली. ओके, सो क्रोमेटिन कंटेन्स डीएनए, क्योंकि क्रोमेटिन क्या है, न्यूक्लियो प्रोटीन है. सो यहाँ पे न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट होगा, प्लस कुछ बेसिक प्रोटीन प्रेजेंट रहते हैं जो लाइसिन और आर्जिनिन के मिलकर बने रहते हैं, जिन्हें हम कहते हैं हिस्टोन. इसके अलावा कुछ नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स प्रेजेंट हो सकते हैं, एज वेल एज यहाँ पर आरएनए भी देखने को मिलता है. सो यू नो द क्रोमेटिन इज नॉट जस्ट द जेनेटिक मटीरियल विच आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू गाइज अबाउट, इट इज एन एग्रीगेशन. ओके, तो सिंगल जो ह्यूमन सेल रहता है इसमें अराउंड 2.2 मीटर लंबा जो है जेनेटिक मटेरियल होता है इन ऑल द क्रोमोसोम्स दैट आर प्रेजेंट इन अ पर्टिकुलर सेल. तो इन सब चीजों को बहुत ही कंडेंस करके क्रोमोसोम में पैक किया जाता है. समझ के देखो, यहां पर 3.3 × 10⁻⁹ आपके यू नो बेसिस प्रेजेंट है, बेस पेयर्स प्रेजेंट है इतने सारे, और हर नाइट्रोजिनस बेस के बीच में गैप जो है वो भी हमको पता है. ओके, सो अगर आप इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देते हो देन द ओवरऑल डिस्टेंस और द ओवरऑल लेंथ ऑफ द डीएनए बिकम्स 2.2 मीटर इन ऑल द क्रोमोसोम्स इन अ पर्टिकुलर सेल. यानी सिर्फ एक सेल में जिसकी डायमेंशन यूकैरियोट्स में अराउंड 10 माइक्रोन से लेकर 100 माइक्रोन तक है, इतने छोटे सेल के छोटे से क्रोमोसोम के अंदर इतना बड़ा डीएनए पैक्ड है. ओके, सो सेल ऑलरेडी बहुत छोटा है, माइक्रोन्स में उसका न्यूक्लियस और छोटा है नैनोमीटर में, उस नैनोमीटर के न्यूक्लियस में 2.2 मीटर लंबा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर पैक्ड है. तो आप समझ सकते हैं कितना यू नो कंडेंस इन्हें करना पड़ता होगा. सो जो क्रोमोसोम्स आपके बनते हैं दे आर वेरी वेरी कंडेंस एंड दे कंटेन अ ह्यूज अमाउंट ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन इन देम. ओके, सो एवरी क्रोमोसोम विजिबल ओनली इन द डिवाइडिंग सेल्स. उससे पहले यूजुअली क्योंकि एक्सटेंडेड सेल्स में यू नो एक्सटेंडेड फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं इन द फॉर्म ऑफ क्रोमेटिन. दे एसेंशियली हैज अ प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन और कॉल्ड ए सेंट्रोमेयर. ये जो आपका रीजन रहता है, अगर आप क्रोमोसोम ड्रॉ करें इस तरीके से, देन दिस पर्टिकुलर रीजन इज कॉल्ड एज द प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन और इसे आप लोग कहते हो सेंट्रोमेयर. सेंट्रोमेयर जहां पर आपकी क्रोमेटिड्स जो है बेसिकली अटैच होती हैं. ओके, सो दिस इज कॉल्ड एज द प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन. काफी जगह पर आपकी सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन भी देखने को मिलती है जिसे आप पर्टिकुलरली सैटेलाइट बोलते हो. So sometimes at the end of chromatids, you must be looking at the secondary constrictions which are called as the satellite. Okay? So यहाँ पर primary constriction जो रहती है centromere, इसके ऊपर एक proteinaceous disc-like structure present होता है जिसे आप kinetochore बोलते हो, जिसके ऊपर spindle fiber attach होते हैं. ये question आपका 2015 या 16 में पूछा गया है. Okay? So यहाँ पर cell division के दौरान जो आएंगे आपके स्पिंडल फाइबर्स वो आपके काइनेटोकोर से अटैच होते हैं. ओके, एंड दिस काइनेटोकोर इज व्हाट, काइनेटोकोर इज अ प्रोटीनेशियस डिस्क लाइक स्ट्रक्चर. यानी प्रोटीन की एक प्लेट है जो कि सेंट्रोमेयर के ऊपर प्रेजेंट होती है जिससे आपके स्पिंडल फाइबर बेसिकली अटैच होते हैं. तो मेक श्योर आपको ये याद रहे कि ये जो आपका काइनेटोकोर है ये प्रोटीन का बना हुआ है. सो सेंट्रोमेयर के साइड में डिस्क शेप स्ट्रक्चर है कॉल्ड काइनेटोकोर जो कि प्रोटीन के बने होते हैं. सेंट्रोमेयर जो है दोनों क्रोमेटिड को साथ में होल्ड करता है विच आर कॉल्ड एज सिस्टर क्रोमेटिड्स. सो दिस इज गोइंग टू बी वन क्रोमेटिड. ओके, एंड दिस इज गोइंग टू बी द सेकेंड क्रोमेटिड. सो जो पहला क्रोमेटिड है और जो दूसरा क्रोमेटिड है जो आपके सेम सेंट्रोमेयर से अटैच है, इन्हें आप सिस्टर क्रोमेटिड्स बोलते हो. सो वन एंड टू आर सिस्टर क्रोमेटिड्स ओवर हियर.
ओके और समझ लीजिए यहाँ पे एक और मैंने क्रोमोसोम बनाया है इस तरीके का, और इसका नाम है क्रोमेटिड 3, इसका नाम है क्रोमेटिड 4. सो 1 एंड 2 आर सिस्टर क्रोमेटिड्स, 3 एंड 4 आर सिस्टर क्रोमेटिड्स, बट 2 एंड 3 आर नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स. ये चीज जो है हमें बेसिकली सेल साइकिल सेल डिवीजन वाले चैप्टर में काम आएगी. सो सेंट्रोमेयर की पोजीशन के बेस पे और आर्म की लेंथ के बेसिस पर, ये जो एक पर्टिकुलर इतना जो हिस्सा है इसे आप लोग बोलते हो आर्म ऑफ अ क्रोमेटिड. ये है सेकंड आर्म ऑफ अ क्रोमेटिड. दिस इज आर्म ऑफ क्रोमेटिड, दिस इज सेकंड आर्म ऑफ द सेम क्रोमेटिड. ओके सो यहां पर मतलब एक जो आपका क्रोमेटिड है उसमें दो आर्म्स हैं, एक ऊपर लगी हुई है और एक आपकी नीचे लगी हुई है. द अपर वन इज कॉल्ड एज स्मॉल पी एंड द लोअर वन इज कॉल्ड एज स्मॉल क्यू. ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपका रिसेंटली पूछा गया था नीट में, बट ये लोगों को लगा आउट ऑफ एनसीईआरटी है, जो आउट ऑफ एनसीईआरटी था भी, बट इसमें कोई बहुत बड़ा कंसेप्ट लग नहीं रहा था. ओके सो द क्रोमोसोम कैन बी क्लासिफाइड इनटू मेटासेंट्रिक. मेटासेंट्रिक मतलब इसमें सेंट्रोमेयर जो है आपका मिडल में प्रेजेंट होगा, तो आर्म की लेंथ एकदम बराबर होगी. फॉर एग्जाम्पल हियर दिस इज सेंट्रोमेयर, ये जो आर्म है ये बराबर है और ये वाली आर्म भी बराबर है. सो सेंट्रोमेयर के ऊपर और नीचे का जो रीजन है इट इज गोइंग टू बी ऑलमोस्ट इक्वल. ऐसे पर्टिकुलर कंडीशन को आप लोग बोलते हो मेटासेंट्रिक. ओके यहां पर सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन दिखाई हुई है विच इज कॉल्ड एज सैटेलाइट, जो कि मैंने यहां पर मेंशन कर रखी है. ओके यहां पर देन इक्वल आर्म्स यहां पर प्रेजेंट होती हैं. सेकेंड केस है आपका सब मेटासेंट्रिक. सब मेटासेंट्रिक में क्या होगा, थोड़ी सी जो ऊपर वाली आर्म्स होंगी वो आपकी छोटी होंगी एज कंपेयर टू द लोअर आर्म्स. यानी ये जो आपका सेंट्रोमेयर है थोड़ा सा एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा काइंड ऑफ. ओके सो सेंट्रोमेयर जो है ये आपका स्लाइटली अवे फ्रॉम द मिडल है. अगर आप इन पूरी आर्म्स की लेंथ लें तो मिडल पॉइंट जो है इसका यहां पर कहीं पर आता है, लेकिन जो आपका सेंट्रोमेयर है थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है बेसिकली, जिसकी वजह से आर्म्स छोटी बड़ी हो जाती है. दिस इज कॉल्ड एज सब मेटासेंट्रिक. सो दिस वन इज ऑल्सो द सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, जिसका मिडल पॉइंट कम यहां पे आता है लेकिन सेंट्रोमेयर थोड़ा सा शिफ्ट हुआ हुआ है. ओके देन देयर इज एक्रोसेंट्रिक. एक्रोसेंट्रिक मतलब बिल्कुल कॉर्नर पे पहुंच चुका है आपका सेंट्रोमेयर, बस ऊपर छोटी छोटी सी आर्म आपको दिखाई दे रही है. ओके सो दिस इज द सब टर्मिनल सेंट्रोमेयर, यानी ये टर्मिनल से थोड़ी सी दूरी पे ही प्रेजेंट है. ओके सो इट इज वेरी क्लोज टू द एंड फॉर्मिंग एक्सट्रीमली शॉर्ट एंड अ वेरी लॉन्ग आर्म. ऊपर वाली बिल्कुल छोटी है, नीचे वाली बिल्कुल लंबी है. एंड द फोर्थ वन इज कॉल्ड एज टीलोसेंट्रिक, जिसमें बिल्कुल टर्मिनस पे आपका सेंट्रोमेयर प्रेजेंट रहता है और इस पर सिर्फ दो आर्म्स अटैच रहती है, ऊपर साइड में कोई आर्म्स नहीं होती. ओके सो ये इतना टर्मिनस पे पहुंच गया कि इसने ऊपर वाली आर्म को ही भगा दिया. सो दिस इज कॉल्ड एज मेटासेंट्रिक. ओके सब मेटासेंट्रिक में ये दोनों आ सकते हैं. दिस इज एक्रोसेंट्रिक, थोड़ा सा सब टर्मिनल रीजन पर पहुंच चुका है. एंड दिस इज टीलोसेंट्रिक, यानी बिल्कुल टेल पे, यानी बिल्कुल एंड पर पहुंच चुका है आपका सेंट्रोमेयर. समटाइम्स अ फ्यू क्रोमोसोम हैज नॉन स्टेनिंग सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन, जिसको हम लोग क्या बोल रहे थे, जिसको हम लोग बोल रहे थे सैटेलाइट, जो कि आपके टर्मिनस पे प्रेजेंट है. अब माइक्रो बॉडीज, माइक्रो मतलब छोटी और बॉडीज मतलब स्ट्रक्चर्स. सो ये क्या है, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हैं या फिर वेसाइकल्स हैं जिनमें सिंगल मेम्ब्रेन प्रेजेंट रहती है. ओके इन्हें आप माइक्रो बॉडीज बोल सकते हैं, जो दोनों प्लांट्स और एनिमल्स में प्रेजेंट होती हैं. अगर आप प्लांट और एनिमल सेल का स्ट्रक्चर देखें तो वहां पर हमने जो स्टार्टिंग में स्ट्रक्चर देखे थे वहां पर हमने पेरोक्सीसोम देखे थे, विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल्स बिकॉज दे हेल्प इन द डिग्रेडेशन ऑफ हाइड्रोजन परोक्साइड. सो इसलिए इसको पेरोक्सीसोम बोला गया, बिकॉज परोक्साइड वर्ड से ये जो है इनिशियल वर्ड्स उठाए हुए हैं. सो दीज आर वेरी क्रूशल फॉर द डिग्रेडेशन ऑफ हाइड्रोजन परोक्साइड विच इज टॉक्सिक फॉर अस. सो ये प्लांट और एनिमल दोनों में पाया जाता है एंड इट इज कंसिडर्ड अमंग द माइक्रो बॉडीज विच इज लाइक सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स. ऑल राइट सॉरी. सो गाइज दिस वॉज अबाउट द सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन एंड आई होप यू गॉट ईच एंड एवरीथिंग वेरी वेल. काफी सारी चीजें यहाँ पर थी जो समझने लायक थी, काफी सारी चीजें ऐसी थी जो आपको सिर्फ सुननी थी, जैसे कि डायमेंशन ऑफ वराइटी ऑफ ऑर्गेनेल्स, द साइज ऑफ वराइटी ऑफ सेल्स. तो ये सारी चीजें आपको देखनी थी यहाँ पर. सो ये चैप्टर काफी बेसिक था और ये पढ़ना इसलिए जरूरी था क्योंकि काफी स्टूडेंट्स की मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही है कि सर बायो मॉलिक्यूल्स कराइए, लेकिन बायो मॉलिक्यूल्स मैं तब करा पाऊंगा जब आपको सेल करवाया हुआ है. काफी स्टूडेंट कह रहे हैं सर सेल साइकिल एंड सेल डिवीजन कराइए, वो भी दोस्तों तभी हो पाएगा जब हम इस चैप्टर से काफी थॉरली निकले हुए हैं. सो ऑब्वियसली टू कंप्लीट दिस चैप्टर इज इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ कंप्लीटिंग द होल सिलेबस, उसके लिए भी जरूरी था. और यू नो
फर्दर बाकी चैप्टर्स पर आगे बढ़ने के लिए भी ज़रूरी था कि इस चैप्टर को पढ़ा जाए. सो करना तो था, कभी ना कभी पहले कर लिया और अच्छा भी है. बाकी जगह जो है हम इस चैप्टर का रेफरेंस भी ले सकते हैं. सो थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को. मेक श्योर कि आप टेलीग्राम इंस्टाग्राम पर जुड़ जाएँ. नीचे मेरे चैनल का लिंक दिया हुआ है इन द डिस्क्रिप्शन, उस नए चैनल को आप लोग फॉलो कर सकते हो. थैंक यू सो मच एंड लॉट्स ऑफ लव. विल कैच यू इन द नेक्स्ट वन शॉट वीडियो सीरीज़.